We are live now. Good evening, viewers, ladies and gentlemen. I am once again your host, Kanal Tyagvir Raghav, here too with another guest. As you know that this show is Unhook Your Past, Win Life Like a Warrior. Winning life like a warrior doesn't mean that you have to every time go to battlefield and win life. What I mean to say winning life like a warrior means that you have to win certain demons within you. And those demons could be your self-limiting beliefs, fear of failure, your ignorance, your self-regressing traits. So these are some of the traits, things which we have to win over. And then automatically the life will become beautiful. Under this series, I have come out with one very small framework, which I call it a warrior. So warrior is W, that means you should have a winning mindset. The next letter A in the warrior is you should have an attitude of gratitude, or you can say the positive attitude. The next letter R in the warrior is that remove the clutter from your life, the physical, mental, spiritual or digital clutter, whatever you are having, you should remove that. And the next R is that you reinvent yourself. Reinventing yourself means once you have a winning mindset, positive attitude, and you have removed the clutter, you will reinvent. And then you will become version two. The next letter I is that you should live a life where you can inspire others. And the O is that you should overcome your procrastination, so you should take action towards your better life. And finally, you achieve the last letter R, that is reap the rewards of your life. So under this series, I am getting the warriors from all walks of life. And today with me, the one warrior who is there is Surendra Singh Ji. And he is none other than he has been warrior in the army. Ek soldier rahe hain army mein. Uske baad mein wo NSG mein commando rahe hain. Aur uske baad aajkal public life mein bhi wo apna itna sara contribution kar rahe hain ki wo ek warrior ki tarah hi kaam karte hain. तो सुरेंद्र जी इन सब चीजों के साथ साथ आर्मी में जहां इन्होंने कारगिल वॉर में अपराक्रम में ऑपरेशन ओवरसीज कांगो में इन्होंने ऑपरेशंस किए जहां हजारों टेररिस्ट का ये मारने में सहायक हुए और उसके बाद में फिर इन्होंने कमांडो जो एनएसजी है उसमें लीड हमारी फोर्स है उसमें ज्वाइन किया और उसके बाद इन्होंने बहुत कारनामे किए एंड ये सब होने के बाद फिर वो पब्लिक लाइफ में आए और दो बार ये दिल्ली कैंटोनमेंट से मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली रहे हैं एमएलए रहे हैं तो ये तो एक बड़ा छोटा सा इंट्रोडक्शन है इससे पहले कि मैं डिटेल में जाऊं मैं सुरेंद्र जी को ऑन बिहाफ ऑफ व्यूअर्स एंड एवरीवन वेलकम करता हूँ और सुरेंद्र जी से ही कहूंगा कि वो अपने बारे में कुछ बताए सुरेंद्र जी बहुत बहुत धन्यवाद आप हमारे साथ जुड़े सबसे पहले तो आप और पूरा जो भी देखने वाले साथी सबको सलूट करता हूं मैं सलाम करता हूं कि आपने जो है अपने इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से सभी लोगों से मिलने का बात करने का अवसर प्रदान किया उसके लिए आपका हृदय की गहराइयों से धन्यवाद करता हूं और एक सैनिक सोल्जर रहा हूं आप जो है सेना में बहुत ही बड़े पद के ऊपर कर्नल रहे हैं तो एक बटालियन जो होती है इन्फेंट्री हो या सिग्नल हो या कोई भी हो जो भी जो है मैन जो अधिकारी जो सब जिम्मेवारी के साथ जिनकी जिम्मेवारी होती है वो कर्नल रैंक की होता है उसके बाद तो आगे फोर्स हेडक्वार्टरों में ब्रिगेड हेडक्वार्टरों में अलग अलग उसके लिए भी जो है ना मैं आप लोगों का और खासकर आपका जो है ना सदा ऋणी रहूंगा दूसरा जो है मैं हरियाणा का रहने वाला हूँ हाँ सो वही मैं आगे बता रहा था कि सुरेश जी पहली बात तो कि मैं भी बहुत प्रिविलेज हूँ कि आप जैसा एक डेकोरेटेड सोल्डर मेरे सामने बैठे हैं और मैं उनसे बात कर रहा हूँ और मेरे श्रोता भी बहुत खुश होंगे कि आपकी जो बहादुरी की कहानियां हम सुने
इससे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि मुझे पता है, मैंने कहीं पढ़ा था कि आपके परिवार में आपके नाना जी शायद आईएनए में थे, इंडियन नेशनल आर्मी में थे, जो सुभाष चंद्र बोस की थी हिंद सेना। तो आप थोड़ा ये बताइए अपनी बैकग्राउंड के बारे में और किस तरीके से आप प्रेरित हुए कि जो आप फौज में आए। जो है बहादुरगढ़ तहसील के अंदर छारा गांव पड़ता है, जो अभी जिला झज्जर के अंदर है, और वहाँ जो है ना काफी बड़ा गांव है। तो गांव के अंदर काफी सारे उच्च अधिकारी भी हैं, और नीचे कोई 2,000 के आसपास जो पेंशनर होंगे आर्मी के गांव में रहने वाले। मेरे दादाजी भी जो है सुभाष चंद्र बोस जी के साथ में थे, और हमारे गांव से जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर था उस समय जो है ना 23 लोग एक साथ, और तमाम हर घर के अंदर कोई न कोई फौज के अंदर जरूर है। ओह वेरी नाइस। और आज के टाइम में ये लगाओ कि जो मेजर जनरल से लेके जो है और सिपाही तक जो है गांव में है। और बड़ा जो है ना माहौल क्या है कि हमारे गांव में कुश्ती का बहुत, खेल का बहुत ज्यादा महत्व है। कुश्ती के अखाड़े हैं, और जो है बास्केटबॉल के ग्राउंड है बहुत काफी साल पहले से, और सभी ग्राउंड है खेल के। और दूसरा जो है ना बच्चे बड़े मोटिवेटेड रहते हैं। आपको तो पता आर्मी में जाने वाले जो बच्चे हैं वो टोली की टोली दौड़ भाग करते रहते हैं। तो हमारी दादाजी जी के बारे में जो है ना हमारी दादी काफी कहानियां बताती रहती थी कि वो कई सालों में जो है ना उनको वहां से आना पड़ा, और जंगलों में रहे, ऐसे पत्ते वत्ते जो खा के कंदमूल जो भी मिला, उस समय तो सुविधाएं भी नहीं थी सेना के अंदर। तो उससे जो है ना मोटिवेट होके, और फिर हमारे चाचा ताऊ परिवार में जो है ना ब्रोदर हैं, अभी एक भाई है ताऊ के लड़के, अभी फिलहाल ब्रिगेडियर हैं, एक मेजर जनरल से रिटायर हुए हैं। और वो तो काफी अच्छा जो है ना माहौल, जब एक फौजी छुट्टी आता है गांव में तो सब उससे मिलते हैं, सब उसको पसंद करते हैं। तो वहां से जो ना प्रेरणा, घर से प्रेरणा मिलने के बाद जो है, मैं बास्केटबॉल का अच्छा खिलाड़ी था जो ना स्कूल नेशनल खेले, मैं 3 बार स्कूल नेशनल खेला, और स्कूल नेशनल के बाद फिर मैं ग्रेनेड ग्रुप में जो है ना मुझे भर्ती किया, 22 ग्रेनेड के पैनल पे जो है। उस समय कर्नल विनय जेटली साहब सीओ की कमरे थे, वो हैदराबाद के अंदर थे, तो मैं तो वहाँ मद्रास ग्रुप में भर्ती होने के लिए गया था। वो फिर जो है ना कहने लगे कि नहीं, हम आपको यूनिट के पैनल पर उस समय भर्ती कर देते थे। तो ब्रिगेड के टूर्नामेंट चल रहे थे, तो उसमें जो है ना मैं मद्रास की टीम के साथ मैंने इंट्री किया वहाँ। तब वो काफी बॉल बॉल फेंक रहा था, दूर दूर से शॉट मार रहा था 3-3 नंबर के। तो तब तक तो उनको बड़ा हो रहा घबराहट, भाई ये कहाँ से ले आए जो है ना। अब साउथ इंडियन लोग तो थोड़ा पक्का कलर होता है, और मैं थोड़ा साफ कलर था, तो बोले भाई इस बच्चे को कहाँ पकड़ के लेके आए हुए। फिर उन्होंने बताया कि भाई ये ऐसे ऐसे है, तो फिर उन्होंने वहां से भर्ती किया जो है ना 97 की बात है। उसके बाद फिर ग्रेनेड रेजिमेंट सेंटर में ट्रेनिंग चला। वो ट्रेनिंग खत्म होने के बाद जो है 97 वाला जो है ना वार शुरू हुआ, तब पलटन में नए नए यहाँ यहाँ रिक्रूट मैं आए। एक यहाँ मैं एक चीज पूछूंगा सुरेंद्र जी, कि हाँ जी, आपने सही बताया कि आपने इंस्पायर होकर आर्मी ज्वाइन की, और वो भी ग्रेनेडियर में। ग्रेनेडियर हाँ जी, हाँ बड़ी डेकोरेटेड रेजिमेंट है, बहुत डेकोरेटेड। उसमें पीवीसी भी है, उसमें एमसी भी है, उसमें सारे जितने भी हैं, चाहे वो 18 ग्रेनेडियर से ही, चाहे 22 से ही, चाहे हाँ 16 से ही। अभी मैंने इनफैक्ट ये मैं बताना आपको भूल गया अभी जब बात कर रहे थे, कि हाँ 18 ग्रेनेडियर के जो तुम्हारे जो पीवीसी हैं योगेंद्र सिंह, हाँ योगेंद्र यादव, हाँ उस आपसे पहले मैंने उनका इंटरव्यू किया था, उनका इंटरव्यू मैं कर वाह, चुका हाँ हूँ। तो उनके मैंने बहादुरी के कारनामे सुने, और हाँ उन्होंने जो बताया कि जो ट्रेनिंग में जिस तरीके से आपको मोटिवेट किया जाता है उनके फोटो हाँ दिखा के और हर चीज दिखा के, तो आपने भी 22 ग्रेनेडियर, मैंने आई एम श्योर कि आप भी उसी तरीके से काफी प्रोत्साहित हुए, तो जरा थोड़ा हाँ सा वो बैकग्राउंड बताइए। तो वो कारगिल वाले टाइम का या उससे पहले का जो ना, जैसे ग्रेनेडियर के लिए। मतलब आपने जब हाँ, तो जब वो भर्ती की। ग्रेनेडियर के लिए मोटिवेट ये था, ग्रेनेडियर का बड़ा नाम है क्योंकि खासकर हमारे अक्षतर से भी। फिर वो जबलपुर में क्या है ना, 3 सेंटर है वहाँ पे, सिग्नल हाँ का सेंटर है, ग्रेनेडियर का सेंटर है, और जो है जैक लाई का, इसका जैक रिप वाला सेंटर है। तो मैं पहले 4 TTR में रहा हूँ सर, आपकी सिग्नल में जो ओके बॉयज समझ कंपनी थी ना, तो मैं गया। बास्केटबॉल टीम में वहां रहा। तो ओके उस समय से तो जो बाकी तो जो सिग्नल का अपना अलग काम है, तो
अब वो जैकलाई वगैरह इसमें तो लोकल बंदे कम भर्ती होते हैं, तो अच्छा ग्रेनेडियर में जो ना पूरे का पूरा जो ना गांव का गांव ग्रेनेडियर में जो भी लोकल आप देखोगे, यहाँ यूपी के, हरियाणा के, दिल्ली के, आसपास ओके के सब लोग हैं। और कास्ट वाइज कंपनियां हैं, जाट कंपनी है, राजपूत है, सभी आ ही रहे हैं अलग अलग। तो ओके उससे फिर वो ड्रेस एक जो है वो ग्रेनेडियर का थोड़ा सा काफी जो है ना लुभावना ड्रेस है, यस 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 काला सफेद या गरे, तो लेनियार्ड भी बहुत अच्छी है, लेनियार्ड भी हाँ काफी हाँ मोटी वाली है। बिल्कुल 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 सर। तो जो है हाँ ना तो उससे काफी फिर पुरानी जो हिस्ट्री में जाते हैं तो गाने भी काफी अच्छे अच्छे हैं, ग्रेनेडियर की जिंदगी, बहादुरों की जिंदगी, ओ ये भी है। और अच्छा ऐसा तो ये योगेंद्र यादव भी मेरे से साथ के ही हैं, एक साथ ही हमारी ट्रेनिंग चली थी, थोड़ा सा मेरे से सीनियर है ये, 200-300 ओके नंबर, ये 90 नंबर ओके वाले हैं, और 90 कुछ है इनका, और मेरा 91-391 है, इनका 90 लास्ट का नंबर है। तो ओके वो ओके हाँ उसी टाइम जो है ना एक साथ वो रिक्रूटी वगैरह, फिर ये 18 ग्रेनेडियर में चले गए, मैं मुझे 22 की बजाय सेकंड ग्रेनेडियर वाले ले गए, वहाँ रीयूनियन हुआ बास्केटबॉल का, तो मैं सेंटर की तरफ से खेल रहा था, तब तक यूनिटें बटी हुई नहीं थी, तो जो है ना तो सेकंड ग्रेनेडियर वाले जो ना खिलाड़ियों ने आके रिक्वेस्ट करी, वहाँ टवाईसी साहब थे सेंटर कमांडेंट, उनको कह के बोले जी इसे जो है ना 2 ग्रेनेडियर में भेजो, तो फिर 2 ग्रेनेडियर उस समय जयपुर में थी, तो वहाँ जयपुर चले गए, जयपुर फिर रेलवे के साथ रखा मुझे काफी टाइम तक, तो ये ओके वेस्टर्न रेलवे ओके के कोच साहब थे वहाँ पे सत्य प्रकाश यादव, तो वो बास्केटबॉल के कोच थे, इंडिया के कोच भी थे वो, रेलवे के कोच भी थे। अच्छा सो दैट मींस आपने फौज में रह के भी नेशनल के लिए काफी खेला है। हाँ हाँ जी हाँ जी, दैट इज उनके वेरी साथ नाइस, रहा फिर मैं लंबा टाइम। दैट इज वेरी नाइस। सो ग्रेनेडियर का इतिहास तो इतना बड़ा है ही, और उससे मतलब ग्रेनेडियर जब सोल्जर भी जाता है तो उससे इंस्पायर होता ही है। बट उसके बाद में आपने आई थिंक कारियल में आपने फिर ज्वाइन किया, हाँ जी हाँ, और वहाँ ये आई थिंक तीनों ही बटालियन जो है 22, 18, 16 तीनों ही वहाँ सोलह एक्शन में थी। हाँ, और फिर सेकंड को बुला लिया वहां पे। अब क्या किया उस समय, रिफोर्समेंट के लिए ग्रेनेडियर को, ग्रेनेडियर रिफोर्समेंट करेगी, ये 99 वाली लड़ाई जो हुआ उसमें ओके ये रहा जाट रेजिमेंट होगी, तो जाट ही उसको रिफोर्समेंट करेगी, राजरीप है तो राजरीप करेगी, तो वहाँ ओके राजरीप की भी 2-3 पलटनी थी, 18 राजरीप थी, 18 जाट थी, फिर उसको जाट की रेजिमेंट थी, उसके राजरीप को जो कर रही थी वो राजरीप की पलटन, तो हमने फिर वो लड़ाई के दौरान ही 16 ग्रेनेडियर को चेंज कर दिया था वहां से, ओके तो 16 ग्रेनेडियर जयपुर आ गई थी वो लड़ाई के बीच में, जो है ना कई सारी कहानियां होती हैं आपने पता ही, पर ओके बाकी जो है पूरी फौज, फौज के अंदर चाहे कोई कहीं भी ड्यूटी कर रहा, चाहे वो इंजीनियर में है, चाहे वो सिग्नल है, हर आदमी जो है ना का अपनी जगह पे बहुत बड़ा महत्व है। इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है, हाँ, और जो ना हर आदमी इंडियन आर्मी का एक एक सोल्जर जो है ना बहादुर है, जिसको इसमें जो कुछ है चाहे लंगर में रोटी बनाने वाला भी यस क्यों ना हो, जब वक्त पड़ता है तो वो भी अपनी बंदूक लेके जो है ना मोर्चे के ऊपर कूद पड़ता है, और ये हमने उस लड़ाई में भी देखा, क्योंकि वो लंबी लड़ाई चली तो उसमें एक्सपीरियंस बहुत हुआ, हम तो नए रंग रूट थे, तो पुराने लोग जो आपकी तरह सीनियर आदमी थे उन्होंने बहुत सारी चीजें दिखाई बताई, उसके ऊपर अमल करवाया, पर वो संघर्ष भी ऐसे था उसमें हजारों नौजवान शहीद हुए हैं, और जो है काफी साथी ऐसे थे जो अभी आपने चर्चा की थी, जो उनके जैसे आंखों के सामने ही वो चेहरा आ जाता है, भाई उसके साथ ऐसी घटना हुई, तो ये तो महत्व तो पूरी सेना का ही है सर, जो है चाहे ग्रेनेडियर हो और चाहे जाट रेजिमेंट हो, चाहे महार हो, डोगरा हो, गोरखा हो, बिल्कुल बिल्कुल चाहे बिल्कुल कोई भी हो, क्योंकि कई सारे साथी जो है ना अभी मुझे सुन रहे होंगे, आपके माध्यम से ये लाखों आदमी तक जाएगा, अगर मैं अकेले ग्रेनेडियर का गुणगान करूंगा तो जो है ना नहीं बाकी नहीं मेरे बिल्कुल साथी जो हो मेरे से नाराज हो जाएंगे नहीं और नहीं कहेंगे कि मतलब नहीं ये ये गुणगान करने वाली हाँ बात नहीं है, बट बराबर यस ये तो होता ही है में, कि अपनी जिस रेजिमेंट में होते हाँ हो हाँ आपका उसका नहीं नहीं बिल्कुल आपके उससे प्रेरित तो होना ही पड़ता है जो लोग होना आपके साथ पड़ता है, हैं यार। बड़ा इतिहास है ग्रेनेडियर का, बड़े जो है ना कोई 250 साल पुराना इतिहास रहा है, बिल्कुल बिल्कुल और अवार्ड भी काफी हैं, और जो है ना जब जब भी देश के ऊपर कभी भी कोई चाहे ऑपरेशन है, चाहे लड़ाई है, ग्रेनेडियर की अहम भूमिका रही है, चाहे नाथुला वाली लड़ाई रही हो, चाहे वो जो है
एक विदेश के अंदर था, कुतुलमारा वाली लड़ाई हो, इनमें बड़ी एक ही कंपनी जो है ना खत्म हो गई थी सेकंड बिल्कुल ग्रेनेडियर बिल्कुल, की। तो असलोत्तर में वही था, असलोत्तर में भी हाँ तो जी वही है। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल अब्दुल असल हमीद भी तो उत्तर। उसी के थे। हाँ जी हाँ जी वो कहते हैं असल उत्तर से उत्तर दिया है दुश्मन को, और ऐसे है ना काफी गाने। अच्छा, आप आई थिंक किसी एक पोस्ट पे, मुझे लगता है कि आपने बहुत टाइम काटा, करीब 18 महीने और हाँ कितना, जी हाँ जी हाँ जी वो कौन सा पोस्ट हाँ था? वो जो कि 51-40 था, दो पोस्ट ऐसे थे सर वहाँ पे, एक हाँ, 52-40 पोस्ट था और एक 51-40 था, 5100 और 5130। तो ये वो सब द्रास सेक्टर की बात है। हाँ हाँ ये द्रास सेक्टर की बात है सर। तो वहाँ जो पाकिस्तान के पास जो पोस्ट चला गया था अपना, वो 53-53 पोस्ट बोलते थे, तो वो पूरे क्षेत्र को दबाता था, सबसे ऊंचे पोस्ट थे। उस 53-53 के बाद इंडिया के पास 52-40 था, और उधर 51-30 और 51-16 था एक साथ। तो ये लड़ाई के दौरान ही जो ऑपरेशन चलते चलते, पहले ऑपरेशन विजय चला, फिर विजय स्टार चला, तो विजय स्टार के चलते चलते वहाँ जहाँ भी जो था उसने वही पोजीशन ले लिया। तो कोई मोर्चे वगैरह ऐसे कुछ बने हुए नहीं थे, ऐसे पत्थर वत्थर लगा के छोटे मोटे टीन वीन खच्चर घोड़ा जो चढ़ के सामान चढ़ा। और उसके बाद सर उस साल जो है 99 वाला जो ईयर था, तो उसमें बाकी वर्षों से पहले बर्फ गिरा था, दीपावली से पहले बर्फ गिर गया। अब जो दीपावली से पहले लड़ाई तो जुलाई के आसपास शांत हो गई थी, जो भी बॉडी पाकिस्तान को देनी थी, जो भी लेना देना सब चल गया था। तो वहां से एक पार्टी को छुट्टी भेज दिया, सीओ साहब को मैनेज करना रहता है, आपने तो खूब से मैनेज किए हैं, अगर भाई कुछ लोग जो दीपावली से पहले छुट्टी काट के आ जाओ, फिर जो वो जो छुट्टी काट के आएंगे वो पोस्ट पर चले जाएंगे, और जो ऊपर जो रुके हुए हैं ये नीचे आ जाएंगे। तो हम लोग जो छुट्टी काटने वाले तो निकल गए, हम लोग पोस्टों के ऊपर थे, तो वो जो बर्फ गिरी, तो सर वो बर्फ जो है ना लगभग 65-65 फीट बर्फ उस साल गिरी, सबसे मतलब भी बहुत ज्यादा गिरी। तो वहां मूवमेंट बिल्कुल बंद रहा, जो पिछले साल लड़ाई से भी पहले जो है ना जनवरी फरवरी में 2-4 दिन की छुट्टी काटे हुए जवान थे हम, उसके बाद उस लड़ाई में पहुंच गए, लड़ाई के चलते चलते फिर वो नवंबर अक्टूबर में वो बर्फ गिर गई। बर्फ गिरने के बाद अगले साल जो है ना जाके जुलाई के आसपास, जुलाई के भी बाद में जो है ना वो बर्फ गिर गई, क्योंकि वो बर्फ जो है ना पक्की बनी, फिर पक्की होने के बाद वो उतरने का, तो तब भी हम करीब कई महीनों बाद जो ना जबरदस्ती उतरने का काम किया था, और हमको उसमें बड़ी खुशी हुई कि जो है ना हम लोगों को लेने के लिए सर वहां पर रक्षा मंत्री पहुंचे हुए थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वहां पे गुमरी पोस्ट पड़ता है, तो नहीं, ने हाँ मैं सुरेंद्र, ऐसा है, मैं ये खम्बाथांग हाँ और ये तुम्हारा नीमू, और हाँ मेरा नींबू नीमू नींबू हाँ जी हाँ जी हाँ में हाँ इमीडिएटली सप्लाई आफ्टर, थी नींबू में सर, नींबू यस, सप्लाई। इमीडिएटली आफ्टर दिस कारगिल के बाद में हाँ मेरी पोस्टिंग वहां हुई थी, और मैं यहाँ खम्बाथांग में भी रहा, हाँ और ये गुमरी सुमरी ये पूरा गुमरी इलाका हाँ में जी हाँ जी हाँ कम्युनिकेशन जी 8 डिव का था, 8 डिव हाँ सिग्नल जी हाँ जी रेजिमेंट का, और मैं उसका TYC था उस टाइम। हाँ जी हाँ जी हाँ। तो उसमें क्या होता था सर, वो आधे रास्ते तक तो गाड़ियां चली जाती थी, बेस में चले जाते थे, और फिर लिंक जो किया हमने, जो पहले हम रह रहे थे तो पहले हम लगातार सामान चढ़ा रहे थे, खाने का राशन, तो आधे रास्ते तक लिंक नीचे से आती, आधा रास्ता ऊपर से आते, तो बीच में मिलते कहीं, जहां भी मुलाकात होता तो नीचे वाला जो जवान होता मेरे जैसा, वो अपना तेल का जरीकन मुझे दे देता, मैं समझ खाली गया उसका ले समझ लेता। गया। तो वो चलता रहा, वो चलते चलते बर्फ गिर गई, और भगवान का भला ये रहा कि हमने पूरे जोरों के साथ में अमुनेशन और खाने का आइटम अपने चढ़ा लिया था वहां वही विंटर स्टॉकिंग, पे, विंटर विंटर स्टॉकिंग हाँ वो स्टॉकिंग। कर चुके थे, अगर नहीं तो कहना ये था, अगर ढीला रहते तो नहीं चढ़ा पाते। ये कई बार होता है ना कि भाई ठीक है टाइम है नहीं, दीपावली समझ तक गया। का, तो वो चलते चलते हमारे सीओ साहब थे, वो भी काफी उनका एक्सपीरियंस बहुत था, 5 साल कमांड किया था उन्होंने, तो लगातार उनका एक्सपीरियंस था, तो उन्होंने जोर शोर दे के जल्दी वो, अब वो बर्फ गिरने के बाद सर मूवमेंट बिल्कुल बंद हो गया वो मूवमेंट, तो फिर आप जा ही नहीं सकते। और जो बंदे 15-20-30 बंदे पोस्ट के ऊपर थे टोटल, वो बंदे एक दूसरे का चेहरा देख लेते थे, नहीं तो सब बर्फ ही बर्फ, और कोई न पशु न पक्षी न कोई कुछ लेना देना नहीं वहाँ। और सामने जो है ना पाकिस्तान की पोस्ट तो थी वहां पे, तो फायरिंग वायरिंग तो चलता रहता था,
और उसके बाद हमारे वहाँ एक वो बना पाए थे हम, जो है FRP जो बनाते थे, ओके एक ओके ओके छोटी सी FRP बना पाए थे वहाँ पे जैसे तैसे करके, क्योंकि और बाकी कोई व्यवस्था नहीं थी। टीन टैन लगा के जैसे वहाँ नहीं टाइम नहीं निकाला यही सर बहुत यही ज्यादा। यही सोल्जर की सुरंजी, यही जिंदगी है हाँ कि ऐसे ही कठिन परिस्थितियों में कट जाता है, लेकिन ये न करें तो फिर देश की सुरक्षा भी करना है और सुरक्षा कौन की, करेगा, वो तो हाँ अब जीना ही पड़ता है। हाँ नहीं इस माध्यम से जो ना लोगों को, बहुत सारे साथियों को पता नहीं है, ये तो जो आम सिविलियन आदमी वो तो सोचता कि ये ऐसे घूम रहे हैं यहाँ, नहीं ड्रेस नहीं लगा के जिप्सी जा रही है, बहुत अच्छी लग रही है नहीं नहीं दिल्ली में। तो वो सही बताया आपने, यही जिंदगी है सोल्जर की, असली जिंदगी यही है हाँ और इसी में मजा है। तो बिल्कुल सर इसके बिल्कुल। बाद में सुरेंद्र जी, मुझे पता है कि आपने भी इससे पहले कि आप एनएसजी में गए, आपने एक टेन्योर जो है कांगो में किया, हाँ यूएन जी हाँ मिशन में आ रही। यूएन यूएन में, मिशन में वीएस में आपको बताता हूँ, यूएन मिशन में जो जाते हैं अच्छा वो हिंदुस्तान की आर्मी से एकदम छठे हुए लोग जाते हैं, जो बिल्कुल सही कहा। बेस्ट लोग होते हैं, जो बेस्ट सोल्जर है, बेस्ट ऑफिसर है, बेस्ट जवान होते हैं, वही लोग यूएन मिशन में जाते हैं, क्योंकि विदेश में जाके ये हिंदुस्तान की अपनी एक रेपुटेशन, अपना एक नाम वहां देके आते हैं। सो उनमें से सुरेन जी एक हैं जो वहां कॉन्गो में गए, इन्हीं से सुनते हैं कि वहां क्या इन्होंने किया। तो यहाँ सर वो जो सिलेक्शन वाली जो प्रक्रिया थी, मेरी पलटन से एक ही आदमी को जाना था। तो मैं जब लेस नायक था तो एक बार MB एरिया का हम टूर्नामेंट जीते, मध्य भार एरिया वाला, तो ओके पलटन श्रीनगर में थी। तो उससे पहले मैं पलटन में था, तो हमने कई सारे वैसे ऑपरेशन भी किए वहाँ पे। इन्फेंट्री का तो आपको पता ही है। बिल्कुल तो बांदीपुर में पलटन थी, तो बांदीपुर में हमने काफी सारे मिलिटेंट मारे। तो एक बार 6 मिलिटेंट मारे हमने, तो एक हमारा साथी बास्केटबॉल खेलने वाला खिलाड़ी भी शहीद हुआ उसमें। तो ओके उसमें लाइन मारने के बाद में फिर हम बात वो करते, बोले यार इनको खेल वालों को पता था नहीं, ये फिल्मों की तरह कूद जाते हैं और जो है ना लापरवाही से नुकसान हो गया। तो बातें, अब उनकी बातें मुझे सही लगी कि भाई जेन्युइन बात है, क्योंकि हम तो रोजमर्रा के इससे तो दूर रहते हैं, और जब गेम गेम खत्म होता है तो महीना 2 महीना जब भी पलटन में आते हैं तो कहीं ना कहीं हादसा हो ही जाता है। तो मैं सीओ साहब को कहने लगा कि जी मुझे सेक्शन कमांडर पोस्ट करना। तो सीओ साहब फोन पे बात होगी, तो सीओ साहब ने वहां मेरे लिए जो है ना अटैच था, मैं इंजीनियर के सेंटर में अटैच था, वहां मेरे लिए 20 kg का घी का पीपा भेजा, देसी घी का, और बादाम वादाम भेजे, और जो है ना 25,000 रुपये भेजे। तो मैं जीता भाई डाइट खाएगा भी, पलटन का नाम रोशन कर रहा है। अच्छा तो वो सुबेदार साहब वहां से TD भेजे, तो लेके आए सामान वामान, उन बात कुछ कराई। तो मैं फिर उनको कहने लगा जी मुझे सेक्शन कमांडर कोर्स करना। तो वो बोले नहीं यार तेरा क्या काम, तेरा तो काम अलग है, सेक्शन कमांडर कोर्स तो अलग। अभी तो आप लेस नायक हो, नायक और अब्लिक होलदार उसको करता है। मैं फिर पलटन में आया तो फिर मेरा इंटरव्यू हुआ, जैसे पलटन में आते हैं तो मैंने वो बात फिर दोहरा दी। फिर वो बोला भाई आप जिद क्यों लगा रहे हो। मैं बोला सर देखो मैं 30 साल 32 साल तक बास्केटबॉल खेल लूंगा, उसके बाद बंद हो जाएगा, या मैं सारी जिंदगी तो नहीं खेल सकता हूँ आगे। मुझे तो लंबी नौकरी करनी है, मुझे तो आगे प्रमोशन भी चाहिए जी, सूबेदार भी बनना है, ठीक है ना। और तो इसके लिए जो है ना करना चाहता हूँ। मगर वो गजेंद्र का हादसा हुआ, जो लड़ते हुए शहीद हुआ, तो हो सकता था उसको ट्रेनिंग के अभाव के कारण रहा हो। ओके तो वो मेरी बात जो है ना सीए उसको समझ में आ गई, सीओ ओके साहब को। उन्होंने मुझे भेजा 15 ग्रेनेडियर, बोले आप 15 ग्रेनेडियर में जाओ, और वहां पे सेक्शन कमांडर की प्री ट्रेनिंग चलती है। तो पूरा जैसे वहां चलता है मऊ में चलाते हैं, वैसे ही यहाँ हमारी पलटन में, एक ओके पलटन कोई ना कोई पलटन में चलाते रहते हैं, अच्छे इंस्ट्रक्टर वहां पर रहते हैं। समझ गया। वहां प्री ट्रेनिंग ली, फिर मैं सेक्शन कमांडर कोर्स करके आया सर। मैं वहां से ग्रेडिंग लेके आया, AXI ग्रेडिंग लेके आया। उसके बाद जो है ना, हाँ, और मैं इतनी तैयारी की मैंने कि एक जो है ना वो पांडे हॉल में जब होता था तो कोई 500 स्टूडेंट होते थे, तो इंस्ट्रक्टर कहते थे भाई जो सेकंड ग्रेनेडियर वाले सुरेंद्र को छोड़ के, और एक सिक्स राजदीप का कुंभाराम जी थे, कुंभाराम दो आदमी को छोड़ के बाकी बताएंगे इस सवाल का जवाब। तो हमने पूरी वहां, तो इंस्ट्रक्टर भी हमको तोलने की कोशिश कर रहे थे बार बार, जो अब्सोल्यूट हो गए थे हथियार उनका भी जो है ना हमारे से पूछते थे। तो कुछ इंस्ट्रक्टर ऐसे थे जो साथी जिनके अच्छा लगाव हो गया था तो बताते रहते थे, कोई आप लोग इस प्रेसी में तो काबू में आओगे नहीं, तुमने तो बिल्कुल इसको
चटनी बना के खा गए थी। हो। अब उसको मैं तो डरते हुए को वॉलंटियरी जबरदस्ती कोर्स मार रहा हूँ, तो पूरी तो वो करने के बाद में फिर वो एक अलग से एक्स्ट्रा पॉइंट हो गए। फिर बास्केटबॉल का कोर्स कर रखा था, स्नाइपर कोर्स कर रखे थे, और फिजिकली गेम वगैरह सब चीजें थी। तो फिर मैं इंट्राट के लिए जा रहा था सर, इंट्राट में जाने के लिए। फिर इंट्राट वाले में ये समस्या आ गई कि आप जो है को होलदार बनाना पड़ेगा। वो पलटन में बताया, भाई इनको होलदार बना दो। आर्मी हेडक्वार्टर से जो अधिकारी थे उन्होंने अभी टेम्परेरी, क्योंकि उसके भी हमारे वहाँ टेस्ट हुए थे सेंटर में, तो वो भागा दौड़ी हुई थी। एक नॉर्मल जो कोर्स किया हुआ बंदा होता तो उसका इतना अच्छा फिजिकल नहीं होता, तो मेरा फिजिकल भी अच्छा था। तो बीपीटी में कोई कम से कम 500-600 मीटर का गैप मैंने कर दिया था वहाँ पे, और अच्छा रहा सारी चीजें। फिर वो कहने लगे, तो फिर वो तालमेल नहीं बना, कहने लगे जी बास्केटबॉल टीम कमजोर हो जाएगी, होलदार भी बना रहे हो और बाहर भी जा रहा, कई तरह के होते नहीं, हैं। यूनिट हमेशा अपना फायदा देखती है। हाँ, इतना वो किया सर, वो गोलमोल हो गया सर। वो होने के बाद में फिर एक वैकेंसी दोबारा आई थी, 22 कैंडिडेट फॉर्म गई थी, तो उन्होंने एक एक बंदा एक एक पलटन से मांगा। तो उसमें जो है ना सभी कंपनियों से नाम आए, तो वो जो पॉइंट सिस्टम किया, तो पॉइंट सिस्टम में मेरा सबसे आगे नंबर आ गया। तो अभी वो मेजर जनरल से रिटायर हुए हैं राजेंद्र सिंह राठौड़, राजस्थान के, उस समय हमारे सीईओ होते थे, बहुत अच्छे आदमी थे। वो एजुकेशन पर बहुत जोर रखते थे। तो वो दोबारा से फिर वो जो बास्केटबॉल टीम जी अभी ब्रिगेड होगा सारा, ये है वो है, फिर कैसे हो गए, अच्छा खिलाड़ी है वो, फिर वहाँ उन्होंने वो लिपापोती करवा दी। कई आदमी होते हैं ना, नहीं, टीम नहीं हारनी चाहिए। तो टीम के बंदे थे, तो उनको अच्छा इंटरेस्ट ये था कि भाई टीम हारेगी तो फिर गड़बड़ होगी। वो अपना, उनको अपना दिख रहा है भाई जो है ना, भाई अच्छा हमारी टीम अच्छी है। अब जो है फिर क्या करा सर, वो सीईओ बोला भाई फिर किसका करें। बोला ऐसा करो भाई, पूरी पलटन का जो है ना पर्ची डाल दो। एक छोटा सा बच्चा लेके आए और 1,000 आदमी की पर्चियां डाल दी सर। वो 1,000 पर्ची निकाली, तो वो मेरे नाम की पर्ची ओ माय गॉड, निकली ओ माय गॉड। पूरी पलटन का दरबार लगा रखा जो है ना। अब फिर वही कहानी आ गई, हमारे बहुत अच्छे खिलाड़ी थे वो, वॉलीबॉल के बास्केटबॉल के भी, 6 फुट 6 इंच हाइट थी। सुबेदार मेजर ऑलरेडी से रिटायर हुए, हीरा साहब सर्विसेज कलर होल्डर भी थे। वो 2-3 साहब फिर इकट्ठे होकर चले गए, बोला जी ये तो जो है हमारी टीम कमजोर हो जाएगी, क्योंकि मैं पीछे से फील्डर खिलाता था, वो ड्रिबल करके बाल ये वो, और लॉन्ग शूट पीछे से दूर से मारता था। वो कटिंग वटिंग भी बचपन से खेल रहा था, तो वो कटिंग अच्छी कर लेता था। तो वो कहने लगे, तो जो है ना जो सीओ साहब बोले, भाई चाहे टीम कमजोर हो चाहे कुछ भी कमजोर हो, इसकी किस्मत पूरा जोर मार रही, यही जाएगा। सही बात है। इसका मतलब इवन यूनिवर्स भी तुम्हारे साथ था कि भाई। यूनिवर्स। हाँ उसके बाद और कहानी बनी, वहां से सर हम बांदीपुर चले गए पठानकोट से। तो वो रास्ते रूस्ते बंद हो गए, ये ऊपर जो है ना कंपनी थी ये चढ़ के गुरेज सेक्टर में, वहां पे वो काफी वहाँ ऑपरेशन हो रहे थे। तो वहाँ सीओ बोला भाई इनको जो खिलाड़ियों को जो है ना वहाँ अटैच कर दो, तो मुझे पतहरी कैंप में अटैच कर दिया, ब्रिगेड हेडक्वार्टर था सर। अब वो जब समय आ गया मेरा जाने का, तो वो रिलीवर नहीं आए, ब्रिगेड वाले मुझे छोड़े नहीं। तो एक सीनियर अधिकारी थी आपकी तरह, मैंने उनके साथ में शेयर की बात, बोला मुझे बता दिया किसी को नहीं कहना। अब ये कहना मेरी माँ बीमार है भाई, मुझे जाना है, 1 हफ्ते की छुट्टी भेज दो। माहियर जाऊंगा माहियर आऊंगा, और यहाँ मत आना, जाके दिल्ली रिपोर्ट कर देना। ठीक है, ओ, मैं वहां से आया सर छुट्टी, और जो है ना ये बहुत अच्छी बात है, किसी अफसर ने आपको ये सलाह दी है ना। तो उसके बाद में जो है ना, बल्कि वहाँ हमारे कजन ब्रदर ही थे वहाँ, बीएम थे, ब्रिगेड मेजर थे, वो आए ही थे। वो भी कहने लगे, नहीं यार वो तो घर में तो सब ठीक ठाक ही है, तो वैसे ही तेरा मन वो हो रहा है। नहीं, मुझे, मैंने उसको भी नहीं बताया अगर मैं वापस अच्छा आना नहीं है। मैं आया सर, जैसे मेरी छुट्टी खत्म हुई तो मैंने फिर यहाँ रिपोर्ट कर दिया। यहाँ सैनिक फार्म में 22 ग्रेनेडर थी, वो 22 ग्रेनेडर मुझे वैसे भी सब जानते थे, क्योंकि मैं भर्ती होने से पहले भी काफी टाइम रहा, बीच में भी आना जाना सा लगा रहा, कहीं टीबी टीटी जाना वो आना। मतलब सिलेक्शन लेटर आ चुका था वहां से। हाँ, वो पलटन से आ रखा था, सब चीजें थी, ओके आ बातचीत रखा थी। था। हाँ, ओके ओके तो ओके यहाँ फिर उन्होंने कंफर्म किया, यहाँ से अर्जुन टेंट ने फोन किया, भाई ये बंदा आपका ऐसे ऐसे, हाँ बोले ये सुरेंद्र सिंह जाएगा, और इसके जो डॉक्यूमेंट कोई कवसर है वो हम पूरी कर देंगे यहाँ से। बहुत अच्छी बात है।
वो जो है ना, तब फिर जाने का मौका मिला सर फिर वहां उस रेस्टोरेंट में। सुरेन जी, कोंगो में कैसा रहा आप? कोंगो में सर बहुत ही बढ़िया रहा जो ना, क्योंकि पहली बात तो शुरुआती दौर में तो पीस कीपिंग फोर्स थे, तो बहुत लोगों को हमने वहां पे हथियार जो ना आत्मसमर्पण कराया, बहुत लोगों ने जो ना इंडियन आर्मी को जो है ना समर्पण किया गया, पर हम पूरी तरीके से तैयार होके गए थे, पूरा हमारी नॉलेज में था। उससे पहले भी जब यूएनओ का मिशन कोई 20-30 साल पहले चला, तब भी वहाँ 18 नहीं कोई ग्रेनेडियर की यूनिट रही है, रेजिमेंट थी वहाँ पे, मुझे अभी नंबर याद नहीं आ रहा है, उसका बहुत बड़ा नुकसान किया था वहाँ पर आतंकवादी, यूएन का मिशन वहाँ फेल हो गया था। तो चैप्टर 6 में गए थे, तो 7 की भी ऑलरेडी तैयारियां थी वहाँ। तो जब वो हमारा आने का टाइम हुआ, तो हमने बहुत सारे ग्रुपों को जो है ना आत्मसमर्पण करवाया, कई हजार आतंकवादियों को। उसके बाद वहां पर एडीएफ नालू ग्रुप एक ग्रुप था, जो बहुत ही खूंखार ग्रुप था वहां का, उससे कोई भी वार्ता करने के लिए जाता था तो उन बंदों को वो वापिस आने नहीं देते थे, तो उन बंदों को बंदी बना लेते थे या मार देते थे। ओह माय तो गॉड, उनसे कोई भी वार्ता जो है ना नहीं बन पा रही सफर थी, नहीं हुई। सफल नहीं हो पा रही थी। बाकी सारे ग्रुप जो है ना, माई माई था और कई थे, वो सिलेंडर कर गए थे। और एक साथ सर जैसे मेला का मेला सिलेंडर, पलटन की पलटन सिलेंडर करती थी, हजार हजार आदमी ओह रहते, बड़ा नंबर था वहां पे। तो वहां पे एक बार तो एक बहुत बड़ा मामला ये रहा कि हम सर्वे के लिए गए, क्योंकि हमने ये ठान लिया कि अब ऑपरेशन होंगे यहाँ पे, तो रास्ता देखने के लिए एक नदी का पुल, तो वहाँ सबेरे चलना शुरू हुआ 4 बजे, और 4 बजे से हम कोई शाम के 5 बजे वहां पे पहुंच पाए उस रास्ते से, क्योंकि मैप वगैरह ठीक नहीं है, रास्ते नहीं है, तो पैदल पैदल ही जाना आना था। तो उसके बाद फिर वापिस आए, आते आते रात भर उसमें चलते रहे, बहुत बंदे डिहाइड्रेशन होकर गिरते रहे, पानी भी खत्म हो गया जो बोतल पीने के लेके गए थे, और काफी दिक्कत रही उस दिन। उसके बाद जब किंशासा वहां पर राजधानी थी, तो वहां पे एक मीटिंग हुई यूएनओ की, तो हमारे सीओ साहब भी वहां पहुंचे और अपने और सीनियर अधिकारी भी इंडिया के थे वहां पे। और कई बार बीच में मुझे जो है ना SRASG के साथ भी रहने का मौका मिला, जो यूएन की काफी बड़ी पोस्ट पे था, पोस्ट का मुझे पूर्ण रूप से ज्ञान नहीं है, तो उनके भी जब वो आते थे या कोई विजिट होता था, तो वो इंडिया के सोल्जर अपने साथ रखते थे, तो उस मूवमेंट में भी काफी भागा दौड़ी रहती थी। तो वो जो मीटिंग हुई, तो उसमें बताया कि भाई अब ऑपरेशन करना पड़ेगा, ये ग्रुप तो सब नहीं काबू मार रहा है। तो हमारे जो सीओ साहब थे जो है, उन्होंने 15 दिन हमारे 20 दिन रह रहे थे आने के, उन्होंने सोचा होगा यार हम तो जा रहे हैं, क्या आप ऑपरेशन ऑपरेशन तो कहाँ होने हैं। तो उन्होंने जो है ना अपने लंबी लंबी जो है ना कह दी वहां बातें, कर देंगे हम, मार देंगे, काट देंगे, निश्चय नाबूद कर देंगे। अब वो सीओ साहब किंग सासा से जो ना बेनी हेडक्वार्टर था हमारा पलटन का, तो पलटन के हेडक्वार्टर से आने से पहले ही मैसेज आ गया कि जी फलाने तारीख को जो ना आपने अटैक करना है, अब अटैक करना है, और जो ना जो भी पैसा 50-60 हज़ार डॉलर डाल दिया, भी जो भी व्यवस्था के लिए जो चीजें सामान खरीदना है और कुछ करना है, आप तैयारी करो, तैयारी करो। तो सीओ साहब नाते ही पलटन में बात करी, बैठाया सबको, बात करने के बाद जो है ना बोला भाई हम तो जो है अब 500-600 आदमी, हम 15-18 हज़ार आदमी से कैसे लड़ सकते हैं। तो उन्होंने मैसेज दिया कि भाई हमारे पास तो हमारी तो नफरी कम है, इतनी नंबर के साथ कैसे बनेगी बात। तो उन्होंने फिर कहा कि आपको जो है ना यहाँ की जो है कमांडो ब्रिगेड दिया जाएगा, 3 हज़ार आदमी यहाँ की कांगो का जो पर्सनल ब्रिगेड है ना वो आपको दिया जाएगा। तो वो ब्रिगेड की तैयारी करनी भी शुरू कर दी सर, वो ब्रिगेडियर की भी जो ब्रिगेड है उसकी कहानी आपको मैं बताऊंगा, आप कहोगे यार ऐसा भी ब्रिगेड होता है। तो जो है हम अपनी तैयारी करने लगे, वो दिन आ गया जिस दिन अटैक करना था, दिन के टाइम सुबह दिन में अटैक करना था, रात में भी नहीं था। तो हम चारों तरफ लग गए, तो जो है ना मुझे भी हेडक्वार्टर से कंपनी में भेज दिया और प्लाटून में भेज दिया, प्लाटून में भेज दिया। तो वहां मेरे साथ के पुराने जो इंस्ट्रक्टर रहे थे, सेक्शन कमांडर कोर्स किए हुए थे, 3 बंदे थे, तो वो थे लेस नायक था, वो होलदार थे, प्लाटून होलदार भी था, एक सूबेदार था। तो वो 4 आदमी रुकने लगे, बाकी हम उस पहाड़ी पर नीचे से अमुनेशन चढ़ाने लगे, टॉप के ऊपर हमने जाके हाइट पे अपना झंडा लगा दिया यूएनओ का, हमें तो यूएनओ वालों का तो कौन क्या बोलेगा, कोई नहीं बोलने वाला।
और नीचे से एक बार जैसे चढ़ाए फिर हथियार रख दिए कि नीचे से अमुनेशन लेके आ जाओ। कई बार आपको तो जानकारी है कि सामान रख देते हैं, एक दो आदमी हथियार वाला होता है, बाकी लेके आ जाओ। तो वो टीम नीचे जो उतर रही थी हथियार लेके नीचे से अमुनेशन चढ़ाने के लिए, तो वो मुझे कहने लगे यार इनको भी छोड़ दो यार, उस्ताद है हमारे साथ का है कोई नहीं, और दूसरी पलटन से आया हुआ, आप लोग बाकी जाओ सभी लोग। तो हम वहां पर रह गए सर 4 आदमी, दो होलदार रह गए और जो है ना एक सूबेदार रह गए, एक मैं रह गया। चारों आदमी रह गए, वो नीचे उतर, वो कम से कम भी कई किलोमीटर नीचे उतर के अमनेशन का वो पूरा रिज था, चढ़ाई थी। और उधर से जो है ना वो ब्रिगेड की तैयारी, पूरी तैयारी थी। अब हमने जिस तरह इंडियन आर्मी लड़ाई लड़ती है तरीके से, उसी तरीके से ये भी लड़ाई लड़ते होंगे। तो यही ऑपरेशन था सुरेंद्र जी जिसमें 2000 टेररिस्ट मारे थे। हाँ जी हाँ जी, यही ऑपरेशन 1 हफ्ता चला सर, ये नॉर्थ नाइट फाइनल के नाम से ऑपरेशन चला यस था, यस और उसमें इंडिया के बंदे भी अपने काफी डिसेबल हुए, काफी लोगों को चोट लगी। तो ओके ये जो ऑपरेशन शुरू हो गया, लॉन्च कर दिया सर ऑपरेशन। अब वो जो है वहां का जो कमांडो ब्रिगेड था ना, उसने वहाँ जो कैंप था वहां पे आतंकवादियों के सर कैंप ऐसे थे, जैसे अपना फौज का लोकेशन होता है, एक पलटन जैसे फील्ड में टेंट डाल के रहती है, सारी सुविधाएं होती हैं, ऐसे हजार हजार दो दो हजार आदमी के कैंप बने हुए थे, गांव की तरह बसा रखा था उनमें। और उनके अपने रेडियो चैनल थे, अपनी सब सुविधाएं थी सारा, और जितनी भी सोने की खदानें हीरे की ये खदानें थी, उस एरिया के अंदर इनका कब्जा था। और जंगल तो वहां बहुत जंगल है, पूरा एरिया ही बहुत जबरदस्त वाला। तो उन्होंने जैसे अटैक किया, और जैसे अपने अपन महाभारत देखते हैं तो महाभारत में बिगल बजता है, टीवी में चलती है, फिर वो दोनों तरफ से ऐसे फंस जाती है सेनाएं भाग के घोड़े लेके, वो सब हुआ, वो ऐसे जाके उनमें फंस गए। और उन्होंने जो है ना 60-65 बंदे तो कमांडो के उन्होंने मार दिए, और उनका तो पक्का डिफेंस था वहां पे, और उन्होंने कुछ वहां के आतंकवादियों को भी मारा, और फिर के बाद वो कमांडो जी भाग लिए वहां से। ओ छोड़ के भागे। हाँ, वो तोड़ के भागे, मार मूर के अपने बंदे मरवा के, कुछ लटकते पटकते। अब वो भागे सर, वहां की जो फौज है कांगो की, वो वर्दी नहीं पहनती, ऐसे बच्चे को गोदी में ले रही है, ऐसी ड्रेस है, कोई अनडिसिप्लिन मामला, और ऐसा ही सिस्टम उनका आतंकवादियों का, वैसे ही उनका। अब जब वो छोड़ के भागे, हमारे बंदे तो नीचे हथियार और अमुनेशन चढ़ाने के लिए गए हुए थे, और वो जो आतंकवादी ग्रुप था, उस ग्रुप ने जहां पे हमने पोजीशन ले रखी, जो झंडा लगा हुआ था, उधर उन्होंने चढ़ाई बोल दी, उन्होंने चढ़ाई बोल दी, वो लगभग कोई हजारों की संख्या में। और हमारे को ये जो है ना, हमारे वो कमांडो ब्रिगेड के आदमी है, हमारा झंडा देखकर हमारे पास आ गए, तो वो हमारे नजदीक आते रहे, चढ़ते रहे, कई किलोमीटरों से उन्हें भी चढ़ना था, दिख रहा था, आ रहे, चल रहे, चल रहे, चल रहे, चल रहे, चल रहे। वो करीब सब 100 मीटर जब रह गए हमारे से, तो उन्होंने हमारे ऊपर फायर खोल दिया। अब उन्होंने फायर खोल दिया तो जब हमको पता चला कि ये तो अपने बंदे थे नहीं। अब हमने चारों आदमी ने वहां पे, हमारे पास एमएमजी थी, तो एमएमजी से, एलएमजी थी, एलएमजी से, आरएल से, जो जैसे ये कई बार फिल्मों में तो वैसे दिखाते हैं, और वहां रियल में सर जो है ना कम खुद ही आरएल भर के लोड करके, हालांकि इतना था कि जो है ना, क्योंकि तीनों बंदे हम इंस्ट्रक्टर थे, तीनों के तीनों बंदे हम सेक्शन कोर्स क्वालिफाइड बंदे थे, मतलब जो है एकदम डॉक्टरी कर रखी थी हमने, ये लगा लो आपने तो पता ही है, एक बार आरएल का फायर, एक बार एलएमजी का, एमएमजी पर परमानेंट जो ना सुभाष उसी नाम था उसी उसका, उसी उसका उसी सर, सिचुएशन में 2000 लोग मारे गए थे। हाँ उसी में वो आगे बढ़ी ना वहां से, वहां पे ऑन द सपोर्ट हमने 97 आदमियों को वहां पे मारा, और सर वो आदमी मरते रहे, आगे चढ़ते रहे, पीछे नहीं हटे, वो एमएमजी फायर कर रही है, एलएमजी, आरएल लगातार। और हमने ये मन बना लिया था कि भाई जो ना पहाड़ी से नीचे पीछे कूद जाएंगे, पकड़ में नहीं आना इनके, ठीक है। तब वो हमारे रेडियो सेट पर कॉल कर रहे, हमारे बंदे तो हम रेडियो सेट उठाने की, बात करने की किसी को फुर्सत ही नहीं है, और क्योंकि बिल्कुल जो ना मौत एकदम सर के ऊपर चढ़ गई है बिल्कुल। तब जो अपनी एमएमजी फायर कर रही थी, तो पीछे जो अपना हेडक्वार्टर था वहां करा भाई जो ना, ये तो इंडिया की एमएमजी से फायर हो रहा है लगातार, जो ना जिस तरीके से फायर हो रहा है, तो नीचे जो पार्टी गई हुई थी, उस नीचे की पार्टी ने जो ना सेट उनके पास भी था, उनने सेट पे मैसेज दिया कि हम नीचे अमुनेशन के लिए आए, और ऊपर 4 आदमी है हमारे ये, और ऐसे ऐसे जो ना एडीएफ नालू जो ग्रुप है उसने अटैक कर दिया, और जो यहाँ की जो कमांडो थी वो भाग गई है। और तो तब फिर वहां से अटैक हेलीकॉप्टर उड़ाए,
दो हेलीकॉप्टर उड़े सर, वो उन्होंने जो ना ऊपर से एमएमजी से और ऊपर से उन्होंने ग्रेनेड मारे वहां पे, तब वो जो वो भागना शुरू हुए, तब वो भागे वहां पे, तब वो भागे तो फिर सर वो ऑपरेशन चला, तो उसके बाद टैंकों से बीएमपी से तमाम जो है ना यूएनओ की जितनी भी पलटने वहां गई हुई थी और देशों की भी थी, तब उस ऑपरेशन में जो है उसी मौके के ऊपर उस पहाड़ी के ऊपर 97 आदमी को हमने वहां मारा, और लगातार करीब 2000 प्लस जो है ना आतंकवादी वहां उस ऑपरेशन में मारे गए। उस दिन मारे हाँ, तो वो एक हफ्ते तक चला सर वो ऑपरेशन, एक वीक चला, उसमें काफी लोगों को अपने बंदों को भी वहाँ कैजुअल्टी हुए, 7 बंदे 8 बंदे, एक बीएमपी को उड़ा दिया था उन्होंने, उस बीएमपी में जो बंदे थे वो कैजुअल्टी हो गए थे, और भी कई पाकिस्तान की आर्मी भी वहाँ पे शांति सेना में गई हुई थी उनकी भी कैजुअल्टी हुई, बांग्लादेश की भी थी काफी। तो फिर वो ये रवांडा ववांडा इन देशों के जंगलों में जो ना कैंप छोड़, फिर हमने जो उनके 18 कैंप थे बड़े बड़े, 18 कैंप तो थे, 18 के 18 कैंप सुरेंद्र जी, साफ कर अभी रहा। ये बताइए कि ये तो मतलब आपने एक बड़ा सक्सेसफुल ऑपरेशन रहा हाँ आपके यूएन फोर्स की तरफ से, और उसके बाद में आप वापस आए तो फिर आपने शायद ऑप्ट कर लिया एनएसजी में जाने का हाँ डेपुटेशन हाँ जी सर पे, है ना। तो बिल्कुल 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 सबसे पहला सी जो हमारे व्यूअर्स हैं उनको भी जहन में आता है कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड जो एक एलाइट फोर्स है और आर्मी से जब बंदा जाता है तो वहां से जाने के बाद कोई ट्रेनिंग होती है, और उस ट्रेनिंग में और आर्मी की ट्रेनिंग में क्या डिफरेंसेस हैं? मतलब एनएसजी की ट्रेनिंग इतनी सटीक क्या है जो आदमी को एक ब्लैक कैट बना देती है, और वो आई थिंक ब्लैक बेल्ट भी बनता है, बिल्कुल। थोड़ा सा उसके बारे में बताइए। और बिल्कुल एकदम जो है ना आत्मघाती दस्ता मरने के लिए तैयार हो जाता है उसको, बिल्कुल एकदम सामने आमने जो है ना मौत दिखाई देती है, पता होता है कि इसमें कैजुअल्टी होनी है, खत्म होना है, पर फिर भी पीछे नहीं हटता बंदा। वाह तो मैं फिर पलटन जो है हमारी, मैं यूएनओ से आगा आने के बाद में जो है ना पलटन मुंबई में आ गई, जम्मू कश्मीर में थी तो वहाँ ओके टर्न ओवर पूरा करके पीस में, ओके पीस में आने के बाद में जो है ना एनएसजी में कई बार मैं आया हूँ टेम्परेरी, यहाँ पे कैडर रिलीवर वगैरह ये 2001-2 के आसपास भी आया और भी आया, फिर नाम भी बड़ा है एनएसजी का, आते ही पुलिस में भी आसानी से नौकरी मिल जाती है, कहीं प्राइवेट जॉब भी आसानी से मिल जाता है, बिल्कुल बिल्कुल जो है रख लेते हैं बंदे को। पर वो 26/11 के ऑपरेशन से पहले जो ना एनएसजी की तरफ सरकार का भी ध्यान कम था, क्योंकि बिल्कुल सही सोच रहे थे कि नहीं ये कोई काम नहीं आ रहे हैं। बात। तो इसमें सर जो है एक तो सबसे पहले तो कई सारे ग्रुप हैं, जो पैरामिलिट्री से जो साथी आते हैं बीएसएफ सीआरपी सीआईएसएफ, इनसे वो उनका टर्नओवर 5 साल का टाइम उनका है वहां पे, वो 6-7 साल भी निकाल देते हैं। आर्मी से जो बंदा आता है या पैरा कमांडो से जो बंदा आता है वो बंदा हमारा 3 साल के लिए आता है, 3 साल के बाद उसका रिलीवर आ जाता है, 3.5-3 साल बाद वो बैक टू यूनिट हो जाता है। और यहाँ जो बंदा आता है तो वो 30 साल से कम उम्र का बंदा यहाँ पे लेते हैं ये ओके ट्रेनिंग, ओके 30 साल से ऊपर वाले को नहीं लेते। तो अच्छा, और एक चीज बताओ सुरेंद्र जी, मुझे यहाँ आपसे पूछना है क्योंकि मुझे नहीं पता है, जो आर्मी में जो आता है, आर्मी से जो आता है एनएसजी में, वो क्या आर्मी का कमांडो कोर्स करके आता है? ना वो कमांडो कोर्स नहीं करके आता, जब ओके आते तो पलटन से छांट के भेजते, बढ़िया बंदा है, जैसे मैं अपने बारे में बताऊं बड़ा आपको हंसी आएगी बड़ा, पहले वो बताता हूँ मैं कैसे आया, फिर क्या हुआ, फिर उसके बाद ट्रेनिंग का आगे की प्रक्रिया शुरू करा करते हैं, जो आपने क्वेश्चन किया उसका जवाब एकदम सिलसिले वाइज देता हूँ। मेरी पलटन में जैसे एक वैकेंसी गई कि एक बंदा एनएसजी में आएगा, पहले कोई बंदा था उसका रिलीवर हमारी पलटन से जाना था, तो क्या होता है सर जब तक रिलीवर वहां पे ट्रेनिंग पास नहीं कर लेता कमांडो कोर्स, तब तक वो पहले जो कमांडो है वो नहीं आएगा, अच्छा, वो रिलीव नहीं हुआ। रिलीव नहीं होगा, जब तक चाहे 4 आदमी रिलीगेट होकर चले जाओ वापिस चले जाओ, जब तक सेलेक्ट नहीं होगा उसकी जगह पर बंदा तब तक वो बंदा आएगा नहीं। और कितने दिन की ट्रेनिंग होती है? ट्रेनिंग 3 महीने की ट्रेनिंग होती है। 3 महीने की। हाँ, तो जो 51 स्पेशल एक्शन ग्रुप में आएगा तो उसकी फिर 3 महीने की अलग से, 3-4 महीने वो तो ट्रेनिंग में ही रहता है, ऑपरेशन और ट्रेनिंग दो ही काम है उसके पास। उसके बाद जो है जैसे वैकेंसी आई फिर पलटन में बोले जी कौन जाएगा कौन जाएगा, तो मैंने भी पता चला भाई मुझे भी जाना है, मैंने भी अपना सिफारिश लगाने की कोशिश करी, नहीं करा अच्छा, वो
मुझे जाना है भाई। तो वैसे बंदे तो वहां जाते नहीं जो फिजिकल नहीं है ठीक है, जिनका नहीं है नेचुरली मोटिवेटेड है, और सबको पता वहाँ चोट भी लगती है, ट्रेनिंग में भी डेथ हो जाती है, कई सारे कारण बनते हैं। तो चंद आदमी वॉलंटरी कर पूछते हैं, तो उसमें इसका कुछ मतलब यह है कि सुरेंद्र जी आपको शुरू से ही खतरों से खेलने का, परहेज हाँ जी मुझे बड़ा बहुत रिस्क लेने का शुरू से ही आपको जो शौक रहा है, और जब भी आपको कुछ मौका दिया आपने अपॉर्चुनिटी छोड़ी नहीं। बिल्कुल बिल्कुल सर। तो मैं वॉलेंटियर ही जो है ना, मैंने भी अपनी कंपनी से, कभी मेरा नाम तो हमारी कंपनी से कोई नहीं जा रहा था, तो उसमें एक क्रॉस कंट्री का बंदा की तैयारी करा दी, फाइनल लगभग कर दिया था उसको, ये जाएगा भाई जो है ना। अब मुझे कहने लगे अग भाई नहीं आप, मैं एक जुहू कैंटीन के ऊपर, कैंटीन है बहुत बड़ी एमबी एरिया की, उसका कैंटीन एनसीओ था मैं लेस नायक पर जो ना, होलदार भी वहाँ चार्ज लेने से घबरा रहे थे, तो सीओ मुझे बोला कि आप चार्ज लोगे इसका, तो उसका चार्ज मैंने ले रखा था, बड़े अच्छे से चला रखा था, बहुत बढ़िया तरीके से उसको मैंने चलाया कैंटीन को। तो मैं पलटन में आया, मैंने सीओ से मिला, तो सीओ से मेरा लगाव अच्छा हो रखा था खेल की वजह से, उसकी मगर जी मुझे जाना है। बोले नहीं यार भाई यहाँ, मगर यहाँ तो सर कोई ब्रिगेड होना नहीं है, अकेली सिंगल पलटन है ये। बोले वो क्रॉस कंट्री वाला जाएगा, आप फेलो नहीं, मतलब मुझे जाना सर। तो सीओ बोला भाई देख मैं वैसे तो नहीं भेजूंगा आप तेरे को, ठीक है। एक्चुअल सीओ मेरे कजन ब्रोदर के साथ का भी था, साथ ही पढ़े थे, साथ ही वो भर्ती हुए थे, ट्रेनिंग अच्छा व्रेनिंग भी साथ किया था, और जो है ना बहुत अच्छे सीओ थे हमारे, कर्नल अरुण एहरी साहब थे, उनके पिताजी लेफ्टिनेंट जनरल एहरी साहब जो थे, जिनका कहतर की लड़ाई में पैर वैर में चोट लग के भी वो ओके रखा था, तो लेफ्टिनेंट जनरल से रिटायर हुए थे, तो हमारा पारिवारिक भी संबंध उनके साथ अच्छे थे। तो मैं उनको बता दिया, वो बोला भाई देख भाई बंदी कोई नहीं चलेगी, हम टेस्ट लेंगे भाई। मैं बोला जी टेस्ट लो, तो फिर अब मुझे भी ये भाई, ये मुझे दौड़ में पीछे कर देगा, क्रॉस कंट्री वाला बंदा है, और फिर भी मुझे पूरा वो था, क्योंकि बास्केटबॉल में भी बहुत ज्यादा फिजिकली भाग दौड़ बहुत ज्यादा होती, लगभग एक मैच में 10-11 किलोमीटर दौड़ देता बंदा। तो वो दिन दर्ज दिया सर वहाँ पलटन में, कभी फलाना दिन जो है ना फिजिकल टेस्ट होगा, बीपीटी होगी, ये सारी चीजें होंगी। तो पलटन में ऐसे खिंच गया जी पूरा, जैसे जैसे गेम में हमारा कंपनी वाइज गेम होता, कास्ट वाइज हाँ कंपनी है, दो कंपनी जाट थी, एक गुजर थी, एक डोगरा कंपनी थी। तो वो गुजर कंपनी वाला का लड़का था, तो वो गुजर कंपनी वाले उसके साथ में पूरी, भाई हमारा लड़का जीतेगा, और भी पलटन से भगाए जी, कोई भागना है भाई 5-10 की इकट्ठे करके कंपनी वाइज। अब सर हमारी कंपनी और अल्फा कंपनी, मेरी डेल्टा कंपनी थी, दो जाट कंपनी थी, तो उनमें भी बोले वो अल्फा वाले बोले भाई हमारे वाला तो कोई है नहीं, ये सुरंदर ही कर सकता है, तो मेरा जो टाइटल है वो दलाल है, तो मुझे वो दलाल ही बोलते हैं अच्छा सब, अगर बास्केट वाला जो वाला है ना, बास्केट वाला दलाल है, यही करेगा काम को। तो ओके वो 15-20 दिन का टाइम था, वो मैंने भी अपना पूरी तैयारी वराई करी वहां पे रह के, जूहू चौपाटी पर रेत में दौड़ भाग करके, और सुबेरे जो भागना दौड़ के आए हम 5 किलोमीटर, तो 4 किलोमीटर तक मैं उसके पैरों में पैर डाल के चलता रहा साथ साथ अपने नॉर्मल। और जैसे जो है ना पलटन का लोकेशन शुरू होता था, तो लगभग 800-700 मीटर पलटन के बीचों बीच भागना है दोनों तरफ लोकेशन, तो सबसे पहले मेरी कंपनी का ही लोकेशन है, पहली बार की हमारी आती, तो हमारे वाले हुटिंग करने के लिए वहां ताली बजाने के लिए पूरी पलटन वहां तो खड़ी थी रोड के साथ आती। अब मैंने उसके बाद में वहां से लगाया सूट, कम से कम भी वो 800 मीटर के अंदर मैंने उसे को 500 मीटर का अंतर डाल दिया, बाकी मैं पूरा जो है ना वहां पहुंचा के, अब वो जहाँ गड्ढा कूदना था, तो गड्ढे के ऊपर खड़े हो गए आके सब, पूरी पलटन के 800-700 आदमी जो है ना, पूरा ऐसा कभी होता नहीं, ऐसा ऐसा माहौल बना हुआ वहां पर। अब भाई गड्ढे में रहेगा कोई, कोई गड्ढे से हुए तो रस्से के ऊपर पहुंच गए, अब भाई रस्से में जो है ना लटकेंगे कौन लटकेगा, वो पूरा जिसका नंबर आ उसी की कंपनी वोटिंग जबरदस्त तरीके से। फिर जो है ना ये सारे फिजिकल विजिकल के सारे टेस्ट, सब टेस्ट वेस्ट हो गए, बीम बीम, तो वो लड़के भी बाकी भी फिजिकल ठीक ही थे, मैं भी फिजिकल में ठीक ही था, कितने लोग पर थे कंपटीशन में? कंपटीशन में कंपनी वाइज एक एक आदमी छांट रखा था अपनी कंपनी से, तो जो है ना 6 बंदे छटे हुए थे, अच्छा वो एक टोटल छह हजार में बंदे से थे। हाँ 1,000 में से पहले 6 छट गए,
ओके भाग भाई ओके ये छह है जो है, जो जिनने भी नाम दे रखे थे सब ने अपने उल्टे ले लिए, भाई कौन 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 जो है ना, तो अच्छे गेम वाले बंदे उस टाइप के बंदे, राइट। फिर वो रहा तो वो बीपीटी में भी काफी अंतर डाल दिया मैंने, फिर वो रस्से ऐसे बांध दिए जो ना मोटा पतला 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 ऐसे करके, तो जो सबसे पतला रस्सा था मैं सबसे पहले वही पकड़ा, वो तो ट्राई करने के चक्कर में कहीं चढ़ा नहीं जाएगा। अब हमारे गांव में कुश्ती का बहुत शौक है, तो बचपन से ही ना बच्चे अखाड़ों में वो रस्सा चढ़ते रहते हैं, और फौज में तो पैर लगा के चढ़ते हैं, यहाँ तो पहलवान हाथ हाथों से चढ़ते हैं, तो वो प्रैक्टिस सर हो रखी थी बढ़िया प्रैक्टिस, तो वहां भी हाथ हाथों से मैं वो एक्स्ट्रा ऑलरेडी भी करता रहता था, हाथ हाथों से दो रस्सों को इसका पकड़ इसका मतलब ये हुआ कि आपने के बीपीटी में सबको पछाड़ दिया चल और आप सेलेक्ट हो गए और फाइनली एनएसजी पे आ हाँ गए। अब सेलेक्ट हो गए सर, यहाँ जो है ना अब पल्टर को सीओ को फिर भी थोड़ा सा धुड़कुड़, मेरे घुटने में प्रॉब्लम हो गई थी एक बार खेलते टाइम, और एक बार कमर में चोट लग गई थी, तो वो काफी इलाज चला था मेरा, तो चिंता तो रहती है, सीओ तो देखता ही है पूरी पलटन को, और भी ठीक है लास्ट टाइम भी, फिर मैं एक्स्ट्रा वहां बाकी रिटर्न भी था, और सेक्शन कमांडर कोर्स वो थी, रिटर्न विटर्न में तो बहुत ज्यादा नंबर लिए मैंने बाकी से, तो अच्छा रहा, तो मैं फिर वो यहाँ के लिए मेरा अपना तैयारी कर दी, समय आ गया यहाँ आने का, तो सर मैं यहाँ एनएसजी में आ गया। अब एनएसजी में आने के बाद में पता चला कि भाई मेरी एज जो है ना 30 साल से ऊपर हो रखी थी, अब 30 साल से एक दिन भी ऊपर गया तो उसको ये वापस कर देते, अच्छा, और कितने ऊपर थी? 2-3 महीने ऊपर गई, अच्छा, दो ओके महीने के ओके आसपास था, क्योंकि वो ओके कोर्स पहले चलना था, तो वो ओके, कोर्स जो है ये डिले हो गया। गर्मी में कोर्स नहीं चलता है, ओके और जो पहले फरवरी वाले कोर्स माना था वो कोर्स आगे पीछे कर दिया इन्होंने, और इन महीनों में भी गर्मी के जुलाई जुलाई के लास्ट में चलना शुरू हुआ था, बारिश हो जाएगी, ओके तो वो जुलाई तक आते आते जो है ना वो आगे बढ़ गई, वो उसमें मेरा जो है ना जनवरी का बर्थ है, तो कई महीने का फर्क पड़ तो ये कोर्स क्या मानेसर में ही गया होता है? मानेसर में। अब वो मेरे को बोले जी आपको तो जाना पड़ेगा, दूसरा बंदा आएगा, अब मैं भी ये चाह रहा भाई अपनी पलटन की वैकेंसी ना जाए, तो या तो इधर हो या उधर, समय रहते कोर्स चलने से पहले 10-15 दिन पहले ही बुला लेते हैं, चेक करना शुरू कर देते, टेस्ट होते हैं, साइकोलॉजी के भी टेस्ट होते हैं, काफी टेस्ट लेते सर। ओके ओके मैं बोला सर मैं बास्केटबॉल का खिलाड़ी हूँ, मैं पहले यहाँ रैंक गया था ना, वाह। तो एनएसजी जो ऑल इंडिया पुलिस में भाग लेती है और यहाँ भी टूर्नामेंट होते रहते हैं, तो उन्होंने तो जो आर्मी के तकरीबन तकरीबन खिलाड़ी मुझे जानते थे कोई, अच्छा शाम को सीओ ने इधर फोर्स कमांडर ने इन्होंने पूरे उससे टीम इकट्ठी करी, अभी शाम को बास्केटबॉल का मैच है और अच्छा, एक बंदे की ट्रायल है, ओ तो सर यहाँ वो मेरी ट्रायल रख दी इन्होंने, जब मेरा इंटरव्यू हुआ पहले, इंटरव्यू होने के बाद मैंने बताया कि ऐसी ऐसी बात, बोले ठीक है तेरा इंटरव्यू खिला के देखेंगे भाई, ऐसे तो नहीं चलेगा, मेरे कहने लगे ठीक है सर बुलाओ। शाम को जो मैच हुआ तो सर फर्क है ना, ये तो नॉर्मल खेलने वाले बंदे, मैं नेशनल खेला हुआ बंदा काफी, तो मैंने इनको बाल हाथ लगने ही नहीं दी, 40 मिनट 50 मिनट जितने टाइम मैच चलाना पांचे लोर में हमने कटिंग टक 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 करके घाल दूर इधर उधर, तो इनके मन भाग गया, मैं फोर्थ कमांडर को भी इनको भी सबको, तो वो इसीलिए बोले आपकी ओवर एज वाला जो है वो वेव ऑफ हो गया। हाँ वी वॉप कर दे, इन्होंने लेटर, तो यहाँ पावर थी जो है ओके ना, इसको डीजी को पावर है कितना 1 साल 6 महीने ऊपर नीचे करने का जो भी रूल में सो सुरेन जी, क्या कहना है कि बिल्कुल अल्टीमेटली जो आपका स्पोर्ट्स था, जो आपने शुरू से स्कूल में खेला, गांव में खेला, वो आपको हमेशा साथ दिया, हमेशा हर जगह काम हर आया जगह आपको उसने दूसरों से अलग कर दिया, डिफरेंशिएट हाँ कर दिया। बिल्कुल। बहुत बड़ी अब बात है और लोगों को समझना चाहिए कि स्पोर्ट्स कितना इम्पोर्टेंट है लाइफ में। बिल्कुल बिल्कुल, तो फिर सर वो ट्रेनिंग के लिए साइकोलॉजी टेस्ट लेते हैं, अब हम ट्रेनिंग वाले पाते हैं, तो फिर मेरे को उन्होंने फाइनली बोल दिया अगर आपकी परमिशन होके आ जाएगी, बात होगी डीजी से, सबसे बात हो गई है और आप यहीं रहोगे, क्योंकि वहां फिर मैंने टूर्नामेंट बहुत खेले, मैंने एनएसजी के भी टूर्नामेंट खेले सर, चोट लगने के बाद भी खेला मैं, डिसेबल था कैटेगरी सी था तब भी खेले मैंने टूर्नामेंट, और अच्छी जीत हासिल करवाई, और 4-4 महीने की छुट्टियां इकट्ठी कर ली, जैसे आप जैसे अधिकारी वहां बैठते थे वही 15 दिन की छुट्टी, तो मैं वो सेंटर लाइन से ही बाल ना हो जी, 15 दिन की छुट्टी, हर बाल कई बार जब मैच खिंच जाता है तो भाई हर 3 नंबर की बॉल मारेगा तो हर 3 नंबर की बॉल के ऊपर 5 दिन की छुट्टी, तो वो फिर मैंने जो है ना तीन तीन चार चार महीने की छुट्टियां, टूर्नामेंट एक टूर्नामेंट ओ, वेरी दो मैंने नाइस, वेरी नाइस, वेरी तो नाइस, वेरी नाइस। यहाँ
इनको भी ये रहा कि हमने इसको रखा था, ये जो ना अच्छा लड़का रहा, गेम में भी इसने अच्छा हुआ, कैटेगरी के लिए बोला कि आप कैटेगरी है। मैं बोला कोई बात नहीं सर, मैं इसी पर्पज के लिए रखा था। जब मुझे मैं आया तो उस समय आप लोग सब बैठे थे, बोर्ड बैठा था या मेरी ट्रायल लिया था, तो मुझे आप लोगों ने होप था कि अच्छा खिलाड़ी है, और जो है ना तो मैं अभी मेरा समय है, सारी जिंदगी मैंने समय दिया है, कोई बात नहीं, मैं जितना भी कर पाऊंगा उतना मैं करूंगा। तो फिर मैं उनमें थोड़ा वो होता है जी साहब, जो कहते हैं देसी भाषा में, जो पट्टों में चोटी का काम था, कि मैं तो गेम से ही भर्ती था, गेम से ही सिस्टम था, और ये यहाँ बाकी वैसे थे, तो अभी ऑल इंडिया इसमें पुलिस में जाने का मौका लगा यहाँ या इसके बाद सुरेंद्र जी बताइए कि तो। जब एनएसजी में आप आ गए हाँ और उसके बाद आपको मौका मिला, और ये जो 26/11/2008 में जो हुआ, हाँ जी हाँ जी इसमें किस तरीके से आपको एकदम इंस्ट्रक्शंस मिले कि भाई जाना है? बिकॉज मुझे पता है कि एनएसजी में तो 20 मिनट के अंदर आपको मूव होना होता है, हाँ जी आप हाँ बिल्कुल जी तैयार रहते हैं हमेशा जो है लड़ने के लिए। हाँ जी तो वो दिन उस तरीके से किस तरीके से आपको ये मैसेज मिला और आप तैयार होके एकदम पहुंचे बिल्कुल बॉम्बे, कैसे ये जर्नी रही बॉम्बे तक का, बिल्कुल। पहले बताइए। तो ये ट्रेनिंग का पार्ट छूट गया है आपका, आपका क्वेश्चन था और वो। ट्रेनिंग का नटशेल में बता दीजिए हाँ कि मतलब ठीक है। क्या डिफरेंस क्या होता है आर्मी से और इसमें। जो ट्रेनिंग है सर, जैसे हमने फिर ट्रेनिंग शुरू हुई, तो बहुत ज्यादा, क्योंकि कई दिन रात ट्रेनिंग चलती है यहाँ पे, और जो दौड़ने का काम है वो लंबा, जो ना 42-42 किलोमीटर के जो है ना टेस्ट होते हैं, और कोई भी टेस्ट में कोई कोतवाही नहीं है, कोई लापरवाही नहीं है, कोई सिक रिपोर्ट, मेडिकल रिपोर्ट अब्सेंट नहीं कर सकता आदमी। अगर ऐसा करता है तो अगर वो 2-4-5 पीरियड अब्सेंट कर देता तो उसको वापिस भेज देते, और दिन रात जो चलता है फायरिंग के ऊपर बहुत ज्यादा जोर रहता है, कंडीशनिंग हो जाती है फायरिंग की, तो शिस्त लेने की आवश्यकता नहीं पड़ती, वो सीधा इतना जजमेंट पैदा करा देती बहुत ज्यादा। और ट्रेनिंग अलग अलग चलती है, जो BSF CRP के लोग आते हैं उनकी रेंजर ट्रेनिंग चलती है, पुलिस से आती है उनका PCC कोर्स चलता है, नॉर्मल कमांडो चलता है, और जो आर्मी से आते हैं उन्हीं का कमांडो कोर्स चलता है, और उनके और इन कोर्स में भी जमीन आसमान का फर्क है, ट्रेनिंग में भी जमीन आसमान का फर्क है। तो उसमें सबसे पहले तो दिन रात खड़ा रखते हैं, दिन में ट्रेनिंग, रात भर फिर वो लेक्चर देते रहते हैं, खड़ा करके रखते हैं, तो वो एक जो है ना सहन शक्ति पैदा करती है। अब कितनी सहन शक्ति है कि इंडिपेंडेंट इसको डिसीजन लेना पड़ेगा, तो थोड़ा दबाव आते ही गलत डिसीजन ना ले बंदा, क्योंकि जो NSG का कमांडो रहता है 51 स्पेशल एक्शन ग्रुप, 52 स्पेशल एक्शन ग्रुप का, उनको एक PCIC मिलता है, वर्ल्ड लेवल के सहमति से एक कार्ड बनता है। अब किसी भी देश में अगर इनसे कोई गलती हो जाती है, हादसा हो जाता है, तो उस देश का कानून इनके ऊपर कार्रवाई नहीं करेगा, इनको 24 घंटे में इंडिया में लाना पड़ेगा, और फिर इनके ऊपर सोच विचार होगा। तो जैसे स्काई मार्शल जाते हैं एयर में, तो मान लो विदेश में कोई ऐसा हादसा बन जाता है, या एयर के डोर बंद होने के बाद, या एयर हवा में कोई बात ऐसी हो जाती है, तो या कोई गलत फहमी हो जाती है, तो कुछ तो उसको एग्जेम्प्ट किया जाता है। इसीलिए उसके साइकोलॉजी के टेस्ट होते हैं, फिजिकल के सब टेस्ट लेते हैं, जैसे अपनी पलटन में BPT ये लेते हैं, तो वो भी आके यहाँ पर टेस्ट लेते हैं, फिर रिटन टेस्ट लेते हैं, तो मेडिकल टेस्ट अपने लेते हैं, सारे सब चीजों को चेक करने के बाद में फिर ट्रेनिंग शुरू करते हैं सर। और वो ट्रेनिंग शुरू करते हैं तो फर्स्ट टाइम में ही जो ना वो हरासमेंट इतना करते हैं, इतना दबाव देते हैं, और रात भर एक के बाद एक इंस्ट्रक्टर आता रहेगा सारी रात, और सवेरे वहीं से खड़े खड़े आपको बगैर टॉयलेट वॉयलेट कहीं जाए बगैर बगैर भेजे आपको ट्रेनिंग में शामिल कर देते हैं, ठीक है। तो वो टाइम टेबल तोड़ देते हैं, खाने का टाइम है, ब्रेकफास्ट का टाइम है, वो सब खत्म कर देते हैं, वह अपना वो बता देते हैं कि जिसको अपने चने वने अपने डाल के रखो, अपने पॉकेट में रखो, बस यही है तुम्हारा जो भी कुछ है, इसको मतलब पूरी ये रात आपको खड़ा रखते हैं और उसके बाद में फिर ट्रेनिंग में शुरू कर देते हैं। ट्रेनिंग कंटिन्यू कर देते हैं वहीं से। तो ये शुरुआती दौर में 2-4 बार, 5-7-10 दिन, तो जो शुरू में जो प्रेशर देते हैं, तो मान लो 500 आदमी की ट्रेनिंग शुरू होती है, तो 100-200 आदमी, 150 आदमी तो पहले ही 15 दिन में निकल लेते हैं, ठीक है। और फिर लास्ट तक जो करते करते उसमें 150-200 आदमी बचता है, कोई टेस्ट में पास नहीं हो पाता, कई चीजें होती हैं सर, कोई आदमी को चोट लग जाती है, किसी न किसी को डेथ भी हो जाती है, ऐसे कोई हादसे हो जाते हैं, साइकोलॉजिकल साइकोलॉजिकल टेस्ट में निकल जाता होगा। टेस्ट में निकल जाता है, किसी को यहाँ के उसका पता चलता है कि मेरा ड्यूटी क्या होगी, ये कोर्स तो मैं पास कर लूंगा, उसके बाद मेरी ड्यूटी क्या होगी, तो उसके बाद वो बंदा लूज पड़ जाता है कि भाई मुझे तो जो ना रिस्की ऑपरेशन लड़ना है, सामने आतंकवादी बैठा हुआ है, पढ़ना है और जाके
शहीद हो जाने का काम, हाँ 5 से 7 सेकंड का ऑपरेशन है एनएसजी का। उसमें तो कई आदमी अपने जो टारगेट है, जो ड्यूटी से भी कई चीजों से उसका माहौल देखने के पता चलता है, यहाँ आने के बाद चले जाते। उसके बाद जो बटते हैं सर, ये ट्रेनिंग जो खत्म होती है 3 महीने बाद टेस्ट होता है। और मान लो अगर आप एक पॉइंट से भी चूक गए 3 महीने बाद, छोटी सी भी गलती है, तो वो माफ नहीं है सर, वो फेल है। कोई ओके भाई बंदी, कोई रीटेस्ट ओके वीटेस्ट, कोई फालतू के चांसेस नहीं ओके देते हैं ओके आपको। ओके यदि पास और होना है तो पहली बार में ही पास होना है। ना पर पास होना, अब जैसे टेस्ट होता है जो है 42 किलोमीटर की रेस दौड़ होती है सर, ओके ओके वो टेस्ट होता है तो उसमें पूरा हथियार वथियार और 32 केजी वजन होता है कमर के ऊपर, वो तो कंटिन्यू बंधा रहता है। जिस दिन जाते तभी मिट्टी डाल के भर के पिट्ठू में और तराजू से ओके तोल के और कमर पर लगा देते। अच्छा ओके ओके और जैसे ये ऊंट के वो 8 टन होते हैं ना, वो बने रहते हैं निशान से, ऐसे हाँ कमर में बन जाते हैं। अब एक ओके बार गलती से अगर जख्म हो गया कमर वमर में, तो फिर वो भरता नहीं, फिर उस बंदे को रिलीगेट ही होना पड़ता। बहुत मुश्किल चांस है कि वो उसको कवर हो पाए, चोट वोट लग जाती है तो कोई चांस नहीं रिकवर नहीं पाए, क्योंकि इतना हार्ड प्रैक्टिस होती है रोजाना, है घोड़ों की तरह भागना है जो है, और फिल्मों की तरह फायरिंग करना है, और एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा बटन चलता रहता है। तो 32 किलो जैसे वजन लेके जो आपकी जो 42 किलोमीटर रन हुआ है वो भी हाँ, उसी को लेके होती है। करेक्ट अब उसमें जो होता है तो उसमें सर बहुत सारे लोग जो ना डिहाइड्रेशन होकर गिरते रहते हैं, पड़ते करेक्ट रहते हैं, करेक्ट जगह जगह पानी के लगाए रहते हैं, लगे रहते हैं, ऐसे नहीं है पर पीता नहीं जवान, क्योंकि वो गर्मी में और थोड़ा बहुत एक चलू पानी ले लिया निकल गए। उसमें अगर लाइन से 5 फुट 10 फुट 2 फुट 20 फुट पीछे गिर गया बंदा, तो कोई लौट के अपने चाहे कुल्लाबाजी खा के लोट पलोट करके उसको पास कर जाओ तो कर जाओ, ये नहीं कि मेरा तो 2 फुट कम था मैं हाथ लगा ही देता, वो नहीं है। आप पड़े हैं टाइम से, टाइम है उसका, ये नहीं बगैर टाइम कोई वो नहीं। अपने मैंने ऐसा भी देखा है, हमारे भी बहुत सारे साथी जो है ना, हम तो आगे आने वाले जो 10 12 आदमी आते थे उनमें हमेशा ही जो है ना अच्छा फिजिकल था सर, वहाँ भी अच्छा फिजिकल था, बीपीटी होती थी उसमें भी पहले दूसरे तीसरे नंबर पे हमेशा कंटिन्यू, हर एक हर रोज की प्रक्रिया में ऐसे आगे ही रहती थी। ऊपर तो वाले भगवान ने जो ना ये कृपा रखी हुई थी, क्योंकि ये तो कुदरती चीज है सर, ये तो थोड़ी बहुत यस बनाई जाती है कुछ थोड़ी बहुत बिल्कुल कुदरती। बिल्कुल तो बिल्कुल उसमें बहुत सारे साथी ऐसे योद्धा देखे हमने, पैर फ्रैक्चर हो गया है 200 300 मीटर पे, ट्विस्ट हो गया है, गिर गया है, पर वो फंट्रूल काट काट के पक्के रोड के ऊपर रगड़े, और आखिरी टेस्ट होता है वो। कई बार ओके हाँ प्रैक्टिस में तो बहुत बार होता रहेगा, हर वीकली मंथली वो चलता रहता, पर जो फाइनल टेस्ट के अंदर जो है ना लोट लोट के भी पास करते हुए देखे, भाई जो ना वापिस अब नहीं जाना, सब कुछ पूरा कर लिया है। और कितना भाई टाइम मिलता है? टाइम का मुझे ध्यान नहीं सर, अभी तो जो ना ओके 1 घंटे के आसपास का टाइम कुछ। अच्छा 42 किलोमीटर हाँ तो जो ओके है मतलब नेक टू नेक भाग के ही करना होता है, बाकी तो जो नॉर्मल करते हैं तो यूनिटों में जो करते हैं तो उसका तो टाइम भी ज्यादा होता है, और लोग वॉक करके करते हैं। इसमें आपने जो है ना दौड़ के करना पड़ेगा जब जाके होगा मतलब। हाँ अगर आप नेचुरली नहीं पैदल चल के या वॉक करके चलोगे तो टाइम पूरा नहीं होगा। नहीं वो 1 घंटे में तो सवाल ही हाँ नहीं है। तो आपने वो दौड़ के ही करना पड़ेगा। तो दौड़ के होता ओके तो उसमें फिर डिहाइड्रेशन होके गिरते हैं, गाड़ियों में ले जाते रहते हैं, रोज नॉर्मल प्रक्रिया है। डॉक्टर भी यहाँ ऐसे ही है, वो चिंता नहीं करते, वो दवाई गोली अभी देके चल भाई तुरंत, तो मतलब वो करते रहते हैं। तो ये मौका मिला उसके सुरेन जी बाद आगे आगे का बताइए जो आपका आगे जैसे जो ये बताइए। हाँ ये 2008 की ट्रेनिंग के बाद में फिर ये यूनिट में जो 51 स्पेशल एक्शन ग्रुप में आते हैं और 2 में आते हैं उनकी ट्रेनिंग दोबारा शुरू हो जाती है। जो बाकी इंजीनियर ग्रुप में चले गए, जो स्पोर्ट ग्रुप में चले गए, सिग्नल ग्रुप के जो बंदे हैं या और बंदे हैं जो जहाँ जाना है उनकी वहाँ पर ट्रेनिंग नहीं होती, वो नॉर्मल हो जाते हैं। और जो यहाँ दोनों ग्रुप में आते हैं, दोनों ये एंटी टेररिस्ट ग्रुप है, तो यहाँ पर दोबारा ट्रेनिंग शुरू होती है। जो वहाँ पर ट्रेनिंग हुई है उससे और एडवांस ट्रेनिंग यहाँ पर होती है। फिजिकल का तो फर्क पड़ जाता है, फिजिकल की तो जरूरत नहीं है ज्यादा यहाँ पे, फायरिंग और नए नए जो हथियार हैं उनके साथ में जो है ना आपको और ज्यादा क्लोज कर देते हैं ये। तो और तो वो 20 25 बंदे यहाँ पर आ पाते हैं, तो 20 25 15 बंदे जो भी आते हैं उनकी ये यहाँ पे फिर दोबारा से 3 महीने 2 महीने की ट्रेनिंग और वो दोबारा कितने करते दिन हैं। की होती है? 3 महीने वो भी यहाँ पर 3 महीने के करीब पूरा टाइम। की। हाँ उसमें ज्यादा दबाव नहीं देते हैं उसमें, तो वो कमांडो बन गया, वो आ गया, उसको वापस नहीं भेज सकते, वो उसने अपना 3 साल निकालना है यहाँ पे। ओके तो
फिर जो RK-4 के हथियार हैं, विदेशी हथियार हैं, फिर छोटा है, और फिर ये बिल्कुल वो ट्रेनिंग जो रहेगी तो वो रिस्की ऑपरेशन जो रहता है, बीच में पब्लिक फंसी रहती है, फिर वो उसी पर ट्रेनिंग रहती है, नई नई मेट्रो में, एयर में, और इधर उधर लेके जाते सो रहते बेसिकली क्या है कि पहले 3 महीने आपको फिजिकली स्ट्रांग, मेंटली स्ट्रांग, फिजिकली। साइकोलॉजिकली स्ट्रांग कर देते हो, और अगले 3 महीने में आपको वेपन्स, जो भी नए हाँ। नए वेपन्स, उनको हैंडल करने का हाँ। तजुर्बा देते हैं। हाँ। वो वहाँ 3 महीने का आपको कमांडो सर्टिफिकेट आपका पास करा के, कोर्स करा के, और आपको सर्टिफिकेट दे देते कि आप कमांडो बन के, आप यहाँ पोस्टिंग जाओ, आप यहाँ जो जिस यूनिट के पैनल पाया हुआ वो उसी यूनिट में चला जाओ। अच्छा, इसमें जो इंस्ट्रक्टर होते हैं वो भी मतलब जो पहले NSG में रह चुके हैं और कमांडो हैं, वही होते होंगे? हाँ वो ऐसे होता है सर, जो पहले यहाँ इंस्ट्रक्टर आएगा ना, सेक्शन कमांडर कोर्स वाला आएगा, जैसे मैं आ गया वहाँ पे, मैं ही आया, मुझे वो सेंटर में भी ले सकते थे, कुछ डिमांड कर सकते थे वहाँ पे, तो वो जो 3 महीने वाला कोर्स वो इंस्ट्रक्टर भी यहाँ पे पास करेगा, फिर ओ वो यहाँ पे अच्छा, सेंटर की वैकेंसी पे है वो, मैं अगर किसी इंस्ट्रक्टर की रिल्यूअर आता तो मैं यहाँ इंस्ट्रक्टर बनता। जो ओके इंस्ट्रक्टर होते हैं वो आर्मी के होते हैं, ओके जो ऑपरेशन और ट्रेनिंग आर्मी के पास है, बाकी जो है वेलफेयर वगैरह है वो पुलिस वुलिस है, जो BSF CRP इन लोगों के पास है, VIP सिक्योरिटी वगैरह जो है ना, ये SRG के लोग देते हैं, जो नेताओं के साथ इनके साथ घूमते रहते हैं, NSG कमांडो वो रहते हैं। पर अगर किसी नेता को उठा लिया या कोई बात हादसा हो गया तो वो ऑपरेशन नहीं करेंगे, वो उस टाइम लड़े लड़े वहां, ऑपरेशन करने के लिए 51 स्पेशल एक्शन ग्रुप से कमांडो है, ये फर्क है, समझ आप इस चीज गया। को समझ गए होंगे, ओके जमीन आसमान ओके का फर्क है। नेचुरल नेचुरल हाँ, नेचुरल नेचुरल तो फिर पूरा टाइम वहाँ ट्रेनिंग और फायर, ट्रेनिंग और फायर, ट्रेनिंग और फायर यही चलता रहता। अब आपके अगले क्वेश्चन 26/11 वाले पे आ जाते हैं, या वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो इम्पोर्टेंट है, देश की जनता भी इस चीज को जानना चाहती है। बिल्कुल तो बिल्कुल ये जो 26/11 का ऑपरेशन हुआ, तो जो 51 स्पेशल एक्शन ग्रुप है, तो उसमें एक एडम में स्कोडन रहता है, एक स्कोडन रहता है सर जो ड्यूटी वगैरह के अंदर रहता है, एडम ड्यूटी में रहता है, और एक स्क्वाडन रहता है अलर्ट स्क्वाडन रहता है, और ओके, एक अलर्ट स्क्वाडन स्क्वाड। अलर्ट रहता है, जो 20 मिनट का जिसके लिए टाइम, ओके अच्छा, एक स्क्वाडन में लगभग 100 से कम की नफरी होती है। हाँ, एक अलर्ट टीम स्क्वाडन में भी 100 से कम होते हैं? 100 से कम, 20 कमांडो की एक टीम होती है, ओके ओके और तीन टीम होती है, एक हेडक्वार्टर होता है, 80 आदमी होते, अस्सी हाँ होते 10, दो चार ऊपर नीचे, ओके ओके तो एक टीम के अंदर चार हीट होती है, ओके चार हीट में पांच पांच आदमी होंगे, पांच हीट, चार हीट में चार कमांडो, एक कमांडर, अच्छा ओके कोई भी होगा कमांडर, आप, मैं, XYZ, ओके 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 आपने पता, सीनियर आदमी, एक जो भी होगा, दो कमांडो आगे होंगे, दो कमांडो पीछे होंगे, बीच में कमांडर होगा, ओके ओके आगे वाले की कमर के ऊपर पीछे वाले की चेस्ट लगी रहती है, जब वो एंट्री करते हैं पीछे फोटो वाले देख की क्या के, होती है? आगे वाला कमांडो उसकी पीठ के ऊपर, पीछे वाले कमांडो की चेस्ट, अच्छा ओके वो उसके ऊपर ऐसे आपने देखा होगा झुके रखते, ओके बिल्कुल ओके टच ओके होके, हाँ, ओके जो मिलिटेंट है वो पहले वाले को गोली मार दे, वो गिर जाए, दूसरा गिर जाए, तीसरा मार लेगा, चौथा मार लेगा, उसको ओके उसी टाइम खत्म कर देंगे, ओके ये ओके ओके रणनीति का हिस्सा है। अगर अलग ओके अलग है हाँ, घुसेंगे तो अलग अलग को मारता रहेंगे, जो घुसे हुए आतंकवादी है अलग कोई अलग नहीं गिरते हैं, पहुंचेगा। हाँ, तो वो हाँ एक साथ ही घुसते हैं, तो ओके वो हाँ कमांडर का हाथ पीछे वाले तक भी जाता है, और आगे वाले नंबर 1 को भी टच करता है, 2 को भी करता है, ओके ओके क्योंकि वो ओके तो ओके बिल्कुल इशारों में खेल होता है सारा, ओके ओके सभी के पास में दो दो हथियार, एक प्राइमरी हथियार, एक सेकेंडरी हथियार, ओके प्राइमरी पिस्टल MP5 होती है और सेकेंडरी पिस्टल रहता है, होता है हाँ, पिस्टल बेसिकली। यहाँ थाई के साथ बंधा रहता है, बाकी तो यहाँ अगल बगल टांगते हैं, पर NSG के कमांडो के थाई के पास रखते हैं, कि वो हथियार को ऐसे छोड़ दे, जैसे मैंने फायरिंग किया और मिस फायर हो गया, मैं यहीं से उसको छोड़ दूंगा हथियार, ओके अटलटक जाएगा ऐसे कैसे, ओके और ओके मैं ये ओके थाई से पिस्टल निकाल लूंगा, और पिस्टल से, क्योंकि वो 5 सेकंड का ऑपरेशन है, ओके अगर मैं ओके उसकी रोक दूर करने लगा तो वो रोक दूर हाँ करता नहीं नहीं रहता है, वो वहाँ टाइम थोड़ी है, वो तो तुम मर हाँ, जाओगे। और मेरा अगर प्राइमरी हथियार में फॉल्ट आ गया है तो मैं फिर अपना पिस्टल से फायर कर रहा हूँ तो मैं घुटने पे आ जाऊंगा, मैं ओके खड़े ओके कर रहा हूँ तो मैं घुटने के ऊपर पोजिशन, मेरा पीछे मेरे जो साथी सबको पता चल जाएगा, अब इसके इसका हथियार में फायर में मिस्टेक हो गई है, प्रॉब्लम आ कहीं कोई गया। गड़बड़ आ गई है, तो हाँ वो
तो ये प्रक्रिया रहती है। तो वो जो 26/11 का हमला हुआ, तो शाम के टाइम तो हमला हुआ था 9:30 बजे के आसपास का। तो जो अलर्ट स्क्वाड्रन रहता है सर, वो पूरा स्क्वाड्रन के हथियार वगैरह सब चीजें गाड़ियों के अंदर लोड रहती है। दो बक्से होते हैं, दोनों बक्सों के अंदर हथियार रहते हैं 5 आदमी के, एक हीट का, एक हीट के एक एक में तो हथियार रहता है, एक में रस्सा वस्सा जो और एक्स्ट्रा सामान की जरूरत है, चढ़ने के जो लिए। चढ़ने के लिए जो भी सामान चलते चलते अपना पहनना, और बाकी नॉर्मल वहीं घूमते रहते। तो जैसे हूटर बजना शुरू हुआ, रेडियो सेट पर अलर्ट हुआ, तो वो इकट्ठे हो जाते वहीं एक असेंबली एरिया जहाँ आसपास वहां रहते, तो 20 मिनट में फिर वो गाड़ियां मुंह कर जाती वहां से, फटाफट फटाफट सभी आ जाएंगे। और ये ट्रेनिंग का हिस्सा, हर रोज का पार्ट है। तो वो जो हमला हुआ, तो उसके साथ साथ जो अलर्ट स्क्वाडन है, तो वो टीवी लगे हैं बहुत सारे, न्यूज चैनल चलती रहती है, पता चलता रहता देश में कहाँ क्या हो रहा, क्या क्या हो रहा। तो वो जैसी घटना हुई, तो पहले ऑलरेडी पता चल गया था कि इस टाइप का जो ना घटना होगी है, तो इसमें एनएसी को जाना पड़ सकता है। तो सबसे पहले तो वहां पे लोकल कमांडो ने वहां लड़ने की कोशिश करी, उसके बाद वहाँ पुलिस भी लड़ रही थी, उन्होंने भी ऑपरेशन छोड़ दिया। फिर वहां पे जो है ना मैरीन कमांडो आई, तो मैरीन अरे नेवी के कमांडो कमांडो भी आए थे नेवी वो के कमांडो आए, तो नेवी भी के कमांडो को भी उन्होंने एंट्री नहीं होने दिया, गेट पे ही उन्होंने जो है ना फायरिंग करके करेक्ट। वापिस कर दिया वहां से। उन्होंने भी बताया, उनका भी कहना ठीक है कि भाई जो है ना हम इस टाइप का ऑपरेशन नहीं लड़ पाते हैं। फिर वहाँ मेरी तो पलटन वहीं पे थी, 2 ग्रेनेडियर, क्योंकि मैं वहीं से आया था कुलाबा में, 2nd ग्रेनेडियर थी, तो एक पलटन रहती वहाँ मुंबई में, तो हमारी पलटन भी लगी हुई थी। तो उन्होंने भी बोला भाई, सीओ ने जो है ना, भाई ये हम तो आर पार की लड़ाई लड़ने वाले हैं, रेस्क्यू ऑपरेशन तो एनएसजी लड़ सकती है। तो फिर रात को ही जो है ना एनएसजी को तुरंत इन्होंने डिसीजन लिया, गृहमंत्री को बताया गया, गृहमंत्री ने मैसेज नीचे कौन किया, थे गृहमंत्री उस टाइम? शिवराज शिवराज करके थे, पाटिल। शिवराज पाटिल करके, हाँ उस शिवराज ऑपरेशन की पाटिल। वजह से उनको कुर्सी भी गंवानी पड़ी थी, हाँ और वहां मुख्यमंत्री अशोक चौहान करके थे। तो यस यस शिवराज पाटिल जो अशोक चौहान या हाँ, तो जो ना वो जब आए, उसके बाद आदेश हो गया वहां से, एनएसजी ने मुंह कर दिया, हम लोग एयरपोर्ट के ऊपर पहुंचे वहां से अपनी गाड़ियों में। तो यहाँ पे हमने जो ना आईएल के अंदर जो अपना एयरफोर्स का जो जहाज है, उसमें सामान वामान सब अपना लोड कर दिया, सारी चीजें। तो उसी बीच में जो शिवराज पाटिल साहब यहाँ एयरपोर्ट पहुंच गए, वो बोले मैं अपना मोटिवेशन करूंगा, ये करूंगा, जो भी करना था। कुल हाँ मिला के जो ना उनकी बहुत बड़ी मूर्खता थी और बहुत बड़ी गलती थी, हाँ नहीं और नहीं जरूरत नहीं थी उनकी कोई। वो लोग जो लोग सुन रहे, वो सब इनकी मिली भगत से वो हमला हुआ था। इन्होंने यहाँ पे कई घंटों तक डिले किया, डिले करने के बाद ये अपने घर गए वापिस, बोले मैं नहीं वर्दी बट ये डिले करने का पर्पज क्या था? मतलब अपीज पर्पज करना चाहते थे पाकिस्तान को? मैं हाँ बताता हूँ। नहीं, उस दिन पाकिस्तान का जो है विदेश मंत्री यहाँ दिल्ली में आया हुआ था, इनके संपर्क में था, हाँ उसको बाई एयर हमारे जाने से पहले उसको यहाँ से उन्होंने भेजा, जब ओके तक उन्होंने हमारे को यहाँ लल्लू पप्पू बना के रखा। ओके उसके बाद यहाँ जो वार रूम के जो लोग थे, आईबी का चीफ, होम सेक्रेटरी और जितने भी गृह मंत्री के वार रूम के जो लोग होते, वो लोग उस दिन पाकिस्तान में थे। अच्छा वो किस लिए गए हुए थे पाकिस्तान वो में? किसी कोई मीटिंग थी वहां पे, और वो ओके मीटिंग एक दिन पहले खत्म हो गई थी, उनका वहां पे टाइम बढ़ाया गया, वहां 1-2 दिन और एक्स्ट्रा वहां पर उनको रोका गया। ये सुरेंद्र जी, बिल्कुल आप ये नहीं समझते हो कि ये तो सब पब्लिक डोमेन में होगा, सबको न्यूज़पेपर से पता होगा कि भाई होम मिनिस्ट्री के बंदे वहां गए हुए हैं मीटिंग में, और यहाँ फॉरेन मिनिस्टर आए हुए हैं, तो वहां की जो टेररिस्ट होंगे उन सबको ये पता होगा, तो उन्होंने ये सही समय चुना कि बस इस टाइम ये गवर्नमेंट तो आपस में इस तरीके करते रहेंगे और हम ये काम कर लेते हैं, ऐसा नहीं लगता देखो है? सर, ये जो है ना बिल्कुल वो तो सरकारों की प्लानिंग के तहत काम हुआ है। उस समय चुनाव था, आम हाँ चुनाव होना था, ठीक है। तो आज हम कह देते हैं जी मोदी जी ने वहां हमला करवा दिया, उसने वहां हमला करवा दिया, हम लोग और आप लोग तो जो ना देश की रक्षा करने के लिए हमेशा तत्पर खड़े हैं, चाहे हमला सरकार ने करवाया हो, चाहे हमला पाकिस्तान ने करवाया हो, चाहे बांग्लादेश ने करवाया हो, चाहे चाइना ने करवाया हो, और चाहे प्रधानमंत्री राष्ट्रपति हमारे देश के ने करवाया हो, हमने तो लड़ना है, चाहे संसद पर हमला हुआ हो, चाहे 26/11 पर हमला हुआ हो, हम इस चीज पर नहीं जाते, हम देखते नहीं इस चीज को। पर बाद में इस चीज के ऊपर जब काफी खुलासे हुए हैं, लोगों ने बयान दिए हैं, बहुत सीनियर अफसरों के साथ में बयानबाजी हुई है, बहुत सारे लोगों के साथ जो है ना मेरी भी मुलाकात रही है जब राजनीति माने के बाद में। और जो मेरा ये क्षेत्र है, ये तो पूरा का पूरा क्षेत्र जो है ना सारा एयरपोर्ट से लेके आईटीओ तक का एरिया सभी आता है, होम प्रधानमंत्री क्या, राष्ट्रपति क्या, सभी लोग इसी एरिया से जो है ना
संबंध रखते हैं। तो वो जो डिले हुआ, डिले जानबूझ के करवाया गया डिले था, उसके बाद ही अपनी वर्दी लेकिन बदल के आए। वो बहुत महंगा भी पड़ा होगा सर। वो महंगा पड़ा और पड़ा है अभी, उसके बाद तो निश्चय नाबूद होगी कांग्रेस तो, और आगे आगे होगी, क्योंकि तो जैसा इन्होंने मेरे जैसे लोगों के साथ किया, मैं अपनी स्टोरी में आगे आपको बताऊंगा इन्होंने कैसे कैसे परेशान किया हम लोगों को, और मुझे इन्हीं जितने भी एनएसजी के कमांडो थे सभी को ऐसे परेशान किया, क्योंकि जो इनका मिशन था, जो इन्होंने जो रखा हुआ था कि हम जो ना तुरंत मान जाएंगे, फिर हम जेल से आतंकवादी को भी छोड़ेंगे, पैसे भी देंगे और ये होगा वो होगा, वो इनका खेल तो हमने चंद सेकंडों में खत्म कर दिया ना, सेकंडों के अंदर ऑपरेशन खत्म किया। वहां जाते ही लोग, देश की जनता को जो ना विश्वास बनाने जी के ऊपर, तो ये फिर उसके बाद ऑपरेशन को वापस भी नहीं ले सकते थे, यस और यस हमारी भी, हमने भी अपनी कैजुअलिटी उठा ली, तो हम फिर सुनने वाले भी नहीं थे इनकी। तो जो है इन्होंने डिले किया, डिले करने के बाद ये आए, आईजी ऑपरेशन भी उस दिन दिल्ली में नहीं था, एनएसजी का आईजी ऑपरेशन अच्छा, वो भी वहीं गुप्ता थे। साहब देहरादून में थे, ओके जब ये पूरा रास्ता मार गया, तो वो भी रात को उनको रातों रात उनको भी लेके आना पड़ा, मुंबई पहुंचाना पड़ा। जब गृह मंत्री कह रहा मैं जाऊंगा, तो फिर डीजी को भी जाना पड़ा, हालांकि ना डीजी का काम था ना आईजी का काम था, किसी का काम नहीं करेक्ट था, ओनली फॉर हमारे बटालियन कमांडर, ग्रुप कमांडर की भी जरूरत नहीं थी शुरुआती दौर में, तो जब तक और वो एक स्क्वाड्रन कमांडर को जाना था, और स्क्वाड्रन कमांडर के साथ में जो ना चार टीम लीडर जो हो गए, चार अधिकारियों को जाना था, ऑपरेशन तो टीम ने लड़ना था, ऑपरेशन तो हिट ने लड़ना था, इनमें तो करेक्ट किसी ने लड़ना नहीं था। इन्होंने बिल्कुल यहाँ इतना बड़ा एयरपोर्ट के ऊपर बखेड़ा खड़ा कर दिया, सब कुछ को इकट्ठा होना पड़ा, गृह मंत्री दोबारा अपने घर गया, वहां से अपनी वर्दी बदल के आया, फिर वो बैठे, फिर कहा गया अब ये जो आईएल है ना, जो ये जहाज है, ये स्टार्ट नहीं हो रहा, ये नहीं जाएगा, दूसरा आएगा। दूसरा आएगा। दिल्ली में तो बहुत खड़े हैं जी, दूसरा कहाँ से आएगा, चंडीगढ़ से आएगा जी, दूसरा जहाज चंडीगढ़ से आया, फिर हमने वो सामान अपना हथियार अमुनिशन पूरा उसमें लोड किया, और सारी रात जो है ना गधों की तरह, तो वैसे ही कमांडो की देही टूट गई है, बक्से ढो ढो अच्छा, के इधर से इधर अमुनिशन, ये सारी चीज पूरी रात जो है आप उस पे पूरी रनवे रात रनवे पे वेट करते रहे। पर वहीं चलते रहे। फिर वो सुबेरे जब वहां पे लैंड हुआ, तो थोड़ा थोड़ा झाल बोला था, शुरू था, रात का ही टाइम था, अंधेरे अंधेरे में जो ना वो ऑपरेशन लॉन्च हुआ, उस जहाज में ब्रीफिंग किया गया कि जिसको जो करना वो कर लेगा, वहां पे कोई हमारे पास नक्शा नहीं है, कोई हम लोगों को जो होटल की जानकारी नहीं है, कोई हमको आतंकवादियों की जानकारी नहीं है, उनके पास क्या हथियार है, किसी के पास कोई भी किसी तरह की सूचना नहीं है, ठीक है। हमका सबसे बड़ा जो मोटो होता है, हमने आदमी को बचाना होता है, हमारे को कैजुअलिटी हो जाए, नुकसान हो जाए, आतंकवादी को हम 2 घंटे बाद भी मार लेंगे, पर हमारे को सिविलियन आदमी नहीं मरना ओके चाहिए, जैसे कानून में भी आप लोग पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, बताते हैं, अब भाई जो है ना, कोई निर्दोष आदमी की जान नहीं जानी, इनोसेंट को नहीं मरना है। मरना यस चाहिए। तो सर वो ऑपरेशन जो जाते ही के साथ वो वहां पर लॉन्च हुआ, तो जो है ना नेरीमन हाउस के अंदर फटाफट जो है ना वहां आतंकवादियों को मार गिराया, लोगों को जिंदा बचा लिया सुरेंद्र गया। जी, यहाँ यहाँ मुझे ये बताइए, आईएल से तो आप एयरपोर्ट पहुंच गए होंगे, हाँ, वहां से बिकॉज मैंने पढ़ा वहां से कहीं कि हेलीकॉप्टर में गए, आपको जो है हेलीकॉप्टर से लैंड किया हाँ था छत पे। हेलीकॉप्टरों से लैंड किया जी, बिल्कुल वहां से सब लोगों को हेलीकॉप्टर, क्योंकि टाइम का बहुत वो हो गया ना, और बात उठनी शुरू होगी, न्यूज में चल गया, वहां मुख्यमंत्री अशोक चौहान ने बयान दे दिया, एनएसजी है ना 2 घंटे लेट, हर एनएसजी 2 घंटे लेट आ रही है, जो टाइम, ओके जो जैसे आपने टाइम कैलकुलेट कर दिया 20 मिनट में, मान लो एनएसजी का गेट छोड़ दिया, गेट हाँ छोड़ना ही है, और जो नियम के अंदर लिखा है, कानून जो बना उसमें लिखे सारी चीजें, और हमको प्रोटोकॉल के तहत जो है ना रूट लगेगा, एनएसजी जो आएगी तो वो एयरपोर्ट तक रूट लग जाएगा, खाली ओके रोड मिलेगा, कोई वो नहीं है, कोई डिस्टर्ब नहीं ओके होगा, कोई टोल फोल सब खाली एकदम आपको ओके मिलेगा, लोकल जो एसपी होगा जिस भी एरिया का, वो सब व्यवस्थाएं करके रखेगा मिनटों में, ओके ओके डायरेक्ट एयरपोर्ट पर आओगे, आपको एयरपोर्ट के ऊपर जहाज खड़ा हुआ आईएल मिलेगा, एयरपोर्ट के दुनिया भर के जहाज यहाँ खड़े रहते हैं, आज भी खड़े, उस टाइम भी खड़े थे, पर वो डिले करने का एक पर्पज था, चंडीगढ़ से जहाज को लाना, इस जहाज को ना करना, वो ऐसा नहीं है कि आईएल खराब हो जाए, जो रनवे के ऊपर एक बार आ गया, जिसमें लोड हो गया, वो सब तेल पानी सब चीजें चेक होके आता है सर, ठीक है। तो पर इन्होंने सब काम ये अपने योजनाबद्ध तरीके से काम करवा रहे थे। वो होने के बाद हेलीकॉप्टरों से वहां पर लॉन्च हुए, वहां पर ऑपरेशन शुरू हुआ, ऑपरेशन यहाँ तीनों जगह, आपको भी छत पर ड्रॉप किया गया। हाँ छतों पर, हमको साइड में दूसरी जगह ले जाकर ड्रॉप किया गया, क्योंकि ओके जो है
उसके बाद ऑपरेशन तो एनएसजी ऊपर से शुरू करना था, क्योंकि ऑपरेशन एनएसजी नीचे से ऑपरेशन नहीं करती है। ओके कोई भी कभी भी होगा, आप देखोगे किसी भी बिल्डिंग पर होगा, कहीं भी किसी भी देश के जो अच्छे कमांडो हैं, चंद देशों में ऐसे कमांडो हैं, जैसे चाहे अमेरिका के पास टेक्नोलॉजी लगा लो, चाहे ये छोटा सा देश है जहाँ से काफी हथियार भी आते हैं, बहुत जबरदस्त है, क्या नाम है, इनके कमांडो बहुत अच्छे हैं, इसराइल वाले कमांडो। ओके इजराइल वाले, हाँ यस, हाँ तो अच्छे कमांडो है, अच्छे को तो अच्छा कहना पड़ेगा सर, जो है चाहे कोई उनके भी हो, वेपन भी बहुत अच्छे हैं। वेपन भी अच्छे हैं उनके पास, उनकी टेक्टिक्स भी अच्छी है, और जो है ना उनके पास तो फ्री हैंड भी है, बिल्कुल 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 उनके पास तरफ कोई एक गोली चलाएगा तो उनको जवान को सोचने की विचारने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल अधिक बिल्कुल अधिकारी का कोर्ट मार्शल नहीं करते। यहाँ जैसे हमारे अधिकारी ने वो बदमाश को जीप पे बैठा कर ले आए अपनी जान बचाने के लिए हाँ जवानों को, है उस हाँ अधिकारी का ही कोर्ट मार्शल कर दिया, ये देश तो जो है गलत ना बात। ऐसे बातें हैं, जो है ना कितना बड़ा उन बहादुरी का काम किया था। और जो पत्थरबाज आपने देखा होगा, ये तो अब थोड़ा बीजेपी ने बाद में दबाया, जब मुफ्ती महबूबा के साथ जब सरकार बना रही थी तभी ये पत्थरबाजी का काम भी तभी शुरू हुआ था। मैं यहाँ ये बात आप भी अच्छे से जानते हैं मेरे से। तो उसके बाद सर वो गए वहां पर, फिर हेलीकॉप्टरों से वहां पर ड्रॉप कर दिया। ड्रॉप करने के बाद में ऊपर से जो ना बिल्डिंगों से सर्च शुरू करने कर दिया, जैसे नरीमन भाट का हुआ तो वहां पर हौलदार गजेंद्र जो हमारे साथी थे, एक वहां शहीद हुए, और एक हमारे साथी थे जो है ना राजेंद्र कोरे, उनको चोट लगी वहां पे, और बाकी वो ऑपरेशन खत्म हुआ। ओबराय होटल का ऑपरेशन था, उस ओबराय होटल में जो है ना एक हमारे अधिकारी थे, कैप्टन थे वो उस समय, अभी तो शायद कर्नल या लेफ्टिनेंट कर्नल होंगे, एके सिंह नाम था, उनको चोट लगी, और एक जो ना हमारे नायक पीवी मनीष थे उनको चोट लगी, उनको चोट भी काफी लगी, एक तो पैरालाइज हो रखे हैं बिल्कुल आज भी, और जो है ना एके सिंह साहब की आंख चली गई थी, आंख में ही जो स्प्लेंडर लग गया था, अभी वो एक ही आंख से जो है ना देख पाते हैं। और वो वहां का ऑपरेशन भी खत्म हुआ, दो मिलिटेंट वहां थे दोनों को खत्म कर दिया, दो मिलिटेंट वहां थे उन दोनों को खत्म कर दिया, दो मिलिटेंट को रात में जो ना फौज और ये सब कुछ लगा हुआ था, तो इन्होंने जो है जुहू चौपा कौन सी चौपाटी उसके ऊपर जो ना एक मिलिटेंट को मार दिया और एक मिलिटेंट को पकड़ लिया था कसाब, और उन दो मिलिटेंट ने कसाब वालों ने रेलवे स्टेशन के ऊपर फायर किया, एक रेस्टोरेंट पर फायर किया, एक हॉस्पिटल पर फायर किया, और ये कर करे काम पे, और ये जो पांच सात जो अधिकारी थे जिनको अशोक चक्र से सम्मानित करा गया, उस रथ में जो भी बैठा हुआ था चाहे ड्राइवर था चाहे कंडक्टर था, सबको अशोक चक्र दिए गए उनको, हालांकि वो ऑपरेशन का हिस्सा नहीं बने हुए थे। इस देश का दुर्भाग्य है जो लोग काम करते हैं वो छूट जाते हैं, जो कई मौके पे चौका अपना जमा लेते हैं। तो वो दो मिलिटेंट उनके हथियार छीने, उनकी गाड़ी छीन ली, तो उनकी गाड़ी छीन ली तो वो आइडेंटिफाई हो गए थे कि इस गाड़ी मारे, तो आगे जो ना बैरिकेड लगा दिए गए, और उनके ऊपर जो जैसे गाड़ी आई तो अंधाधुंध फायरिंग किया, तो एक तो मिलिटेंट गाड़ी के अंदर ही मार दिया, और दूसरा जो एक कसाब था इसके हाथों में गोलियां लग गई, तो हाथ से इसके काम करना बंद कर गए थे, और ये और भाग जब गया। ये भाग गया तो जब हाथों में गोली लग गई तो फिर वो भागने लग गया, तो ट्रिगर दब ही नहीं रहा, मैगजीन चेंज ही नहीं हो रही, तो फिर ये भागता हुआ फिर वो पुलिस वालों ने वहां पकड़ लिया इसको दबोच लिया, वहां पे पकड़ लिया इसको। आपको, ताज जो ड्रॉप वाला, किया था, आपको जो ड्रॉप किया ताज था वो वाला, ताज पे किया था। ताज वाला, हाँ ताज वाले हाँ ऑपरेशन में, तो ताज वाला ऑपरेशन में ऊपर से हमने सर्च शुरू किया सर, जो न्यूट्रेंट ताज है वो है सर 22 मंजिल का, और जो है ना लगभग पूरे होटल में लगभग 2500-2600 के आसपास कमरे, छोटे मोटे जो कमरे हैं वो, तो सबसे पहले हमने न्यूट्रन ताज को क्लियर किया, तो मिलिटेंट जो है ना भागते रहे, गोली फायरिंग करें भाग जाएं, फायरिंग करें भाग जाएं, हाँ, वो चलता रनर, रहा हिट एंड रन की टैक्टिस इंटरनल, होती है हाँ कहीं ना। आग लगा रहे थे कहीं और कर रहे थे, और वो मोबाइल के ऊपर भी देख रहे थे, टीवी पे भी उनके जो लोग थे, क्योंकि न्यूज चैनल वाले बराबर दिखा रहे थे बता रहे थे, हाँ और जो बाहर जो हमारे डीजी साहब आए हुए थे, क्या नाम था, कृष्ण ज्योति कुछ ऐसे करके था नाम, वो सोच रहे थे कि मैं गृह मंत्री से पहले बयान दूं, और गृह हाँ मंत्री सोच रहा था मैं इससे पहले बयान दे दूं, और आईजी ऑपरेशन भी अपना मौका चौका लगा रहा था वो भी बता रहा था है, अब हम ये करने वाले हैं, सारी इन्फॉर्मेशन उनको मिल रही थी। वो पहले टीवी पर चल जाती थी कि अब हम ये करने वाले नहीं, हैं, उनको तो वो तो शायद वो जो पाकिस्तान से कनेक्टेड थे तो फोन करके भी उनको बता रहे थे, टीवी पे सुन के हाँ वो लोग टीवी पर उनको बता। वो टीवी वालों को, हमारे वाले वो मीडिया के माइक देख के बता रहे थे ना भाग भाग के,
तो ये सारे लोग इनका कंपटीशन बाहर बना हुआ था, ठीक है। और जो ना बटालियन कमांडर का, ग्रुप कमांडर का भी मौका लग जाता था, वो भी तो सारी स्ट्रेटजी तो वहीं से बन के आ रही थी, तो वो भी अपना बात बोल देता था। और हमारा जो ग्रुप कमांडर था ना, कर्नल सुनील सोरान, वो बहुत ही अच्छा और बहुत ही एक्सपीरियंस वाला बंदा था, डबल सेना क्या मेडल क्या का, नाम था? संदीप सुनील सोरान करके, अभी सुनील शायद सोरा। ब्रिगेडियर या मेजर जनरल एम्प्रूव हो गए होंगे। बहुत ओके नॉलेज और मतलब जो है ना बेहनती आदमी था, ओके ओके और पैरा यूनिट कमांड भी की थी उन्होंने, और बैटल ओके कैजुअलिटी भी था खुद भी। तो ओके उन्होंने जो है अपना संयम नहीं खोया। बाकी लोग जो है ना, वो बाहर जो थे बड़े बड़े अधिकारी थे, वो जो डीजी जो है एनएसजी, वो पुलिस से आता था, उसको पता ही नहीं कहानी क्या है वो नहीं है। उसने तो अपने फोटो चल रहा था टीवी में, धुआंधार बैटिंग कर रहा था। तो जो गोपनीयता होती है ना, जो अपने ऑपरेशन वो खत्म हो चुकी थी, मतलब उघाड़े हो रखे थे, जो करने से बहुत पहले जरूरी सब ऑपरेशन के लिए। जरूरी थी। तो वो लगातार जो है ना, वो चल रही थी, सर हमने न्यूट्रंट को क्लियर करा, बहुत लोगों को बताया धीरे धीरे करके, मैंने खुद ने मेरी टीम ने 627 आदमी को रेस्क्यू किया। ऐसे ऐसे बंदों को किया जो कितनी दुआएं दी उन लोगों ने। एक बंदे ने बताया हमने, उन्होंने 17-18 बंदों को पहले निकाला कमरों से और उनको छत पर ले गए, और छत पर लेके और मिलिटेंटों ने उन्होंने ऐसे करके पूरा बुरुष्ट मारा, गोलियां मारी, ये कह के तुमने हमारी बाबरी मस्जिद को तोड़ा, तुमने ये काफिर हो। अच्छा और वो बंदा बच गया, गोलियां खत्म हो गई, जिसने जैसे मारा ब्रुटर, तो वो बाकी गिरे, वो भी गिर गया साथ में। और फिर अच्छा उन्हें लात लूत मार के वो नीचे आ गए, तो वो नीचे आए तो ऊपर बड़ी बड़ी मशीनें लगी हुई हैं, जो नीचे से ऑब्जेक्ट फैन लगे हैं हवा पास करने के लिए, एसी, सेंट्रलाइज एसी भी लगे हैं नीचे हवा देने के लिए। वो एक मशीन के नीचे घुस गया था। दोबारा मिलिटेंट दोबारा फिर आए थोड़ी देर बाद, मरे हुए जो आदमी थे उनको लात मार मार के फिर गोलियां मार के चेक करके गए। तो उस बंदे को भी हमने रेस्क्यू किया। बहुत सारे बोले आपने, उन्होंने अपनी बताई सारी बातें हमको बताई कि ऐसे ऐसे हैं, पूरे नंबर वो भी नहीं बता पा रहे थे कि मिलिटेंट 4 हैं, 10 हैं, कितने हैं। बोले जी घने सारे हैं, घने मिलिटेंट हैं। तो आप कैसे बताए? तो उसने वो जेब में हनुमान चालीसा जो है ना लेके, जो है ना बोले जी मैं हनुमान चालीसा पढ़ता रहा अपना, इसको लेके मैं जेब से निकाल के दिखाई। उस बंदे के मोटिवेशन के बाद मैं भी आज तक मैं भी देखो हनुमान चालीसा रखने लग जाता था। अरे वेरी नाइस। मैं जेब में जो कुर्ता पहन के जाता हूँ अच्छा, उसमें और भी वो मैंने एक क्या डाल, वहां मतलब हाँ गेस्ट था होटल में? गेस्ट था, होटल में रुका हुआ था। ओ तो ऐसे ऐसे विदेशी बहुत थे, उन लोगों को रिस्क किया। बहुत सारे ऐसे थे जो शादी का प्रोग्राम था किसी का, शादियों में जहाँ शादी हो रही थी वहीं उन्होंने फायरिंग करके लोगों को मारा, लाशें पड़ी हैं। जैसे ये हाल था सर, जैसे खेत के अंदर किसान गेहूं की कटाई करता है ना, और वो पूछे गट्ठड़ बांध देते ना, पूली पड़ी रहती है ऐसे, बहुत ज्यादा पड़ी रहती है, ऐसे लाशें पड़ी हुई थी। बट एक सिचुएशन ये आई थी सुरेंद्र जी आपके, कि आपने सोच लिया था कि यदि मेरे पास एक ही ग्रेनेड रहेगा तो मैं खुद उसमें जाके ब्लास्ट कर दूंगा, हाँ जी और सर, पहले मिलिटेंट्स को और खुद भी कर दूंगा। हाँ जी वो सर, सिचुएशन का बजरा बताइए अभी जरा। मैं आ गया था सर। जो ना फिर हमने ओल्ड ताज को क्लियर करना शुरू किया, ओल्ड ताज को 7वीं मंजिल किया, 6ठी किया, ऐसे कर रहे थे। तो बीच में जो है ना, हमारे बाहर जो रिसेप्शन के नंबर बाहर थे अधिकारियों के पास, उनके पास पाकिस्तान से एक फोन आया। बाद में उसका खुलासा हुआ, बताया गया कि वो फोन पाकिस्तान से था। एक महिला ने फोन किया कि हमको मिल्टन ने यहाँ बंदी बना लिया, हम 20-25 आदमी है और हम फलाना नंबर रूम के अंदर हैं, 200 कुछ रूम नंबर बताया, और हमको बचा लो। और रोते रोते उसने फोन को काट दिया, ड्रॉप काट दिया। ड्रॉप करने के बाद तो हमारे अधिकारी तो बताने में लगे थे, उसकी जांच थोड़ा करने से फोन कहाँ से आया हुआ। इन्होंने बगैर उसके आगे पीछा देखे कहाँ से फोन आया, क्या है, कौन है, अंदर हमको मैसेज पास कर दिया शर्ट के ऊपर, अग भाई फलाना। ये इसका मतलब सिर्फ बहकाने के लिए कॉल था हाँ वो। हाँ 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 बहकाने के लिए। तो हमें मेजर संदीप कृष्ण साहब वाली टीम थी, उस टीम में थे। तो एक टीम में जो ना 4 हीट होती है, 5-5 की एक हीट होती है। ये 19 19 साहब भी तो उसी में थे ना हाँ किसी हाँ में, वही थी, वही से जो बात जैसे ना, संदीप सन्नी उन्नी है। उन्नी कृष्ण साहब, बिल्कुल। ओके तो सर जो है, ये जो ताज का पुराना ताज का जो मेन गेट है ना, उस गेट के साथ में दोनों तरफ से ऐसी सीढ़ियां बनी हुई है चढ़ने की, और सामने एक स्टैचू लगा हुआ इनके बड़े का, टाटा से पुराने, उसका जमशेद टाटा का किसका, और ओके उसके दोनों तरफ गेट है।
वो स्टैचू सामने है बीच में सीढ़ियों के, दोनों तरफ गेट है ओके ओके और वो हाल है पीछे बड़ा, और ओके उसके चारों तरफ ऐसे वो बना हुआ है कॉरिडोर खुला, ऐसे है ओके बारदा खुला छोड़ रखा है, जैसे घर के बाहर छज्जा बोलते हैं देसी भाषा में, वो निकले हुए हैं। तो मिल्टन टोन ने वहां पर अम्बुस लगा रखा है चारों तरफ। जैसे उन सीढ़ियों में चढ़ना शुरू हुआ, उन सीढ़ियों के जब बीच में चले गए, तो एकदम से मिल्टन टोन ने चारों तरफ से फायरिंग शुरू कर दी। ओ तो सबसे आगे सुनील यादव करके हमारे साथी नंबर एक थे, जैसे ओके वो हीट होती है तो उसका नंबर होता है 1 नंबर 2 नंबर समझ तीन गया। नंबर कमांडर 4 नंबर 5 नंबर ऐसे होता। हाँ कई बार ऐसा होता है हीट में 6 आदमी ने भी काम करना पड़ता, 6 को कब काम करना पड़ता, किसी दरवाजे को ब्लास्ट करना पड़ता है या कोई बड़ी आईडी लगानी हो रही है, तो छोटी आईडी छोटा सिस्टम तो हम लगा लेते कर लेते हैं, और बड़ा सिस्टम लगाना होता है तो इंजीनियर का बंदा होता हमारे साथ, हाँ वो फाइट नहीं करता, वो सिर्फ वो आईडी लगाएगा पीछे आईडी आ जाएगा, लगाने के लिए होता है। तो पर वो 6 नंबर पर जाएगा हमारे साथ, तो ओके ओके वो इंजीनियर से ही आया हुआ बंदा होता है और वो उस चीज का बिल्कुल मास्टर होता है इसमें, ओके क्योंकि आईडी से ब्लास्ट करना होता है, ब्लास्ट के साथ एंट्री करनी होती है, वो धमाके के साथ 5 से 7 सेकंड के अंदर पहचानना है और मारना है ये सारे काम, इतना ही टाइम। तो सर जो संदीप यादव लड़का था, संदीप जोधा करके, दोनों संदीप थे 1 नंबर और 2 नंबर, ओके ओके संदीप जोधा को 8-9 गोलियां लगी और वो गिरने लगा, तो साथ साथ तो चलते, तो उसने जैसे ही पकड़ा 2 नंबर पर संदीप, सॉरी सुनील, 1 नंबर पर सुनील जोधा जिसको गोलियां पहले लगी 8-7, 2 नंबर पर सुनील यादव, जो सुनील जोधा था वो राजस्थान अलवर का है और सुनील यादव है वो रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट का, ओके तो वो गिरने लगा था, जैसे उसने संभाला ऐसे घुमा उसको पकड़ा, तो 2 गोलियां उसकी हिप में लगी सुनील यादव की में, वो भी गिर गया। ओके तीसरे नंबर के ऊपर संदीप उन्नीकृष्णन था, तो जो ओके सामने जिस पर चढ़ रहे थे वो सीढ़ियों के बिल्कुल पास में तो चले ही गए थे, तो वो संदीप उन्नीकृष्णन उस गेट के अंदर कूद गया, उस गेट से अंदर अंदर घुस गया, उससे फायरिंग नहीं आ रही थी सामने वाले गेट, साथ वाले गेट से घुस गए। ओके दूसरे गेट से फायरिंग आ रही थी, पर वो हॉल एक ही था, वो मिलिटेंट था वो उसी हॉल में था, बाकी इधर से ओके चारों तरफ से फायरिंग कर रहे थे। ओके तीसरे नंबर पर राजवीर था, फायरचंद साहब था, तो फायरचंद को इनके पैर में लगी और उन्होंने आग लगा दी वहां पर, तुरंत आग लगी तो फायर जो हुआ एकदम फायर हुआ, आग लगी तो राजवीर का पूरा चेहरा वेरा पूरा उसका जल गया, आग लग गई उसमें, और वो जो संदीप उन्नीकृष्णन साहब ने जो अंदर जंप किया, जो मिलिटेंट अंदर था, उसने एक गोली उनको मारी, यहाँ पर गोली लगी हुई थी यहाँ से और उनको यहाँ गोली, ओके तो संदीप उन्नीकृष्णन साहब वहीं शहीद हो गए। जब वो कूद रहे थे, कूदते टाइम बोले तुम इनको कैजुअलिटी को पकड़ो, हम साथ साथ हिट थी ना, हमने फटाफट उसको कैजुअलिटी को निकालने की कोशिश करी, 5-6 बंदे एक साथ, पूरी की पूरी हीट वहीं खत्म हो गई, तो वो अच्छा, बोला एंड तुम आप भी इनको उसी हिट, निकालो। आप भी हाँ उसी हिट के पार्ट थे। ओके मैं उसी टीम का पार्ट था, हीट दूसरी थी, हीट में 5 आदमी और टीम में 20 आदमी, 20 आदमी तो चार चार ओके करके बड़ा झूम, तो ओके पांच आगे फिर 5 पीछे 5 पीछे ओके ऐसे, ओके तो हम लोगों को वो उन्होंने आवाज दी तुम सबसे पहले इन बंदों को संभालो, मिलिटेंटों को मैं संभालू, वो ओके आगे कूदा। अब उसको ये पता नहीं था कि इसके अंदर यही मिलिटेंट है, तो जैसे उसकी एंट्री हुई तो उसको तुरंत जो है ना फ्रैक्शन ऑफ सेकंड वहां पर वो हत्था हो गया, शहीद हो गया। हमने उन बंदों को फटाफट रेस्क्यू किया, अगर उनको हम नहीं करते वहां से तो वो खत्म हो जाते, क्योंकि फायरिंग अब फिर हमारे साथ चली ना चारों तरफ, जैसे फायरिंग चली तो वो ये बंदे थे कुछ टाइम के लिए 5-7 मिनट के लिए ये बंदे वहीं दड़ मार के पड़ गए वहीं पे, जोधा कहता मैं हरकत करता हिलता तो मारता, उन्होंने सोच लिया कि ये मर गए हैं, तो इनको रिस्क्यू किया फटाफट पीछे भेजा था, इनका इलाज हुआ था, ये आज जिंदा है अपने परिवार के साथ, अपने बच्चों के साथ बैठे हैं, जैसे भी हैं शरीर तो स्वस्थ नहीं है, कैटेगरी हो रखे हैं, काफी काफी गोलियां लगी हैं। सुनील यादव को तो हिप में गोली लगी थी तो हड्डी में नहीं लगी, तो उनकी रिकवरी होगी और भगवान की कृपा से आज वो दिल्ली पुलिस में काम कर रहा है। अरे वेरी हमारे नाइस। हाँ मेरे साथ एक राजेश था, उसको भी चोट लगी थी, ठीक हो गया, वो भी आज दिल्ली पुलिस में काम कर रहा है। अच्छा हाँ, तो राजेश को हमारे को तो हमने वहां से उनको रेस्क्यू किया, रेस्क्यू करने के बाद में सर मिलिटेंटों ने वहां से जगह छोड़ दी एकदम से, जैसे हमने उनके ऊपर दबाव किया। देश के अंदर एनएसजी एकमात्र फोर्स ऐसी है, जो सबसे बड़ा फर्क है वो ये फर्क है, पूरी देश भर की फोर्सें डिफेंसिव लड़ाई लड़ती हैं और एनएसजी जो है ना वो ऑफेंसिव लड़ाई लड़ती है, यस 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 तो वो जैसे हमने उन पर अटैक मारा तो उन्होंने जगह छोड़ दिया,
उन्होंने क्या किया कि मेजर उन्नीकृष्णन साहब की बॉडी को पर्दे में लपेट के, वहां पर लाल वो बच्चा रहता है, क्या बोलते हैं, कालीन बिछे रहते हैं लाल रंग के कालीन, अभी भी लाल ही रखते हैं ज्यादातर या गहरे कलर के ही रखते हैं, उसमें लपेट के, और उनका हथियार रेडियो सेट वो सारी चीजें मिलिटेंटों ने निकाल के, और अच्छा, उनको एक सोफे के पीछे छिपा छिपा दिया। दिया और ऊपर से वो पर्दा डाल दिया, और जो भी हमारे पास रेडियो सेट पे जो भी इंफॉर्मेशन आए वो बराबर वो मिलिटेंट सुने, और हमारे हथियार से MP5 से ही हम पे फायरिंग करें। अब हमको ये लगता रहा लगातार 8 घंटे तक, ये प्रक्रिया 8 घंटे चली, उस 8 घंटे तक जो ना पूरी सूचना, फिर 8 घंटे के बाद हमने फिर वहीं से ऑपरेशन शुरू किया, क्योंकि फिर जब बार ये जो छिपाने का काम रिटर्न ने किया उनको। मिलिटेंट ने किया। हाँ, ओके। तो तब फिर सर जो ना हमारी जो टीम इकट्ठी, तो एक टीम के अंदर एक ऑफिसर होता है सर, और बाकी जो हीट होती है उनमें नायब सूबेदार या कोई ओके, सीनियर होल्डर जेसीओ या कोई कमांडर हो। JCO कमांडर। अब हम इकट्ठे हुए, हम बंदे तो कम रह गए, 7-8 आदमी, 6-7 हमारे निकल गए बंदे, और बाहर से जो मैसेज हमारे पास आ रहे थे उस पर हम जो काम कर रहे थे उसमें जो है ना हमको नुकसान हो रहा था, तो नुकसान हो रहा था, तो जो हमारा सीनियर सूबेदार था वो MT में नौकरी की हुई थी ज्यादातर, उसका टाइम जो था, हम इकट्ठे हुए बात करने लगे, फिर हमने हीट नहीं इकट्ठे काम करने लगे, मैंने जैसे बताया तो एक दूसरे को तो बहुत छोटा ग्रुप है, छोटी टुकड़ी है, तब अच्छे से जानते हैं, तो मैं कहने लग गया, मुझे भाई मैं तो MT में रहा हूँ, मैं तो गाड़ी घोड़े का काम तो मैं देख लूँ, ठीक है सुरेंदर, तो सेक्शन कमांडर कोर्स क्वालिफाई आदमी है यार, तेरा अच्छा ग्रेडिंग है, तेरा बड़ी तारीफ, ट्रेनिंग में भी तो जब ट्रेनिंग करते हैं तब भी अलग से थोड़ा सा, क्योंकि बराबर के उस्ताद होते हैं, तो वो भी उस्ताद है, वो भी उस्ताद है, तो थोड़ा सा महत्व देते हैं, थोड़ा सा ऑफिसर को थोड़ा सा रिलैक्स दे देते हैं, थोड़ा सा चाय पानी पीने के लिए, तो वो मेरे जैसे को थोड़ा ढीला छोड़ देते हैं, ठीक है। जो कई ऐसे उस्ताद थे जो मेरे साथ सेक्शन कमांडर कोर्स कर रखा था, तो थोड़ी सी आंखों की शर्म तो रहती है सर। वो हर जगह होता है। हाँ, तो वो मुझे कहने लगे कि जो है ना, फिर मैं अच्छा खिलाड़ी भी था तो दिल से लोगों के जुड़ाव अच्छा था, तो मैं बोला सर बात ऐसी है, अब ये जो बाहर से जो मैसेज आ रहे हैं ना, इनके मैसेज के ऊपर अपने काम करना बंद कर, ठीक है ना, क्योंकि ये ना हमारा जो है ना कहीं जो मिसगाइड कर रहे हैं। ना, हाँ, रेडियो सेट जो सिस्टम है ना, इन्होंने हैक कर रखा है, और ये बराबर हमारी फ्रिक्वेंसी पे सुन रहे हैं सारी चीजें। अब जो आ रहा है ना, हम उल्टी पुल्टी जो आ रही है सूचना, उन सूचनाओं पर काम नहीं करेंगे, का हम अपने तरीके से काम करेंगे, हम बिल्कुल दोबारा से सही। लग गए सर, ऊपर से हमने दोबारा सर्च शुरू करना अपने तरीके से, ओल्ड ताज को हम दोबारा से हमने सर्च शुरू करना शुरू कर, जो भी बंदे थे हम उनको रेस्क्यू करते रहे, जो बंदे फंसे हुए थे वो बहुत डरे हुए थे, गेट नहीं खोल रहे थे, उनका गेट तोड़ के खोलना, पूरी प्रक्रिया करना, कैसे सोच के अंदर ही मिलिटेंट है ये सोच के हम काम करते, फिर अंदर बेचारा आदमी मिले, कोई बेड के नीचे घुसा हुआ, कोई हाथ जोड़े हुए, फिर उसको निकालने, फिर पीछे भेजे, होटल का एक आदमी हमको गाइड भी मिला, पर वो अंदर जाके जो खून खराबा उसने देखा, वो हाथ पकड़ बोले कि मुझे तो हार्ट की बीमारी है, मैं ये खून मैं नहीं देख सकती जी, मुझे वापिस भेज दो जी, भाई हम वापिस नहीं छोड़ेंगे, हम बोले हम वापिस नहीं छोड़ेंगे, बोले नहीं जी मैं तो मर जाऊंगा, मैं आगे नहीं जाऊंगा, तो वापिस भी नहीं छोड़ेंगे, बोले वापिस मैं अपने आप चला जाऊंगा, हमने उसको बोला जा तो वो तो गो, ऐसे ऐसे वो होता है ना, किसी जानवर को बांध रखा होता है एकदम, तो उसका रस्सा खोल दे दो भागता है एकदम, वो भाग गया भाग गया, भाग बोला जी मुझे मैं नहीं देख सकता इतना खून खान, मैं तो हार्ट पेशेंट, चलो जी जो भी है। तो फिर हम सर्च करते रहे, चलता रहे, जब धोखा खाते रहे, तो हमने मैं कहा कि भाई दोबारा हम वहीं चलते हैं उस जगह पे जहाँ पे अपना जो मामला हुआ था, उस सिचुएशन पे देखते हैं, आप ये मत सोचो कि मेजर साहब मार रहे हैं, फायरिंग कर रहे हैं, चल रहा है, लड़ रहा है, हम इसी डाउट में चलते रहे कि मेजर साहब उनके पीछे लग रहा है, तो एक बार वो MP5 का फायर कर दें, एक बार वो उसका फायर कर दें जो है ना, जो है पिस्टल से फायर कर दें, एक बार वो एक उनका पास AK-47 थी तो वो अलग आवाज आती है, तो उसके बाद जो है ना सर हम उस जगह के ऊपर आए, हमने जो अधिकारी थे मेरे पास वहां नंबर वंबर फोन के सबके बंद बंद कर दिए गए थे, मेरे पास मुंबई का ही नंबर था क्योंकि मैं मुंबई से पोस्टिंग आ रखा था, और मेरे पास MTNL का नंबर था, और मेरा नंबर आइडेंटिफाई नंबर वैसे भी था कि फौज का जो सर्टिफिकेट लगा के सब कागज लगा के, जैसे हम आप लोग सर्विस सर्टिफिकेट बना के देते हैं, हाँ उस बिल्कुल तरीके से लिया हुआ नंबर था हाँ मुझे,
तो मैंने वो मैसेज पास किया, उस मोबाइल से मैंने अपने ग्रुप कमांडर को फोन करा, जो है ना बताया सर ऐसे ऐसे बात है, जो है जो साथी थे उनका क्या रहा। वो बोला बेटा ठीक है, वो सब उनका इलाज हो गया, बहुत बढ़िया, आप लोगों ने रेस्क्यू किया और वो होश में है, जो बंदे हमने वहां से निकाले थे वो सब लड़के ठीक है, अपना कोई दिक्कत नहीं है। और अपना एक बंदा जो ना सीरियस है, जो ना होलदार गजन, मुझे नहीं बताया कि हमारा बंदा एक शहीद हो गया है, क्योंकि क्या है ना फिर जवान जो भी है तो आपा खो देते हैं अपने बंदे के सुन के खबर। तो मैं सारी सिचुएशन उनको बताई, तो उनको पर भी मेरे ऊपर पूरा विश्वास था कि जो ना ये बंदा जानकार है हर चीज का। तो बोला ठीक है, मगर सर ये जो है ना बात आ रही, इसमें हम काम नहीं करेंगे, ऐसे ऐसे बात है, हम हर जगह धोखा खा रहे, मुझे नहीं लगता है, मुझे नहीं लगता है अब जो है ना मेजर साहब इतने कम से कम रेडियो सेट पे एक बार तो बात करे, घंटों बीत गए, 8 घंटे हो गए हाँ हैं, ठीक है। बोले जो तुमको करना है वो कर लो, आप अपनी सूझबूझ से कर लो, मुझे उनसे बात कराओ, जीसीओ साहब से। मैंने उनसे बात कराई, बता दिया उनको भाई ठीक है। सुरेंद्र बोला जी हम तो पहले सुरेंद्र को ही हाथ लगा रखे हैं, उन्होंने बताया इसके सुझाव पर काम करना थोड़ा सा साहब आप, ठीक है। तो बोले नहीं जी हमने तो पहले ही जो हम अपने तरीके से काम, तो हम वापिस वहां आए सर, हमने वहां सर्च किया पूरा, वो देखा सारी चीज, तो वहां देखा तो घुसते हमने ऐसे हाथ लगा लगा के ऐसे, तो वो चेक करा तो वो गीला, वहां खून बह रहा। अब वहां खून बह रहा और तो कोई खून नहीं, वहां कोई बॉडी नहीं है, वहां से हमने कोई बॉडी रिस्क्यू नहीं की है। तो फिर वो देखते देखते सारी चीजें, फिर देखा था बाकी जगह तो गलीचा गलीचा नहीं है, एक जगह सूखा हुआ, फिर इधर उधर पर्दे वर्दे इधर उधर देखे, तो वो हमारे एक बंदे ने देख लिया, वो लपेट रखा था, तो उनका जूता बाहर दिखाई दे रहे थे। तो फिर हमने वो निकाला, निकालने के बाद जो ना फिर एक बार तो पूरा जैसे झटका लगता है अपना आदमी का देखता है, तो जैसे नेचुरली शरीर से करंट सा एकदम निकल जाता है, और अंदर ही अंदर मतलब फिर एक एनर्जी गुस्सा अलग से, भी इतनी पैदी इतना गुस्सा पैदा हो गया कि आपको सुनने की जरूरत नहीं, अब कुछ भी हो जाए ठीक है ना, अब तो जो है ना आर पार होगा। उनकी बॉडी को भेज दिया, बाहर से बंदे बुला लिए, बंदे लेके लेके जाने के बाद में फिर हमने शुरू कर दिया पूरा काम शुरू कर दिया। तो उस बीच में जो है ना हमारे को बोले वो नई टीम और टीम की जरूरत नहीं, तो बाकी टीमें भी लग रही थी, क्योंकि एकदम से चारों तरफ ये हो रहा था, और भी हो सकता है और भी हो सकता है। तो वो करते करते सर हमने चौथी मंजिल के अंदर जब हम आए, तो हमारा जो है ना वहां पे मिलिटेंटों के साथ में मुठभेड़ हमारी आमना सामना वहां पे था। जब वहां आमना सामना हुआ हमारा, तो हमने जो है एक मिलिटेंट को वहां पे मार दिया, और जो है वो मारने के बाद में दूसरा मिलिटेंट था वो बाकी वहां से निकल गए, दो अलग थे दो अलग थे। तो वो मिलिटेंट था, तो वो मिलिटेंट जो है ना कहते देखा होगा खिड़की से कूद गया, हमारे ऊपर तो ह्यूमन राइट भी बहुत है ना, तो हमने कौन ढोएगा, जा भाई ठीक है, उतार दिया उधर से, कोई नहीं उठाएगा, मैंने कंधे पे इसको डायरेक्ट वो ऊपर ही मार लिया था हमने उसे, वो लंगर था वहां पे इनका खाने वाला चौथी मंजिल में उसके साथ। वो होने के बाद फिर हमारा भी हौसला बढ़ गया, जब एक मिलिटेंट को हमने मार लिया, कई बार हम धोखा खा चुके थे, आग लगा के भाग रहे थे, वो इधर तो भाग रहे थे। ये पहला मिलिटेंट था वो ताज होटल में, पहला हाँ ये पहला, चार मिलिटेंट थे ये, टोटल चार मारे थे वहां पे, पहला पहला ये था। मारा सर जो है ना एकदम जो जान में जान आ जाती है ना, जैसे सांस में हाँ सांस, और जो है ना जाता मनोबल जो है ना है, बहुत बढ़ बिल्कुल जाते, बिल्कुल बट बिल्कुल। भय तो वैसे ही खुल गया था सर वहां ना, भय इतना खुल गया था, 2-3 दिन जब हो गए थे ना, तो हाँ भय से खुल गया था, जैसे वो बस अब नहीं मरेंगे, हमको ये विश्वास हो गया था हम लोग अब नहीं मरेंगे, क्योंकि तो जो होना था हो गया। और वो भागने लग गए थे एक जगह से दूसरी जगह, एक जगह से, और जो लोग थे बहुत सारे वो हमने रेस्क्यू कर दिए थे, बहुत सारे लोग चंद कमरों में लोग फंसे हुए थे, और फिर उनके साथ भी वो जबरदस्ती करने का मिलिटेंटों को मौका नहीं मिल रहा था उसके बाद, फिर तो वो भागने में लग रहे थे, धर पकड़ चल रहे। फिर जो वो चलता रहा सर, हम तीसरी मंजिल में आ गए, तीसरी मंजिल में जो है ना जो पहली मंजिल में हमने मारा उसको मार के वहीं पे, और हमने उसको खिड़की से बाहर फेंक दिया, वो कोई कौन लेके आए बताओ, अब हम तो वैसे टूटे, हम क्यों उसको लेके आए, क्यों ढोए हम उसको, और मीडिया को बहुत जल्दबाजी थी, तो ना हमारे कमांडर भी बहुत खुश हुए, अब इसका फोटो तो चाहिए तुरंत, उसका ये चाहिए वो चाहिए, वो सारे सिस्टम तो बंद थे वहां।
अब हम आगे सर तीसरी मंजिल, हमने तीसरी मंजिल भी कर दिया, चौथी में से हमने बहुत लोगों को निकाला, पांचवी से भी निकाला, छठी से भी निकाला, और धीरे धीरे एक एक रूम को हम करते जा रहे थे। कितने टोटल कितनी हमको मंजिल थी? 7 मंजिल एक जगह थी और 22 मंजिल एक, न्यूट्रन ताज 22 मंजिल और एक 7 मंजिल। तो हमको और भी हमारे पास में हीट आ गई थी, हमारे साथ जो काम कर रही थी, पर वो ऑपरेशन का हिस्सा इतना बन रहे थे कि वो स्टॉपेज लगा रहे थे, जैसे हमने क्लियर कर दिया तो वो वहां पर स्टॉप लगा रहे। उसमें कुछ बंदे हमें सपोर्ट ग्रुप के भी मिल रहे थे, कुछ बंदे हमारे साथ में रेंजर ग्रुप के भी बंदे, ये सीआरपी वाले, बीएसएफ वाले, ये भी टीम पहुंच गई थी वहां। उसके बाद सर हम सेकंड फ्लोर पर आ गए, सेकंड फ्लोर में जब आके सर, तो हम सर्च करते गए करते गए, तो उनमें है ना सारे कमरों में शीशे के गेट बने हुए, अंदर से दिख जाता बाहर से कौन जा रहा है, बाहर से नहीं दिख रहा। तो काफी देर हो गई थी, मैं बोला भाई अब मैं करता हूँ नंबर 1 पे का, तो वो बोले नहीं, आप नंबर 1 पे नहीं, जो ना आप जो है पीछे ही जो है ना उसको ठीक है, यहाँ चलते रहो और बहुत अच्छा चल रहा है, ठीक है। मैं अपने मन में सोचा भाई ये मेरे साथी हैं, ये सोचेंगे अग भाई ये भी हमारा साथी है, कमांड ही कर रहा है जब का कल से, और जो है आगे आते टाइम तो हर आदमी का कलेजा हिलता है, ऐसा नहीं है सर। तो मैंने अपने अंदर महसूस करके नहीं मैं भी करता हूँ, सबका नंबर आ लिया था, दो दो बार भी नंबर आ लिया था, तीन तीन बार भी नंबर आ लिया था, तो मैं जिद करके मैं बोला नहीं, मैं करता हूँ। फिर वो कहने लगे मगर दो चार रूम तो करने दो, मैं बोला दो चार तो करने दो आप थोड़ी ले, क्योंकि दो तीन चार नंबर, एज ए लीडर, हाँ, दो तीन चार नंबर वाला आदमी थोड़ा रिलैक्स होता है, एक हाँ नंबर वाले को करेक्ट, तो बहुत अलर्ट रहना पड़ता है एक एक रूम यस को लेकर। बिल्कुल। सर मैंने 2 रूम सर्च किए, तीसरे रूम में जैसे पहुंचे तो चौथा आला रूम था ना आगे वाला, उसका दरवाजा हिला, थोड़ा अच्छा सा दरवाजा हिलते ही सर मैं एकदम से जो ना मेरे दिमाग में आ गए, भाई दरवाजा तो कोई खोलने से नहीं खोल रहा, जो अंदर आदमी है उसको खुलवाने से नहीं खोल रहा कोई भी आदमी, मैंने ये कमांडर है, हाँ हम करेक्ट तुमको करेक्ट, बताने आए हैं, तब तोड़ना पड़ रहा है, ये हाँ कैसे हिल रहा है, कुछ तो है भाई। तो जैसे वो दरवाजा एकदम हिला, उसने हाँ हिला, हिलते ही मैं एकदम वो तैयार एकदम, और जैसे ही एकदम उस मिलिटेंट ने हाथ ऐसे दरवाजे से हाथ, ग्रेनेड हाथ में, तो ग्रेनेड, अच्छा हाँ, और ये चाइनीज ग्रेनेड थी इनके पास, चाइनीज ग्रेनेड का फेंकना और फटना हवा में ही हो जाता। अच्छा मुझे, मेरे पास कोई जरिया नहीं था, क्योंकि मैं 2 नंबर रूम तक वो पीछे टीम आई हुई थी, उनके पास पोजीशन उन्होंने रूम के वहां ले रखी थी, और तो आप नंबर मैं 1 में अकेला आगे थे। मैं नंबर 1 पर बरांडे में आ गया था, ओके और बरांडे में आना था तो 3 नंबर का गेट खोलना था मैंने, या तो खुला होता खुल जाता हिलाने डुलाने से, या खोलना था कुछ भी हो सकता था, वो मैंने ट्राई नहीं किया, खुला होता तो मैं उस रूम में घुस जाता या पीछे घुस जाता। तो मेरी पोजीशन ये रही कि मैं सेकंड फ्लोर से नीचे जंप कर गया, क्या? ओके सेकंड फ्लोर जो दूसरी मंजिल थी ना उससे जो है नीचे जंप किया मैंने। नीचे अच्छा जंप किया तो मैं जो बरांडे में ठूठी लगी रहती है, तो जैसे मैं रगड़ के आया वो दीवार के साथ एकदम हाथ रख के, तो मेरे वो ऐसे सीलिंग था MP5 का, ऐसे डली रहती क्रॉस में, वो उड़ जाता, मैं ऐसे लटका, ऐसे मुझे झटका लगा तो मुझे मेरी ये हड्डी जो कोलर बोन बोलते हैं ये भी निकल गई थी, इसका भी इलाज चला बहुत ज्यादा, ओके अभी भी दर्द रहता है। और नीचे फिर मैं आके गिरा हैज के ऊपर, अगर मैं ऐसे कैसे कूदता तो मैं वैसे आके गिरता था, तो उसमें बीच में इसमें वो स्विमिंग पूल है और कच्चा है वो, वहां पे पार्क है उसके बीच में होटल के, यू टाइप बना हुआ होटल, तो मैं हैज के ऊपर गिरा, हैज से मैं नीचे गिरा, और नीचे गिरते अब जैसे उसने ग्रेनेड मेरे पर मारा बरांडे में, मारते के साथ में ग्रेनेड में, तो मेरे बंदों ने उनके ऊपर तुरंत अटैक कर दिया, क्योंकि हमारी फोर्स तो ऑफेंसिव फोर्स है। और मैं नीचे कूदते ही, कूदने के बाद 2 ही सेकंड में नीचे बार था, मैं नीचे उस बार में घुसा, उस बार में 10 फुट तक जो है ना ऐसे था गैलरी थी, और 10 फीट के बाद वो पूरा बार खुल जाता और पूरा, ये ग्राउंड ये फ्लोर पे ग्राउंड था, फ्लोर पर, हाँ मैं ग्राउंड मतलब आप फ्लोर पर, सेकंड से ग्राउंड फ्लोर पे मैं जंप कर सेकंड दिए। पर डायरेक्ट ग्राउंड पर आ गया, चोट पेट खा, मुझे होश नहीं है, चोट लग रही है बिल्कुल, और मेरे दिमाग में एक ही चीज, जब ट्रुप से आदमी अलग हो जाता है तो उसको बहुत मुश्किल हो जाता है बचना, ठीक है ना, और उसका कोई रास्ता नहीं, कोई सिस्टम नहीं, और आपने जो जंप किया वो ग्रेनेड की वजह से किया कि वो ग्रेनेड? ग्रेनेड की, उसने ग्रेनेड फेंक दिया ना, उसने जैसे उसका हाथ में ग्रेनेड दिखा तो उसने जैसे ऐसे मुझे दिखाई दिया,
मैं नीचे जंप कर गया, अगर ओके मैं वहां ओके रहता तो खत्म हो जाता, वो ग्रेनेड ओके से मुझे ओके लपेट देते। ओके अब मेरे बंदों ने वहां पे अटैक किया, मैं नीचे उस बार में पहुंचा तो हमारे हथियार में लाइट भी होती है, मैंने लाइट मान ली तो कुर्सियां इधर उधर पड़ी, तो उस बार के अंदर पीछे स्टोर था, मैं जहां से घुसा था वहां से रास्ता था भीड़ा था, आगे वो चौड़ा रास्ता हो जाता था, और पीछे जाके स्टोर था, और जहां से मैं घुसा वो जहां चौड़ा हुआ खुला वहां पे सीढ़ियां थी ऐसे गोल करके, और उस ओके ओके सीढ़ियों के नीचे आगे वो बार था जो वो गिलास भर भर के रखते हैं, ओके ओके काउंटर काउंटर होगा। काउंटर, हाँ काउंटर, हाँ। हाँ तो सर जो है ना पीछे जो है मैं उसमें स्टोर तक पहुंचा, तब हाँ तक मेरे बंदों ने वो सेकंड वहां अटैक कर दिया, तो वो उन सीढ़ियों से नीचे उतर के मिलिटेंट, अच्छा एक मिलिटेंट को जैसे वो सीढ़ियों से खड़बड़ हुई मेरे बंदों ने फायर किया, मैंने भी उस सीढ़ियों की तरफ अंधेरे में फायरिंग शुरू कर दिया, एक ओके मिलिटेंट हमने सीढ़ियों मार, ओके उस मिलिटेंट को मेरी गोली लगी, मेरे साथियों की गोली लगी, वो हमने वहीं पर ही मार, सीढ़ी ओके में ओके लटक गया, दो मिलिटेंट सीधे नीचे कूद गए ओके कूद गए। नीचे, हाँ नीचे वो बार के पीछे उसके दारू वाले के सीढ़ियों के नीचे, वो सीढ़ियों के ऊपर ऐसे सीढ़ी बनी हो तो ऊपर से भी उनको गोली नहीं लगे, और हाँ मैं जहां से फायरिंग करूं मेरी भी गोली नहीं लगे, हाँ तो वो 1.5 से 2 घंटे तक सर वहां फाइट चलती, अच्छा, और वो बार में आके छिप गए। वो बार में उसके पीछे छपके, वो मुझ ओके पर फायरिंग करते रहे, मैं उनके ऊपर फायरिंग करता रहा, अच्छा मेरे पास जो ग्रेनेड थे वो मैंने फेंक दिए, स्टैंड ग्रेनेड थे वो भी फेंक दिए, अब मैं निकलूं कहां से, निकलने का रास्ता ही नहीं मेरे पास, तो रास्ते के पास में वो बैठे, ओ अब मैं रेडियो सेट पे भी नहीं बता सकता क्योंकि रेडियो सेट पे तो क्लियर हो गया एक सेट उनके पास है, मैंने मेरे फोन से दोबारा मेरे कमांडर को बताया, आप अच्छा ऐसे ऐसे बात है सर मैं फंस गया हूँ और कोई रास्ता है ठीक है और यहाँ मतलब यहाँ वो जो काउंटर था आपका, जो दारू वाला, उसके एक तरफ वो थे और दूसरी तरफ आप थे। दूसरी साइड में मैं, ओके बीच हाँ में कुर्सियां बीच में इधर उधर पड़ी हुई थी, और जो है हार्डली 1 30 फीट का अंतर होगा मेरा उनका, ओके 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 क्योंकि मैं उस स्टोर की जो गेट था उसके साथ पोजीशन ले रखी, हाँ, और जो है उन्होंने ना वो काउंटर से कर रहे थे। वो काउंटर से सीढ़ियों के नीचे मेरे साथी भी ऊपर से फायरिंग करें, अब वो सारी चीजें मैंने बता दी, तो मेरी टीम को पता चल गया, मेरी टीम ऊपर तो लगी गई और हाँ नीचे मेरे 3 4 साथी उस गेट के पास आके लग गए, और ओके उन्होंने वहां पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दिया, ऐसे अगर ये मिलिटेंट सुरंदर की तरफ जाए तो हमारी हाँ गोलियों से गुजरना पड़ेगा, तो नेचुरली जाए कदा कर जाए, तो बिल्कुल सही अंधाधुंध कह रहे फायरिंग वो शुरू होगी सर वहां पे, हो। तो इसका मतलब उनको मैसेज मिल गया होगा तुम्हारे ग्रुप कमांडर से कि भाई ऐसे ऐसे हाँ हाँ फंसा हुआ है। हाँ उन्होंने अपनी सूझबूझ से जो पूरी उस आगे उस सिस्टम को बनाया ओके ओके वो चलता, अब उस बीच में क्या हुआ सर, वो बाहर की साइड उसकी खिड़कियां थी उस बार की, जब वो ओके मिलिटेंट रमुआ फंसे वहां हमारी फायरिंग और ग्रेनेड धड़ाधड़ हुए, तो बाहर बैठे हुए एक पुलिस के साथी ने जो है ना टीयर गैस का जो ना ग्रेनेड उसके अंदर मार, वो ग्रेनेड मार दिया था, आंखों से पानी, वो नाक से पानी, मुझे भी मिलिटेंटों को भी, तो बराबर भाग एक जैसा, ये पुलिस वाले ने किया। पुलिस वाले ने कर दिया ये रो काट दिया, तो ओके वो फिर बताया, जब फिर हमारे कमांडर ने उन्होंने बताया कोई भी पुलिस वाला कोई भी अगर फायरिंग कर देगा बाहर से किसी भी आदमी ने करी तो हम उसको गोली मार देंगे, ओके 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 ठीक है, तब उनको कड़ी चेतावनी दी, धमकाया, जब वो बैठे नहीं तो खुरापात में कोई ना कोई लगा रहता है, कई आदमी को तो मौका मिल जाता है, दिवाली लगती है उनको तो भाई नहीं, ऐसे हर मौका आदमी लगाया, कुछ ना कुछ करके दिखाना चाहता है। हाँ। तो सर थोड़ा देर के बाद में जो है ना अब मेरे पास कोई पानी वानी भी नहीं, पूरा जोर चलता रहा, गोली फायरिंग होती रही सारी चीजें, अब मेरे पास गोलियां भी बहुत कम, मैं ग्रेनेड भी फेंक दिया, मैंने एक ग्रेनेड रख लिया था, मैंने सोचा कि भाई ये ग्रेनेड जो है ना ये मिलिटेंट मेरे पास जैसे अटैक करेंगे मैं इस ग्रेनेड को खोल लूंगा, खुद भी मर ओके जाऊंगा और इनको भी लेकर ओके मर जाऊंगा, ये मैदान में आएंगे तो मैं इनकी पिन निकाल के इनकी गोली भर लूंगा यहाँ पे, क्योंकि बचने का बाकी चांस ही नहीं, कुछ बचा ही नहीं, कोई दिख ही नहीं रहा मुझे, कोई कोई रास्ता नहीं, हाँ गोली आपकी गोलियां खत्म हो गई थी, गोली पर खत्म होने वाली थी बट लास्ट में तो फिर आदमी एक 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 सिंगल सिंगल होने शॉट वाली फायरिंग थी। करने लगता है, शुरू ओके शुरू ओके में पूरे जोश क्रोश के साथ करता रहता है, एक हथियार के ऊपर 90 गोली तो है, तो ओके वो बिल्कुल पिछले 3 दिन से फायरिंग करते आ ही रहे थे, बिल्कुल बीच बीच में जो है ना ध्यान ज्यादा दे नहीं रहे थे, और उस टाइम वो अचानक ऐसा हो गया कि जो है ना बस हमको तो ज्यादा गोली की जरूरत नहीं ना, एक ही मैगजीन चाहिए हमको तो 5 सेकंड के लिए, उसके बाद बिल्कुल प्रिपेयर होते, तो उस बीच में जो है ना मैंने अपना पिस्टल को भी जो है ना निकाल के अपने लूज कर लिया, कि बटन होता उसको पहले ही खोल लिया, ठीक है अभी खोलने का मौका नहीं, पिस्टल की मैगजीन में गोली थी, बाकी एक लास्ट मैगजीन जो ना मैंने MP5 का जो चढ़ा रखा था वो मैगजीन ओके ओके सर 1.5 घंटे से 2 घंटे के बीच में
पीछे से चलता। दीवार को तोड़ा। हाँ दीवार को हाँ तोड़ा, कमांडरों ने तोड़वाया वहां पे, और वो क्लियर हो गया कि मिलिटेंट यही है, इन्होंने घेर लिए हैं। तो और बंदे भी आके लग गई हमारी टीम में, फिर मुझे बाहर निकाला सर, अच्छा, बाहर दीवार निकाल, तोड़ के बाहर निकाला पीछे दीवार से। निकाल के, हाँ, और मेरी जगह पर दो साथी बैठा दिए कि इनको ये ना लगे और कुछ हलचल हुआ है। जब अच्छा वो साथी आए तो फायरिंग करते रहे और जो ना बैठे रहे अपना आराम से, और तुमको ज्यादा भी नहीं मतलब करना। मिलिटेंट मिलिटेंट को ये लगा रहा कि भाई जो इसमें बंदा फंसा हुआ है हाँ वो है, वो बैठा वही है। है, यहीं पर पोजीशन है, और वो अच्छा, गर्दन उठाए, उनको ये गर्दन उठाई दिए मारेगा यहाँ जो बैठा हुआ बंदा है। ओके ओके तो ओके वो भी ओके वही छुपे रहे, पोजीशन नहीं बदल पाए। गेट से ओके गेट वाले साथी फायरिंग कर रहे हैं, ऊपर से जो ऊपर साथी थे हमारे वाले, ऊपर से भी साथी हमारे फायरिंग करते रहे। एंड एंड आप ही थे जिसको पता था एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ बैठे हुए। एग्जैक्ट लोकेशन का सिर्फ मुझे पता था। अब ओके मुझे बाहर निकालने के बाद मुझे पानी वानी पिलाया, गर्म पानी पिलाया, और आईजी जो है ना गुप्ता साहब थे, वो ग्रेनेडियर के ही थे वहाँ पर आईजी ऑपरेशन, उन्होंने आया, उन्होंने मोटिवेट करा, डीजी ने इन्होंने बताया ग्रेनेडियर तो बहुत तगड़ी यूनिट है, ग्रेनेडियर में तो सर्वदा शक्तिशाली, ये मोटिवेट करके। फिर जाटों के बारे में बताया, मैं जाट हूँ, जाटों ने इतिहास रच दिया था, लाल किले का दरवाजा तोड़ दिया था, और बोले जो ना बल्लू सिंह ने छाती अड़ा दी थी, जो ना मरने के लिए तैयार हो गए थे। वो पूरा स्टोरी सुना कर आपने, काफी वो करने के बाद में मुझे दर्द वर्द हो रहा, काफी स्प्लेंडर लग रहे थे सर आंखों में, और जो है ना फेस पे भी छोटा मोटा कट वट ऐसे लगे हुए थे, और हल्का हल्का खून जैसे जहां जहां पे घुटनों पर लग रहे हुए थे, क्योंकि मैं अंदर पोजीशन ले ही नहीं सकता था, अकेला था मैं, पोजीशन लूर मिलिटेंट भाग के आ जाए तो बिल्कुल ऐसे आंखें फाड़ के, उधर मैं आंसू बह रहे आंखों में से, आंसू गैस के बाद, और मतलब आंख बिल्कुल ऐसे देख वहां पूरी लगा रखी थी। और ये होता भी सर, जब आदमी को ये पता था ना, मेरा टाइम नजदीक आ गया, मरने का टाइम, बिल्कुल बिल्कुल मरने का टाइम, बिल्कुल एकदम बिल्कुल मौत, बिल्कुल ये 30 मीटर पर खड़ी है। बिल्कुल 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 तो अब आप आइडिया लगा लो मैं कैसी सिचुएशन में गुजरा हूँ, पर मैंने अपना जो धैर्य, जो ट्रेनिंग आप लोगों ने, जो कोर्स मैंने कर रखे थे, जो जितना सीखा, वो सारी चीज जो है ना मैंने अपनी अप्लाई कर दी वहां। बिल्कुल बिल्कुल। और फिर फिर उनको कैसे न्यूट्रलाइज किसने किया फिर? कैसे हुआ उन्होंने करवा, तो मुझे मोटिवेट करने के बाद मैं, मुझे डीजी साहब और ये कहने लगे कि आपको अंदर घुसना पड़ेगा, आपको एग्जैक्ट लोकेशन का पता है, अगर हाँ दूसरा करेक्ट। बंदा घुसेगा तो जो है ना हमारी कैजुअलिटी होगी, कोई साथी जो है ना चला जाएगा, हमारे से छूट जाएगा। सुरेंद्र जी, यहाँ मैं सिर्फ 10 सेकंड का ब्रेक लूंगा है, दस ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, सेकंड का ब्रेक लूंगा, मैं अभी आया है। ठीक है सर, ठीक, जस्ट हाँ प्लीज। अभी दोबारा। बलराज स्वामी का वो है, फोन है, बात कर ले, बुला लेना, यहाँ आसपास होते 10 मिनट में फ्री हो जाएंगे टीवी चैनल पर। हाँ सर, बुला लो यहीं पे, घर पे, घर पे ही। सॉरी सुरेंद्र जी, नहीं नहीं सॉरी जी सर, जाए। आगे बढ़िए आगे बढ़िए। तो सर मुझे आईजी साहब ने मोटिवेट किया, हमारे ग्रुप के आईजी साहब थे और पूरी टीम ने, फिर उसके बाद में हमें एक अधिकारी दिया गया संजीव रॉय करके साहब, मेजर साहब, वो हमारी टीम के टीम कमांडर बने, बहुत अच्छे बहुत बढ़िया आदमी थे ओके वो भी, ओके। तो वो उन्होंने क्या भी मुझे 19 19 साहब के जगह पे? करेक्ट 19 का साहब के बाद उन्होंने बाद में चेंज करा, जब ये लास्ट वाली सिचुएशन में चेंज किया ना, तो पहले तो वो चेंज करने वाला था, ऐसा सिस्टम था ही नहीं। हाँ, सिचुएशन नहीं थी। हाँ और तो ओके जो है okay. ना फिर वो क्योंकि कंटिन्यू चलता रहा ना, वो मशीन की तरह बिल्कुल ऑपरेशन चला सर, एक से दूसरा कमरा, दूसरे से तीसरा। बिल्कुल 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 तो सर मुझे बोले आपको जो है ना जो चाहिए, कौन आदमी चाहिए, कौन सी हीट चाहिए, बताओ कौन बंदे। मैंने वो पुराने हीट के अपने बंदे चार और मांग लिए, चार उनको भेज दो, उनमें से चार ओके बंदे दे दो। मुझे ओके क्वेश्चन करा ग्रुप कमांडर साहब ने, वो आते ही हंसने लग गए, एक दो साथी बोला भाई तो हमको मरवाएगा तो मरवाएगा, अभी भी हमको ही बुला रहा, कोई नए बुला लेता, जो ताजा फ्रेश वाला बंदे आ जाते हैं ना बाहर से,
मैं गुरु कोनाडा साहब को मैं बोला, सर हम हमारा भय खुला हुआ, हम लगातार लगे हैं 3 दिन से चल रहे हैं, हमारा भय खुला हुआ है, ठीक है, यस नया बंदा आएगा तो वो पूरा प्रोसीजर फॉलो करेगा, मखा डर सब कुछ तो करेगा। काम होनेगा मखा। बोले ठीक है, हंसने लगा उन्होंने, जो जैसे भी आपने करना है आपने अपनी सूझबूझ से, हमने अब तक भी आपको छोड़ रखा था, हंसने लगा, मेरी पीठ पर थपकी मार लेकिन के। वो पुराने बंदे कहाँ थे वो? वो ऊपर लगे हुए थे और तो तीन बंदे गेट पर लगे हुए थे, उनको बुला लिया नीचे। उनको ऊपर वाले ऊपर से बुला लिया, ओके तीन ओके तो वो खड़े थे, तीन में से एक दो थोड़ा सा पता होता ना कि भाई ये थोड़ा सा बुजुर्ग है, ये थोड़ा सा फलाना है, हाँ, कौन आपस में पता होता है कौन तो शख्स बिल्कुल का कौन। बिल्कुल भैया, कई बंदे ऐसे होते हैं साहब जो ना लड़ाई में खड़े खड़े घूमते रहते, कई बंदे अपने पूरा फॉलो करते हैं, नहीं, तो जो वही थोड़ा बहादुर ब्रेन वाला कौन, होता बहादुर है। कौन हाँ कब बन जाए पता नहीं चलता बस बस, जिंदगी। हाँ तो वो साथी मैंने बुला लिए, और इन्होंने फिर क्या करा, बरांडा इधर से भी बंद कर दिया और बरांडा इधर से भी बंद कर दिया, और बरांडे में उधर भी एक LMG लगा दी टीम, और उस तरफ भी लगा दिया, आमने सामने लगा दी थी, जिससे कहीं भाग न जाए बस। भाग ना जाए। और हमारे वाले, हम अंदर तो 5 आदमी हो गए, और मेरे वाले कहा मरवाएगा, उधर से मरेंगे, भाग गए हम पीछे हट के भी जा मरेंगे, अगर एक झटके में बाहर जो निकलेगा तो ये तो एक झटके में तो पता नहीं चलेगा एनर्जी का लगड़ा कौन लगड़ा है, जो बैठा वो तो ट्रिगर खींच देगा सीधा सीधा, ठीक है, अब कोई गुंजाइश बची नहीं है। बोला एक वो थोड़ा हंसने मजाकने वाला बंदा था, और कोई बात नहीं, नौबत नहीं आएगी। हमको बताया ऊपर वालों को, हम एक फ्रिक्वेंसी के ऊपर सेट कर दिया, जैसे नीचे से मैं ग्रेनेड फेंकूंगा ऊपर वाले भी फटाफट ग्रेनेड फेंकेंगे, 4-5 वो ग्रेनेड फेंकेंगे। हमारे पास दो तरह के ग्रेनेड होते हैं, एक स्टैंड ग्रेनेड होता है और एक ग्रेनेड ग्रेनेड 36 होता है। जो स्टैंड ग्रेनेड होता है वो धमाके वाला होता है, मारने वाला नहीं, मिलिटेंट को पता नहीं है धमाके वाला आग मारने वाला, पर जो धमाके वाला ग्रेनेड है सर उसमें से भी स्प्लेंडर निकलते हैं, प्लास्टिक के वो निकलते हैं, वो भी छोटा मोटा चोट कर देते, आंख वाँख में अगर लग जाए तो नुकसान ज्यादा है कर। तो सर मैंने दोनों हाथ में अपने वो ग्रेनेड मतलब पहले ही ले एम रखे ये हुए था थे। कि कैसे बाहर निकले वो। अब देखना ना सर, देख खेल देखना सर, अब जो मैं पहले फंसा हुआ था ना तब भी वो मिलिटेंट सरेंडर होने के लिए मुझे बार बार वो कह रहे थे, नहीं हम ये हो जाएंगे, हमको माफ कर दो, हमको वो कर दो। अब सरेंडर करूं तो मैं कहाँ करूं, मैं खुद सरेंडर हुआ बैठा हुआ उनके पास अंदर, होता ना सिचुएशन कई अच्छा, बार। वो हाँ सरेंडर करने के लिए बोलने थे हाँ वो। हाँ मैं उनको गालियां दे रहा हूँ थोड़ी देर, उन्होंने मुझे खूब सारी गालियां दी, सोचा भाग लेंगे कहीं इधर उधर, पर जब भागने की गुंजाइश बची नहीं, गेट से भी फायरिंग आने लग गया, चंद मिनटों में सेकंडों के अंदर ऊपर से भी फायरिंग आने लग गया, इधर से भी, तीन तरफ से उनको फायरिंग आ रहा, और एक आधा वो पुलिस वाला साथी खिड़की में से भी खींच गया एक दो सर्राटा, अच्छा, तो इसका मतलब आपकी उनसे बातचीत भी होती रही। बिल्कुल 30 मीटर पर तो नजदीक थे ना, बिल्कुल नजदीक बातचीत, और वो तो हिंदी भाषा तो बोलते ही, आपको पता है पाकिस्तान हाँ में भी यही बिल्कुल भाषा, बिल्कुल मिलनी जुलनी बिल्कुल, भाषा है, हाँ मतलब गालियां ठीक दे रहे थे आप है, भी और गालियां। वो हाँ शुरू में मैं भी उनको काफिर और ये है वो, बख्शेंगे नहीं भी। तुम किसी भी हालत में, ठीक है, तो काफी उसके बाद मैं भी ढीला पड़ लिया थोड़ी देर में, तो आदमी ढीला पड़ जाता जब पता चलता कि मेरी अब वो किस सेक्टम गोली कितनी बच गई है, बच क्या रहा लाठ में, वो भी अब भाई नहीं हम जो भी है तैयार हैं सरेंडर होने के लिए तैयार हैं, हम चलने के लिए तैयार हैं, आप कहो हम बाहर निकलने के लिए तैयार हैं, मैं बाहर कैसे निकालू, मैं खुद अटका पड़ा उसमें, मैंने वो चीजें भी सारी उनको बताई। फिर हमको सरेंडर करने का हमारे मन में ही नहीं था, जब हमारा एक बंदा शहीद हो गया, एक और हो गया, हमारे बंदे हाँ कैजुअल्टी हो गए, सब, लाशें की पड़ी है ऐसे, तो उनको सरेंडर करके मुझे क्या करना था, बिल्कुल मेरा सही खुद बात। खून खोलना, सरेंडर नहीं मगा, काफी रहो तुमको जो है ना हम जिंदा ही मारेंगे तुम्हारा, आज जो है ना झटका नहीं होगा, आज हलाल होगा, आज हम भी हलाल करेंगे, मगर हलाल जी मारेंगे तुमको। हमारे पास चाकू भी नहीं होता है ना, बैनेट होता है चाकू, नहीं सही बात है। तो मैंने पूरा वो, मैंने वो बातें वहां कमांडरों को उनको भी बताया, फिर हमारे लोग भी नहीं चाह रहे थे सिलेंडर करना किसी हालत में भी उनको, तो उन्होंने मुझे प्रिपेयर करके छोड़ दिया, दोनों तरफ बेंच लगा दिए, पोजीशन ले ली भाई, कहीं भागने की गुंजाइश नहीं, ऊपर जो सीढ़ियां थी सीढ़ियों के ऊपर भी पोजीशन थी, वहां जो बंदे जो बैठे थे उनका भी वो गेट बंद करवा दिया, जो गेट पर जिस पर मैं बैठा था जहाँ से दीवार निकाल के, उसको गेट बंद करके वहां पे एक वाटर कूलर पड़ा था, वो वाटर कूलर भी अड़ा दिया उसको उन्होंने, ओके और ओके हाँ मुरे को चेक करवा दी पूरी पोजीशन, अब कोई गुंजाइश नहीं, अब अंदर जाएगा तो कोई गुंजाइश नहीं, अपने पूरे होश आवाज से काम करना सर। वो पूरी तैयारी, वो सेकंडों का जो था मामला, मैंने उसमें दो ग्रेनेड मेरे हाथ में थी, मैंने जैसे ग्रेनेड फेंका, ग्रेनेड फेंकने के बाद दूसरा भी ग्रेनेड फेंका, ऊपर से 3-4 ग्रेनेड हमारे ऊपर के साथियों ने फेंक दिए, और सर ओके वो 10-12 मीटर की वो गैलरी थी, और 10-12 मीटर के बाद उस
के अंदर जाने के बाद, उसको बाहर में घुसने के बाद वो सीढ़ियां थी। मेरे जो साथी जो बाहर थी ना, जो मेरी हीट, जब मैंने चलना था ग्रेनेड फेंक के, जो हमारा गो होना था, मैंने ग्रेनेड फेंकने के बाद, दूसरा ग्रेनेड फेंकने के बाद फटने का टाइम लेता है 4 से 6 सेकंड, 5 सेकंड, डिले करेक्ट खुद से करेक्ट 10-12। तो वो फेंकने का सिर्फ मुझे पता, मैं फेंक रहा हूँ, जो मैंने आखिरी वाला फेंक के बढ़ना था, तो हाँ मैंने फेंकने के साथ अपने 2 नंबर पर हाथ लगा के ने उसको बुलाना था, वो 3 नंबर 4 नंबर, वो ऐसे करके हाथ एक दूसरे के, कमरा ऐसे लगा रखा था, बस हाथ ऐसे लगाना था। सर मैंने ग्रेनेड को फेंका और मैंने उसको हाथ लगाया, उसके अगली सेकंड में जो मेरा नंबर 2 था, वो बोला जी आप तो बार के ऊपर खड़े मिले हो। मतलब मुझे इतना जोश, भय या कुछ भी लगा लो, मुझे ये हाँ था कि भाई अब देखो मरने के लिए, मुझे भी पता था नंबर 1 जो घुसता है वो मरता है, 2 मरता है, हाँ खरी वाला आदमी कंट्रोल कर पाता है। हाँ पर उस सिचुएशन में क्या हुआ कि हमने उनके ऊपर इतने ग्रेनेड फेंक दिए, वो ग्रेनेड जो फेंक रहे थे तो वो नीचे गर्दन करके फायरिंग कर रहे थे, वो जो अच्छा गर्दन करके फायरिंग कर रहे थे, तो मेरे ये जो दोनों पैरों में हॉल हो रखे, यहाँ पे स्प्लेंडर लगे, जो भी गुल बुल्ट जो टच करके जैसे निकल जाते हैं, वो बुल्ट इंजरी भी पैरों से हो रखी, हाथों में पूरे बड़े बड़े कट लग गए थे। पर मैंने जाने के बाद सर, मैंने उस बार के ऊपर, हालांकि देखो एनएसजी का कमांडो या फौजी आदमी कोई भी चढ़ जाता है, इतना कूद जाता है, आप वो हाँ घोड़ा हाँ कूदाते रहते हो बार से, तो चार लोगों में, बिल्कुल पर वो कुर्सियां पड़ी थी ना उनमें पता नहीं कैसे कुर्सियों पर पैर वैर रख के अंधेरा था पूरा, और मैं उस बार के ऊपर चढ़ के सर मैंने पूरा मैगजीन, ओ 30 की 30 की गोली, तीनों के, दोनों दोनों के ऊपर तीन, दोनों पूरी की पूरी गोलियां सर मैंने करने के बाद में, और थोड़ी बहुत आवाज वावाज रही थी, फिर मैं ऐसे पीछे कूद गया उनकी, पीछे कूद के सर गर्दन पकड़ी, मगर हो सकता है आदमी मरता मरता भी मार देता है, बिल्कुल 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 ठीक सही है, बात है। या कोई हाथ पैर में से कोई ग्रेनेड परनेड या निकालने, या मैं नीचे कूदू, मतलब उतने तक मुझे पूरा होश था। फिर मैंने दोनों उनका दोनों का दोनों जैसे पीछे कूद के, दोनों तो गर्दन तो नीचे कर ही रखी थी, फिर गोलियां इतनी लग गई जो है ना, पर मरते मरते भी गोली लगने के बाद भी आदमी की गुंजाश रहती है थोड़ी बहुत, फिर वो तो पूरी गर्दन जो है न्यू ऐसे पीछे उनके बैक साइड पोजिशन, लेकिन ऐसे कैसे उनके ऊपर ही लेट गया मैं, ऐसे दोनों हाथ से उनकी गर्दन अच्छा बने दबा ली। मरते हुए भी आदमी सांस लेता रहता, कितनी गोलियां लगे हाँ उसकी गली वाला, हाँ घर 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 होता रहता है, और जो बैनेट निकाल तो के फिर मैंने ये काम आपने काउंटर पे खड़े होके पहले काउंटर पे, मार दिया, हाँ और उसके बाद पहले गोली मार के फिर पीछे कूद गए काउंटर पे, तो और उस टाइम जब आपने ये किया तो आपकी जो बाकी टीम जो कर रही थी फायरिंग वगैरह वो सब उनको सब बंद, इन्फॉर्म वो हो बंद हो गए। जाना था सबको, मेरे ग्रेनेड के बाद ऊपर वालों को बता दिया था आपने 4 ग्रेनेड फेंक दी, ठीक अच्छा है, आपके 4 ग्रेनेड जब आपने, और कुछ नहीं फेंकना, कुछ नहीं करना, फायरिंग नहीं करनी कोई यार, फायरिंग ओके ओके एंड आप दो फेंकोगे बाद में। दो तेरे चार, तुम्हारे चार के बाद सुरेंद्र सिंह दो फेंकेगा, ओके ओके वो खुद इंट्री करेगा, वो डिसाइड करेगा, वो फायरिंग करेगा, जो भी करना वो करेगा, ठीक है, उसकी ओके टीम ओके करेगी, उसके बाद दो ये नंबर, पहले से ही डिसाइडेड था। ये पहले से डिसाइडेड था सारी चीज, वो ऊपर की टीम नीचे उतार ली थी, जब हमने प्लानिंग किया तो ओके वहां ओके पे हाँ काफी एक बड़ा सा टॉयलेट था, वहां पे बड़े बड़े टॉयलेट, इनके तो कमरे देखे पूरे, हमारा कमरा होता है गरीब हाँ आदमी का, तो बिल्कुल उतना सा बिल्कुल टॉयलेट, टॉयलेट में वहां खड़े करके वहां सारी चीजें हमको प्लानिंग के साथ ओके बना के, फिर वापिस टीम वापिस गई हमारी, दोनों तरफ से ओके रास्ते ब्लॉक कर दिए, अगर मिलिटेंट कहीं ओके मार के, अगर हमारे 500 आदमी को मार के भाग भी सकते था, हो हाँ सकता बिल्कुल हमारा समय कमजोर और उनका समय अच्छा हो, पर वो बिल्कुल भागे नहीं, बिल्कुल तो दोनों तरफ वहां भी जो है ना स्टॉपेज लगा दिए, फिर स्टॉपेज के साथ में बेंच लगा के वो बंद कर दिया था बिल्कुल रास्ता, इसका मतलब काफी प्लानिंग कवर कर की थी दिया, पहले, काफी प्लानिंग की थी और तो जिम्मेवारी वो, आपको दे दी थी, जिम्मेवारी सारी आपको दे दी थी कि भाई हाँ कैसे पूरे करना है। जिम्मेवारी उन्होंने मेरे को सौंप दी थी, और दो गेट पर जहाँ पहले मैं था वो गेट भी बंद करवा दिया, वो दो दो साथी थे वो ओके गेट बंद करके वहां भी वाटर कूलर गिरा दिया, वहां पे ओके बंद कर दिया उन्होंने, इस पोजीशन में रखा उसको, वो देखते रहे फायरिंग कर सकते हैं करें, उनके फायरिंग करने की जरूरत नहीं थी अन्यथा, क्योंकि वो फायरिंग करे तो मुझे लगेगी, क्योंकि तो मैं तो बीच में आना है मैंने, तो वो करने के बाद में भी फिर जो है ना उनकी जो है ना आखिरी, मरता मरता आदमी भी अल्लाह अल्लाह करता है, ये तो थोड़ा और भी ज्यादा करते हैं, लेकिन देखो अंधेरा होगा उस टाइम, आपको दिखाई तो अंधेरा नहीं दी होंगे। अंधेरा कोई अंधेरा नहीं, उसमें पूरा अंधेरा था, उसमें हाँ कोई दिखाई नहीं दे रहा बस था, आपको पता होगा कि बस इस जगह है वो मुझे बस। एग्जैक्ट 2 घंटे में रहा हूँ, तो 2 घंटे आप अंधेरे में रहोगे ना सर, तो आपको सब चीजें दिख रहती हैं आपके, फिर पहले मैंने ना जब मैं सर्च कर रहा था, तो शुरुआत में मैं घुसा
तो मैंने अपनी MP5 की लाइट होती है, MP5 में एक बैटरी हाँ टॉर्च रहती है, उसकी लाइट जला के पूरी उसका मैंने देख लिया था। फिर मैंने कर मैंने लिया था। हाँ पीछे मैंने देखा दो गेट है, तो मैं वो पीछे चला, जब मैं पीछे पहुंचा वो 5-7 सेकंड के अंदर, तब तक वो वहां आ गए। तो फिर वो 1.5-2 घंटा उसमें रहा, तो वो सारा आंखों के अंदर सीन सार, जब जब आदमी को मौत जब सर पर खड़ी होती है, सांप एक एक जो ना सुई सुई को देख लेता है भाई साहब। हाँ बिल्कुल सही बात है, तो फिर बिल्कुल। सर जो ना वहाँ उन मिलिटेंटों को फिर वो मरते मरते भी जो ना सब अपना नाम लेते पूरा काफिरों खींच के, और फिर जो है ना कई चीजें, तो अब तो कह रहा ह्यूमन राइट का क्या, ह्यूमन राइट हम पर क्या करेगा, हमारी तो नौकरी छीन ली लोगों ने। मैंने अपना बैनेट निकाला सर, जो ना मैंने एक बार एक झटके में मतलब जैसे गर्दन पकड़ दी, फिर वो भी जो लाचार हो जाता जब आदमी गोलियां लग जाती, फिर वो भीड़ी जगह थी तो हरकत नहीं कर पा रहे थे सर। फिर मैंने अपना बैनेट वो भी निकाला, मतलब चाकू एंड एक कमांडो डैगर होता है हाँ, वो हाँ भी अपने वो पड़े पड़े ज्यादा हाथ पैर तो ज्यादा नहीं हिल पिल रहे थे, पर जैसे करके ऐसे ऐसे इधर एक बार मतलब इतना वो बैग, अगर ये अकेले को इसको नहीं इसका भी मार ले दो, कहते ये उठ जाए वो नहीं, वो इसलिए कि वो गुस्सा सब इतना भरा हुआ था, आपकी जो कैजुअलिटी हो गई बहुत थी ज्यादा आपके आपके साथियों की, मेजर 19 साहब की, तो बहुत वो ज्यादा आपके सर, गुस्सा था आपके दिल में। आंखों के अंदर वही सारी चीजें दिख रहे थे। और उसके बाद जो ना 2 सेकंडों में वो खाली सेकंडों का खेल हुआ, 1-2 सेकंड डिले के बाद वो साथी मेरे 4 साथी और भी थे, मेरी टीम थी ना वो भी संभल गई, पर 5-4 सेकंड में फिर वो कह रहा जी हम तो बोला भाई गेट पर खड़े रह गए जब तक, अब करें क्या, मतलब मैंने 2 ही 3 कदम लिए होंगे सर, तो एकदम चीते की तरह जो ना मारी छलांग। फिर उन्होंने अधिकारियों को बताया, फिर तुरंत एकदम अधिकारी वहां पहुंच गए, फिर खून काफी बह रहा था, फिर जो ना खून मेरा भी बहुत बहा। तो बहने के बाद फिर थोड़ा सा आदमी की आंखों के अंदर थोड़ा सा कमजोरी सी या तारे से टूटना, फिर उसके बाद ट्रीटमेंट शुरू हो गया, ये हो गया, जूते भर गए थे खून के, फुल जूतों में जैसे पानी भर देते, पच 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 शुरू हो जाता था, ये पच पच सा हुआ तो फिर पसीना तो मैं इतना कहाँ से आया था, वो तो एक लग रहे थे तो उससे गीला हो गया जुराब वुराब वो सब, फिर लेके तो वो ट्रीटमेंट चला। फिर कहने लगे वो दूसरे साथी ने बताया, अधिकारियों को जैसे अधिकारी आगे वो बताने लगे भाई जो है ना ऐसे ऐसे जो चीता की तरह जो है ना एकदम, ये तो डायरेक्ट सर यहाँ से छलांग मार दी हीट, तो वो पूछने लगे तुमने क्या क्या कैसे कैसे करा, तो वो बोले जी एकदम चीता की तरह मारी नहीं, छलांग, हम आपने यदि डर एक्शन गए नहीं लिया होता तो वो इतनी जल्दी फिर ऑपरेशन खत्म नहीं होता। खत्म नहीं होता सर। ये भी था, ये भी मेरे मन में था, अगर ये हाँ यहाँ से भागे यहाँ से बच गए, ये हाँ बहुत मुश्किल वो आए हैं, मेरा था कुछ भी हो हाँ जाओ मुझे मरना मंजूर है, मैं पहले भी ये सोच लिया था वहां पे, अगर मैं अपना ग्रेनेड खुद खोल लूंगा खुद मर जाऊंगा, इनको मारो इनको नहीं भागने दूंगा किसी भी हालत, ठीक है। और मरना तो डिसाइड एक दिन तो मरना ही सबको, क्या है, आज बिल्कुल मैं सही मरूंगा बात। देश याद रखेगा भाई, ऐसे मौके के ऊपर काम है। नहीं तो और सर यदि वो उस जगह से फिर निकल जाते तो हो सकता है निकल 10-20 जाते और सिविलियन कैजुअल्टी हो जाती। और भी नुकसान करते और भी बिल्कुल, और सिविलियन क्या किसी न किसी हमारे जैसे कमांडो का ही नुकसान कर वो देते, भी उनका भी नुकसान हो तो सकता है। उनका भी नुकसान। तो ये टोटल वो 4 मिलिटेंट सर जो है ना ताज होटल में मारे, हमारी पूरी टीम ने पूरे सहयोग के साथ में, दो को तो ये लगा लो मैंने जो है ना करड़े तरीके से मारा, और चारों को करड़े से एक ही कमजोर तरीके से जो सीडियो मारा हमने वो झटके में, वो मारा तो पहले मारा उसका भी हमने सही से इलाज करके ही करा उसका भी खाना, ठीक है ना, गोली गाली तो मार ही दी थी पर फिर हमने उसको साले को भट्टी पर भी टेका सही से, ठीक बिल्कुल, है। क्या बात है, क्या बात है सुरेन जी। मतलब इसको और कहते हैं कि सूझबूझ से काम लेना और बहादुरी से एक्शन लेना, एंड तो उस तरीके से आपने हजारों लोगों की जान बचाई, 600-700 लोग आपने रेस्क्यू किए, बहुत ही बड़ी बात है। और उसके बाद फिर ये जो ना कांग्रेस ने जो है सर जो है बड़ा वो किया, अनदेखा किया, जो एनएसजी के कमांडो थे उन लोगों को जो ऑपरेशन, 7 बंदे ताज होटल में डिसेबल हुए, किसी को गारंटी अवार्ड नहीं दिया इन्होंने, ओबराय होटल में 2 बंदे ऐसा थे तो क्यों किया, इनका ऐसा क्यों किया, ऐसा क्यों, बात अब क्या रीजन हो सकता ऐसा, तो जो इनका जो इनकी जो योजना थी ना सर, वो ये सारी जो बातें अभी कई सारी मैंने शोक में बताई हैं और भी आप इधर उधर से ठीक करोगे, तो ये कहीं ना कहीं सरकार की अपनी मंशा इस प्रकार की नहीं थी, नहीं तो जो कर करे काम पे इन लोगों को भी अवार्ड दिए, मैं कहता हूँ देना चाहिए चलो अच्छी बात है, पर जो लोग ऑपरेशन का हिस्सा ही नहीं थे, जिनके पास हथियार ही नहीं थे, जो शामिल ही नहीं हुए, जिन्होंने ऑपरेशन छोड़ दिया था, पुलिस ने लड़ने से मना कर दिया था पहले ही दिन, दोनों बड़े बड़े अखबारों में हेडिंग आई हुई है, अब पुलिस ने लड़ने से कर दिया इनकार और पुलिस कटघरे में, मेरे पास अभी भी पेपर रखे हुए। तो उन लोगों को इन्होंने अशोक चक्कर से नवाजा, जो कि देश का सबसे बड़ा अवार्ड है, सबसे पहले जब बात उठी तो करकरे की घरवाली ने कहा कि मेरा घर वाले को सरकार ने मरवाया,
उसके बाद वो कामटे था, वो बोले मेरा घर वाला भी इसी में था, उनकी ड्राइवर की घरवाली बोली मेरा घर वाला था, इनकी गाड़ी चला रहा था, वो तो आगे था सबसे। मतलब जो है ना, इस देश में गाड़ी चलाना भी बहुत बड़ी बहादुरी है, और मिलिटेंट मारना बहादुरी नहीं है, आदमियों को बचाना बहादुरी नहीं है। एक पीछे बैठा था वो भी बोला मेरा घर वाला भी था, मेरा घर वाला भी साथ था, उसको हथियार नहीं था। तो इन्होंने ये कहानियां बनी, तो उनको सबको जो है ना अशोक चक्कर देने पड़े। एक बीच में एक जज साहब ने बहुत बड़ा खुलासा किया, ये इनको तो अपनी गोली से मारा गया है, ये तो ऐसे हुआ वैसे हुआ। तो इसमें बहुत सारी तो सरकार अपना पल्लू छुड़ाने के लिए, क्योंकि वो बड़े लेवल का मामला था, और मैडम खुलासा करने में लग गई थी इनका कि इस हमले में इनकी कुछ लेन देन है, इनकी जान पूछ के किया हुआ हमला है, वो सारी चीजें बताने वाली थी। तो उसको अशोक चक्कर से नवाजा गया। एनएजी का कमांडो फौज का आदमी तो डिसिप्लिन का आदमी होता है, हम लोगों को भी बीच में आया एनएजी कमांडो, मांग रहे इंसाफ, देशभक्तों का दर्द। तो अब जब इनको सबको दिया, तो हमारे दो बंदे शहीद हुए, तो उनको तो अशोक चक्कर देना पड़ा शर्मा शर्मी। बाकी नरीमन हाउस में एक बंदा डिसेबल हुआ, उसको कोई अवार्ड नहीं दिया गया, ये यहाँ तक भी सेना मेडल भी नहीं दिया गया। एक राजपूत रेजिमेंट का वो सुनील जोधा था, लोग वीके सिंह उस टाइम चीफ होते थे, वो आके रोया उसकी यूनिट का था, साहब इतना बड़ा काम कर दिया, मैं तो आपकी पेरेंट्स यूनिट का आदमी हूँ, राजपूत रेजिमेंट का, मुझे कम से कम आप सेना मेडल तो दे सकते हो। तब उसने उसको डायरेक्ट बाद में सालों बाद उसको वो दिया है। हम लोगों के गारंटी अवार्ड के लिए बोला गया, अब जी बहुत घने अवार्ड हो गए हैं गृह मंत्रालय के, तो आप लोगों को रक्षा मंत्रालय से दिया जाएगा। फिर वो रक्षा मंत्रालय के थ्रू हमारे गारंटी अवार्ड के लिए भेजा गया। फिर कहने लगे कि ये तो इतने अवार्ड दे दिए, ये तो कारगिल युद्ध में भी नहीं दिए इतने, तो इतने बड़े बड़े गारंटी अवार्ड दिए गए हैं। फिर उसके बाद बोला गया नहीं, ये तो टाइम बाउंड हो गया है। तो मतलब ये खेल करते रहे। फिर वो बात उठी, ये विधान लोकसभा में भी बात उठी है, और भी उठी है। तो फिर उसमें कहा गया सर जो है टीवी में भी चला वो, अगर एनएसजी के कमांडो मांग रहे इंसाफ, देशभक्तों का दर्द, जो वहां पैसा डोनेशन हुआ वो इस देश का दुर्भाग्य, डीजी एनएसजी और एडम साइड जो ना सारी की सारी पुलिस की रहती है, और पुलिस जैसा काम करती फारे दुनिया जानती है, पुलिस में अच्छे लोग भी हैं, एक से एक भ्रष्ट आदमी भी हैं, ठीक है। तो वो उन्होंने जो उनका जो अपना काम करते उन्होंने अपना पूरा कर लिया। जो डोनेशन वहाँ आने लगा, तो पहले हमारे इलाज के लिए, ट्रीटमेंट के लिए इन लोगों को घर दे दो, वहाँ की महाराष्ट्र गवर्नमेंट घर दे रही थी, बोले नहीं महाराष्ट्र में मुंबई में घर नहीं देना, इनके गाँव में घर देंगे हम उनको बना के, तुम भी पैसे दे दो। म्हाड़ा से भी पैसे ले लिए, औरों से भी ले लिए। तो वो फिर सारा पैसा उन्हें पोने इन्होंने आउट कर लिया। फिर हम लोगों को इकट्ठा किया, हम लोगों को बताया अगर किसी को भी आप लोगों ने बता दिया तो हम तुम लोगों को हेड शूट करा दें। ये ग्रुप कमांडर ने खड़ा होके करके बोला मुझ पर इतना दबाव है, अब कुछ भी हो सकता है, ठीक है। आप किसी भी मीडिया वाले, किसी भी घर वाले को कोई लेना देना नहीं है, छुट्टियां बंद कर दी, कोई छुट्टी नहीं जाएगा, कोई वो नहीं जाएगा। जिसकी नौकरी पूरी हो रखी थी वो बेचारा अपनी नौकरी से इस्तीफा देकर अपने घर चला गया टाइम से पहले छोड़ के, जिसकी यूनिट पीस में थी वो बैक टू यूनिट चला गया टाइम पूरा नहीं किए तो बगैर। ये किस लिए, ये ऐसा किस लिए कि आप खुलासे होने लग गए थे सर उस हमले के, इस हमले में कांग्रेस का हाथ है। उस हमले में अशोक चौहान के बाद में, अशोक चौहान ने कुर्सी गुवानी पड़ी मुख्यमंत्री से, शिवराज जो गृह मंत्री थे उन्होंने कुर्सी गुवानी पड़ी गृह मंत्री से, खुलासा ना हो, वो एक दूसरे के वो खुलासे करने में लग गए। तो उस चीज को दबाने के लिए कि छुपी रहे, बहुत बढ़िया हो गया ऑपरेशन, ठीक हो गया, चुप रहे, कोई बात ना निकले। और सब का ऐसे चलते चलते सर नहीं हमारा कोई ढंग से इलाज हुआ। उसके बाद मुझे मेडिकल बोर्ड आउट कर दिया सर, 14 साल 3 महीने 10 दिन मेरी सर्विस थी। ऐसा क्यों किया? ऐसा मतलब बोर्ड आउट किया, लेकिन आपको जो पेंशन के लिए जो डिले किया वो इसलिए किया कि आपके 15 साल पूरे नहीं हुए इसलिए? नहीं वो इसलिए किया सर, मैं अगर पैसा दे दिया तो ये तो पक्का रोला मचाएगा, कहेगा ये खुलासा करेगा हमारा ये बंदा जो जा रहा है, ये तो मानेगा नहीं। अगर पैसे मिल गए इस आदमी को, आप इसको दे दोगे पैसे, पेंशन दे दोगे, सारी सुविधाएं दे दोगे, मेडिकल बोर्ड आउट वार वाले को तो चाहे एक दिन नौकरी हो, अगले दिन से उसकी पेंशन शुरू हो जाती है, उसमें तो कोई कंडीशन नहीं है ना। अच्छा ओके। नहीं हाँ उसमें कोई कंडीशन नहीं है, पर सर्विस की कंडीशन क्यों नहीं है। क्यों आपको इस तरीके से, मतलब क्या रीजन था? उसका रीजन यही था कि इस चीज का खुलासा ना इनको डर भय बाढ़ के रखो, ठीक है, मतलब कुछ भी हो सकता है। इसको परेशान करके रखो। हाँ हाँ मीडिया में बिल्कुल नहीं आना है, पाकिस्तान से थ्रेट है, कोई भी हादसा हो सकता है नहीं बट कुछ एक भी। चीज मुझे बताओ, जो ये बात सही है कि मेडिकल बोर्ड आउट के लिए कोई टाइम लिमिट नहीं होती है, उसकी पेंशन 15 साल हो या ना हो पूरा मिलना चाहिए। पॉलिटिशियन ठीक है, पॉलिटिशियन हो सकता है कि वो नहीं चाहते मीडिया में बात आए, ये बात है, लेकिन आर्मी तो ऐसा नहीं करना चाहिए ना। आर्मी का तो अपना जवान है,
सर मैं जबलपुर गया ग्रेनेडियर रेजिमेंट सेंटर में, 2 बार सेंटर कमांडेंट से मिला। ग्रेनेडियर के जितने भी एनएसजी के अंदर ऑफिसर थे, कर्नल थे, अधिकारी थे, सबसे मिला। इनने भी चिट्ठियां लिखी, सारी चीज करी। इलाहाबाद 2 बार गया सर मैं, अब मेरी पेंशन नहीं आ रही, मेरी पेंशन बना दो। ठीक है, कोई मूवमेंट नहीं हो रहा, किसी तरह का मूवमेंट नहीं हुआ। ठीक है, दे रहे हैं आपकी पेंशन बना रहे हैं, सब मिलेगा आपको, पैसा मिलेगा। जो मेरे छुट्टी के पैसे जमा थे, जो मेरी तनख्वाह के पैसे जमा थे, वो नेचुरली पैसे भी नहीं दिए सर। जो मेरा फंड कटा हुआ था वो पैसे भी नहीं लौटा। वो तो रिकॉर्ड रिलीज करवा सकता, उसमें तो किसी नहीं, की बट जरूरत नहीं है। वही मैं कह रहा हूं, तो उसमें कारण क्या बताते थे? उसमें कारण ये था कि ये बंदा खुलासा करेगा 100-110%, क्योंकि मुझे वहां चेतावनी दे दी थी, वहां जो जब तो धमकियाबाजी इसका हो रही मतलब थी। ये है कि आपको परेशान करके रखते हो। हाँ, मगर मैं भूपेंद्र हुड्डा को बताऊंगा, मैं, मेरा मुख्यमंत्री था, मेरे एरिया का था मगर। और जो ना गोली तो पता नहीं तुम मारोगे हम मारेंगे, ठीक है ना, वो तो समय बताएगा। ठीक है ना, अगर गोली खाने से रूस से हम डरते तो यहाँ हम आते नहीं, यहाँ एनएसजी में थोड़ा आते, हम अपने घर रहते। ठीक है, अपने फौज वहाँ करते, वहाँ काम करते रहते। मेरी यूनिट फील्ड में थी, मेरी पलटन दो ना सियाचिन में थी, फर्स्ट ग्लेशियर में, मुझे भेज नहीं सकते थे। मैं कैटेगरी ई परमानेंट था, कैटेगरी सी परमानेंट था। तो मैं जब बोर्ड मेरा बैठा 2 साल बाद, मैं बहुत अच्छा काम करता था, चोट लगने के बाद भी मुझे कोई गारंटी अवार्ड नहीं मिला, उससे भी मुझे कोई नहीं, डीजी ने भी मुझे हापड़तावड़ में बगैर साइन का प्रश्न पत्र दिया था। सर ऐसा तो पहली बार सुन रहे होगे आप, जिस पर साइन ही नहीं थे। और कब दिया वो भी बताता हूँ, कैसे भागा भागी सारी चीजें जो है। उसके बाद जो सर जो है ना वो हुआ, ये क्या मैं बता रहा था ना, पेंशन वाला, तो मैं घूमा, मेरी पलटन वहां थी ग्लेशियर में, तो मुझे बैक टू यूनिट तो कर नहीं सकते कैटेगरी आदमी को। अब पीस में यूनिट हो तो भेजे, इसीलिए बोर्ड आउट कर दिया। इसीलिए मेरा जब बोर्ड बैठा 2 साल, 2011 मुझे बोर्ड आउट किया था, 2008 में मुझे चोट लगी थी। तो दो जब मैं बोर्ड के लिए गया था, फिर मुझे वो बोर्ड आउट किया। मैंने बहुत गिड़गिड़ा, पैर पकड़े, हाथ जोड़े, मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, बहुत छोटे से किसान का बेटा हूँ, मेरे घर में मैं अकेला नौकरी करने वाला हूँ। मैं जिस दिन लड़ने गया था सर, उस दिन मेरा 2 दिन का बच्चा था, मेरी घर वाले भी हॉस्पिटल में थी, हालांकि मेरी छुट्टी मंजूर हो रखी थी। मैं चाहता तो मैं छुट्टी भी चला जाता। जिस बंदे को मैंने रिलीव करा, जो मेरी जगह था, वो बंदा जाना था हंसराज करके। ठीक है, मैंने नहीं जाने दिया, मैं बोला हंसराज मैं जाऊंगा, कोई नहीं, मुझे तो कल बेटा पैदा हो गया 2 दिन पहले। उसको यंग होते हैं सब, सारे के सारे लड़के, आपने तो पता ही है। मैं बोला कम से कम चलो आपको, उसको 2 बेटी बेटी थी। ठीक है, और वो भगवान को प्यारे हो गए, उसकी तो आई हुई थी, वो तो वहां जाता तो उसकी आनी थी। 10-20 दिन महीने बाद में गाँव में एक्सीडेंट, वो जवान शहीद हो गया, मोटरसाइकिल से एक्सीडेंट हो गया। तो उस टाइम उसको मैं उसके आगे आ गया, मैं वापिस आ गया, मेरी छुट्टी मंजूर हो रखी थी, सारी चीज नजदीक ही घर था तो निकल जाता मैं, पर मैं नहीं गया। तो वो जाने के बाद मैं रोया, गिड़ गया, भूपेंद्र हुड्डा के पास मैं गया, सोनिया गांधी से मैं मिला सर, देश की कौन सी माता बोलते हैं पता नहीं कांग्रेस वालों की, सुषमा स्वराज से मैं मिला सर। सुषमा स्वराज का ये कहना, तेरा मुद्दा तो बहुत अच्छा है भाई, पर चुनाव आएगा ना जब उठाऊ, क्या? चुनाव जब चुनाव आएगा ना, तेरा मुद्दा बहुत तगड़ा है, जब चुनाव आएगा ना तब मैं उठाऊंगी मुद्दे को, मेरे बच्चे भूखे मर रहे सर, और जो है ना दर दर की चुनाव का खोपड़ी वेट खा कर रहा रहे मैं, हो? वो चुनाव का वेट कर रही है। 2011 में चुनाव होना, 2013 में, ठीक है, 2014 में चुनाव होना, ठीक है। तो वो मैं घूमता रहा पूरा, घूमने के बाद जो है ना और भी बड़े बड़े काफी लीडरों के साथ मिला, फौजी आदमी समझता है। मैं कैप्टन अभिमन्यु साहब का बड़ा धन्यवाद करता हूँ, राम राम करता हूँ, उसको सलूट करता हूँ आपके चैनल के माध्यम से। उसको जैसे पता चला, मुझे वो गाड़ी में बैठा के लेके सोन इसके सुषमा स्वराज जी के पास लेके आए, क्योंकि फौज के कैप्टन थे, नौकरी करके आए हुए थे, ये विपक्ष की नेता थी उस टाइम। उठाया, चिट्ठी लिखी इन्होंने, पहले भी लिखी कि इन नो जो गारंटी अवार्ड देने हैं लड़कों को, इनको भी दो, फलाना करो, दिखड़ा करो, ये जो आज तो मैं सब समझता हूँ कि फॉर्मूलिटियां होती है, कैसे क्या होता है, सारी चीजें, हर चीज के पीछे कमीशन लेके बैठे हुए हैं लोग, कैसे कफन में भी ये कमीशन ढूंढते हैं ये लोग जो है तो ना इसके इनका। इसके बाद में फिर शायद आपने, इसके फिर इसके बाद, हाँ सर, मैं इसके आप बाद मैं, पार्टी हाँ, मेरा सीओ रहा था पुराना, उन्होंने लेटर लिखा, कर्नल कौशल साहब ने, उन्होंने लेटर लिखा, एनएसजी में गया, एनएसजी के मेरे उन्होंने चिट्ठी लिखी, हाँ, पर कोई फाइल का पता ही नहीं चल रहा, कोई मूवमेंट नहीं, कहाँ फाइल क्या है कुछ नहीं। अब सर वो चलते चलते 2012 आ गया, 2012 आया, तो 2012 आने के बाद में कसाब को फांसी लटकाया सर। 12 में कसाब को फांसी लटकाने से पहले मैंने मीडिया में कई दिन पहले 18 तारीख को बता दिया था, अब के जो 26/11 आएगा ना उस पर कमांडो सुरेंद्र सिंह करेंगे खुलासा, वो करेंगे सारी क्या? खुलासा अच्छा, करेंगे, सारा 26/11 के बारे में सारी ओके ओके चीजें बताएंगे। ठीक ओके है, ओके
इन्होंने क्या हुआ कि इन्होंने फिर वो 22 तारीख को कसाब को फांसी लटका दिया। 22 तारीख को लटकाया तो मैं 22 तारीख को मीडियम में आ गया सर। 21 को 22 को लटकाया, उस दिन मैं मीडियम आ गया सर। मैंने बोला अगर भाई इसके ऊपर कसाब पर 54 करोड़ रुपये खर्चे हैं सरकार ने, हाँ, और और मेरे मेरे पेंशन। बच्चे रोटी रोटी के लिए मोहताज घूम रहे हैं, मेरे ओके बूढ़े okay. माँ बाप हैं, मैं छोटा सा जमींदार हूँ, और मैं ऐसी ऐसी नौकरी, मैं अपना इलाज भी करा रहा हूँ क्योंकि मैं इलाज के लिए आया इसी से। वो बोले जी वो कार्ड नहीं है, कार्ड के बगैर नहीं कर सकते हम, आपका पहले पीपीओ आएगा। मैं झरझर कई बार गया, फिर मैंने हार थक के क्या करा, आदमी नॉर्मल अपने दवाई गोली जैसी भी गांव में डॉक्टर होते हैं साहब जैसी, अपना नहीं बट वैसे दर्द की गोली वोली। सुरेंद्र मुझे एक ही चीज सरप्राइज है कि इसमें कम से कम आर्मी को तो बहुत एक्शन लेना चाहिए था आपके लिए। सर आर्मी का जो ना, देखो मैंने तो किसी को नहीं छोड़ा, मैंने तो वीके सिंह उस टाइम जनरल होते थे ठीक है, बाद में तो मेरे साथी भी रहे हैं, और मेरे से प्रेरित होकर बीजेपी ने इनको टिकट भी दिया, इनका तो लॉटरी वहीं से खुली जब मैं एमएलए बना हूँ। तो पहली बार कोई फौजी आदमी बना था, जो हम तो एक ही यस ग्रुप में थे ना, तो फिर इनकी लॉटरी खुली, इन लोगों को टिकट देना शुरू करा। उससे पहले तो बिल्कुल पूछा ही ना थे हमको किसी को भी। मैंने इनको चिट्ठी दी सर झज्जर में, बहुत सारे लोगों को ले जाकर, जी मुझे साल भर हो गया है और मेरे जो है ना पेंशन नहीं आ रही। वहां पे एक मेला लगाया था जो है ना झज्जर के तला गांव के अंदर, तला गांव है वहां पे, विक्टोरिया क्रॉस है थे बंदे, तो उनकी याद में वहां, तो वो ये वहां गए थे, तो वहां चिट्ठी दी, तो उन्होंने चीजें में डाल ली, और इसके भी फिर हुआ नहीं 6 महीने। फिर वो अन्ना हजारे का जब मूवमेंट चल रहा था, उस मूवमेंट में हम शामिल थे सर। उसमें आपने जुड़ गए थे। हाँ तब फिर वो खुलासा किया सर मैंने, तो इन्होंने फिर मुझे बैकअप दिया, अन्ना हजारे ने, पूरा टीम ने, अरविंद केजरीवाल जी ने, और सारी टीम ये लग गई उधर से। बीजेपी ये कांग्रेस के जो मनीष तिवारी जी ने बयान दिया कि हमने इसको पैसा वैसा सब दे दिया, इसका हिसाब कर दिया है और हम इसके साथ खड़े हैं, और मैंने फिर बैंक से स्टेटमेंट निकलवाई, उसी टाइम मंगवा ली, उसी टाइम चलती हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखाया मैंने, भाई मेरे खाते में 8,000 रुपये, और पिछले 8-9 महीने से कोई 1 रुपये का भी लेन देन नहीं हो रखा, और इसके अलावा मेरा कोई खाता नहीं है ठीक है, और मैं किसी नेता का बेटा नहीं हूँ, मेरा किसी और विदेश के बैंक में खाता हो, और जिस खाते में ये इन्होंने झूठ बोला डाले हैं, उन्होंने। हाँ इस डाला है पैसा, तो वो बता दे। तो फिर क्या हुआ सर, DGNSG ने बयान दिया उसके बाद, जब ये घिर गए चारों तरफ से, मैं सब कुछ दिखाने लग गया, बैठ गया और हिसाब मांगने लग गया, पैसों का हिसाब भी मांगने लग गया, गारंटी अवार्ड का भी हिसाब मांगने लग गया, किनको दिया, जो यहाँ 10 जनपद पर कुतिया घुमा रहे थे कांग्रेस वालों की, उनको गारंटी अवार्ड दिए बहुत सारों को ठीक है, देश का दुर्बल जो हिस्सा ही नहीं हुआ। NSG के भी ऐसे लोग हैं जिनका कोई लेना देना नहीं है जी, उनको भी लोगों को कीर्ति चक्कर मिले, जो उस पार्ट में नहीं, उस यूनिट में नहीं है, ऑपरेशन तो बाद की बात रह गई है, उसका हिस्सा ही नहीं है, वो यूनिट का हिस्सा नहीं है ठीक तो है। ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो आपने की, शायद उसके बाद में फिर आपका हाँ उसके बाद DGNSG ने बाहर निकला, DGNSG ने बोला अब जो 26/11 का हीरो है ना उसका क्लेम सही है, जब उसने देखा कि मेरे कॉलर तक आ गया है हाथ अब ठीक है ना, क्योंकि उस समय तो हमने कई सारे खुलासे करवाए नहीं, बताए नहीं, अग इनकी वजह से ज्यादा नुकसान ठाना पड़ रहा था, अग ये फिल्मी हीरो बन रहे थे मीडिया में बता बता के, तो उनको लगा कि अब जो अगली दूसरी तीसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, रोज रोज चल रही थी वो बातें, एक बार ये बयान दे थे, एक बार मैं दू था, तो फिर उन्होंने बयान दिया कि जी 26/11 के हीरो का क्लेम सही है, ये हमारे पास डेपुटेशन पर था, हमें पता नहीं अब इसके बारे में, उन्होंने अच्छा काम किया और हम का इनका पूरा सम्मान करते हैं सदा, NSG और हम लोग इनके ऋणी रहेंगे। यही बात देश के गृह मंत्री ने बोली सर, उनके बयान को गृह मंत्री ने दोहराया, उसके अगले दिन रक्षा मंत्री ने इसी बयान को दोहराया, और रक्षा मंत्री ने कहा अब इनका जो बयान है कमांडो सुरेंद्र सिंह का पैसा वगैरह है वो हमने अभी मंजूर किया है, इनको दिया नहीं अभी तक, ये बिल्कुल सही कह रहा है। फिर उसके बाद प्रधानमंत्री ने कहा, मनमोहन सिंह जी भी बोले जी, मौन तोड़ा इन्होंने, कौन था प्रधानमंत्री? मनमोहन सिंह जी थे, इन्होंने ओके ओके तीनों सेनाओं के अध्यक्ष बुलाए, BSF CRP पैरामिलिट्री के भी सब DGO को बुलाया, और कहा कि जैसा कमांडो सुरेंद्र सिंह के साथ हुआ है भविष्य में ऐसा किसी भी कमांडो के साथ, जो भी देश की एकता अखंडता खड़ा है उसके साथ नहीं चलो, होना चाहिए। कम से कम गलती मानी। हाँ गलती मानी, और मुझे उसके 6 महीने बाद जो है ना जी मेरा हिसाब होके आया, फिर वो पैसा वैसा मेरे मिला, और जो है ना ज्यादा उस समय मैं इतना तेज तर्रार नहीं था, जो मिला उसी को खुश होकर बैठ गया, नहीं तो मैं अच्छा, अगर देश जाता ये स्टेटमेंट के भी 6 महीने बाद है। इसके 6 महीने बाद जाके ना मेरा पीपीओ पापीओ बन के आया, फिर वो पैसा धीरे धीरे 2 लाख दिया। हाँ ECHS कार्ड जैसे मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उसके दूसरे तीसरे दिन मेरे घर पे आके, और सेना का एक अधिकारी आया, मैं बड़ा सम्मान करता हूँ हर अधिकारी का,
एक JCO साहब गाड़ी लेके आए और वो जयपुर से आए और मेरे घर पर मेरा जो है ECHS कार्ड मुझे दे क्या के गए बात, और क्या बोले जी बात, आप अपना इलाज शुरू कराओ और जो भी आपका कोई पैसा लगा तो उसकी भी कोई प्रक्रिया हम बनाएंगे, आपका पैसा भी। फिर मैंने बोला जी मेरा ज्यादा इतना तो मैं कर लूंगा, जो भी थोड़ा मोड़ा 1,50,000 रुपये अपने शरीर पर ही लगाए मैंने कोई, पर वो हुआ। उसके बाद सर फिर जो है ना, इस बीच में मैं आपको और कहना चाहूंगा सर, इस बीच में जो है ना अपने जो है BP वाट साहब होते थे HPSC के मेंबर हरियाणा में, जो क्लास 2 ऑफिसर क्लास 1 ऑफिसर भर्ती करते हैं, तो एक बोर्ड है उस बोर्ड के वो चेयरमैन होते थे। तो सिक्योरिटी सब्जेक्ट का मुझे टीचर गेस्ट टीचर लगा दिया था, नहीं तो मैं तो आत्महत्या होने की नौबत इन्होंने ला दी अच्छा, लास्ट टाइम में, बिल्कुल चारों किसका तरफ से इन्होंने। हाँ किसका टीचर लगाया तो ये सिक्योरिटी सिक्योरिटी सब्जेक्ट एक नया सब्जेक्ट आया था सर, वोकेशनल किसमें? सब्जेक्ट था, वो 11वीं 12वीं क्लास को पढ़ाता प्लस 1 2 अच्छा, को, किस तो गेस्ट जगह? टीचर झज्जर के अंदर, प्रॉपर झज्जर गवर्नमेंट बॉयज स्कूल में था मैं। कॉलेज में? कॉलेज में? हाँ स्कूल कैडर बोलते हैं ओके इनका। ओके ओके तो आगे जाके उसको आगे भी प्रमोशन, ये बच्चे कॉलेज में जाते हैं ना तो इनके साथ हम कॉलेज में चले जाते, क्योंकि और तो कोई ओके टीचर नहीं थे, ये एक नया सब्जेक्ट का शुरू करा था। ओके ओके तो उन्होंने वो हुआ तो उन्होंने मेरे को मतलब गाइड करके मेरा फॉर्म भरवा के इंटरव्यू वगैरह, वो तो सब चीजें मैंने टेस्ट वेस्ट सब चीजें फेस किया सारी चीजें, पर मैं ओके वार्ड डिसेबल था तो मुझे फर्स्ट प्रायोरिटी थी सर, इसलिए जो ओके ना वार्ड डिसेबल को थोड़ा सा वेरी गुड, इजी मिल जाता है। तो ओके तब वहां से मोटिवेट होने के बाद में, नहीं तो जो है चारों तरफ से कोई सुनने को तैयार नहीं है। बाद में जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होने के बाद तो बड़े बड़े लोग आ गए, जी आप हाँ ऐसे आ जाओ मैं वैसे कर देता हूँ। मैंने इनको भी बोला, विकी सिंह को साहब को बोला, एक बार फोन आया, मैं बोला जी ऐसा आप मेरे जनरल है, मैं बड़ा सलाम करता हूँ, कल भी जनरल थे आज भी जनरल है, मैं मेडिकल बोर्ड आउट जब भी जनरल थे, पर मैं पिछले 13-12 महीने बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लग रहा हूँ और आज आप मैं कह रहे हैं मैं आपका जनरल साहब बोल रहा हूँ, ये है वो है, तो मेरी पेंशन दिला दो, मैं तभी बोल दूंगा जी मेरी पेंशन आ गई धन्यवाद। तो मेरे पास जो कमाल आया था मैं उसी को यही कहूंगा जी, मेरी जिस दिन पैसा आ जाएगा हाथ जोड़ के धन्यवाद कहूंगा सर। की बात है, मतलब सब कुछ होने के बाद पेंशन एक जवान की इस तरीके से 1 महीने 2 महीने चलो चलता है, लेकिन उससे ज्यादा डिले करना, आई थिंक कहीं ना कहीं सिस्टम में कोई फ्लॉ था। तो उसके बाद काफी हमारे अधिकारियों ने बहुत माना, पर अधिकारी क्या करे, क्योंकि ये मामला तो सिविल को भी टच कर जाता है ना, फिर जाके उसमें जाता वो इलाहाबाद जाता सर, वो इलाहाबाद सुनते नहीं है, आज जो है लाखों पेंशनर के केस हैं कोई नहीं हाँ सुनवाई है। ग्रेनेडियर ग्रुप का मैं कई बार देखता हूँ डाटा, 26-30 हज़ार पेंशनर है, 100-200 आदमी का वो EPPO बना रहे, वो करा है ठीक है। अब मैंने जो ना रक्षा राज्य मंत्री ये जो ना अजय भट्ट जी हमारे मित्र हैं, हमारी दुआ सलाम है, राजनाथ जी हमारे अच्छे मित्र हैं, दुआ सलाम है, इनको बोलना जब मैंने जो मेरा PPO बन के आया सर, ये तो कई बार वो बंद कर देते तो रोते घूमते रहो, कोई नहीं पूछ रहा है, वो पुरानी पेंशन नहीं आ रही थी। मैं बोला जी ORP का आंदोलन इतना करा मैंने विधायक बनने के बाद, मेरी पेंशन ओके नहीं आ रही तो बाकी किसकी आ रही है। तब रातों रात सेट कराया सर इन्होंने, करवाया, बोला जी कितने रुपए बढ़ेंगे, मगर जी मेरे बढ़ेंगे 235 रुपये ठीक है, और मेरे लिए 235 रुपये का बहुत महत्व है जी ठीक है। ये बोले जी भाई तू तो विधायक बनने के बाद भी पेंशन का बोला, मगर जी मैं तो एकदम ऑनेस्ट तरीके नहीं बोला, आप बड़ा होना चाहिए नो, फौजी पेंशन आदमी मेरा हो। राइट है भैया, बर्थ हाँ राइट है, हाँ कम और ज्यादा से मतलब थोड़ी अच्छा है। तो अब क्या है सर, वो मेरा बढ़ा, वो कैसे बढ़ा सर, मेरा 235 रुपये वैसे तो कम ही बढ़ता, मेरी 6900 रुपये सर्विस पेंशन थी और 13,800 वार्ड डिसेबिलिटी पेंशन था उसका डबल। तो मैं वो ऐसे बनाया ना ORP आया था 14 साल, 14.5 साल, 15 साल, हाँ तो 14 साल 3 महीने 10 दिन नौकरी थी, 14.5 साल में चला गया मैं, तो वो फिर 235 रुपये मेरे वहां बढ़ रही थी। तो जो है ना वो ORP का मैंने फोटो फाटो इनको दिखाया, बोला हाँ यार भाई फायदा होना चाहिए, आपने इसे तो घने का रोला मचा रखा है। तो बिल्कुल नहीं सुनते हैं, मैं यहाँ जो ग्रीवेंस सुनता है पूरा हिंदुस्तान के, वो अच्छे मित्र है मेरे, यहीं रहते हैं मेरी कॉलोनी में रहते हैं साहब, हैं डायरेक्टर साहब अच्छे आदमी, उन्होंने मुझे बोला सुरेंद्र भाई सुनते नहीं है मेरी, बिल्कुल नहीं सुनते। तो मैंने कितना फिर मैंने मगा जी मैं अपनी तरफ से बात करता हूँ, अभी मैंने कंडोनेशन ऑफ सर्विस होती है सर, एक एक साल तक का आप लोग बढ़ा देते हैं, रिकॉर्ड ऑफिस 6 महीने तक बढ़ाता है और 1 साल तक का आर्मी हेडक्वार्टर बढ़ाता है। क्या मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ, आप मेरे अधिकारी आप सारे कानून जानते, मैं 14 साल 3 महीने 10 दिन में इन्होंने मुझे मेडिकल बोर्ड आउट कर दिया था, इन्होंने कंडोनेशन ऑफ सर्विस मेरी 15 साल उसी टाइम बगैर मेरे बोले बगैर कहे कर देनी चाहिए, नहीं कर देनी चाहिए सर, बिल्कुल आज भी नहीं करी है, आज भी नहीं करी है, आज भी मैं वो कोर्ट में गया हूँ,
अरे कोटमोर कहीं बट करके, उससे फर्क उससे उससे कुछ फर्क पड़ेगा 15 साल करने से कुछ पड़ेगा फर्क? सर 35 रुपये और बढ़ेंगे सर सर्विस पेंशन में, और 70 रुपये बढ़ेंगे उसमें वार डिसेबिलिटी पेंशन में, फिर 2 पॉइंट, और कुछ चीजें ऐसी जो 15 साल में थोड़ा सा सुविधा या छोटी मोटी फायदा कुछ मिलता है सर कहीं ना कहीं, चाहे एजुकेशन का लगा लो, चाहे कोई स्टेटस आप लोग हम लोगों को भी देते रहते हैं, सब लोगों को ऑनरेडी बना दिया भाई, चलो ऑनरेडी हॉलदार बन गया भाई, कुछ भी जो भी है, नहीं नहीं तो उसके लिए मैंने कहा, तो कल परसों मैं कह रहा था यार मैं मिलके आता हूँ जज साहब को, अब ये तो दुनिया भर के केस जाते ही करते हैं, जब डाला था ना जब बोला जाते ही करते हैं, अब वो बोले जी आप तो विपक्ष की पार्टी के आदमी, इसलिए आपको तारीख पे तारीख दी जा रही है, तो आपका केस तो सुनते ही नहीं, बोला कमांडो सुरेंद्र सिंह वाला, बोला अच्छा 6 महीने आगे देख दे इसको, तो जो ना कोई भी है सर वो माइंड है ना सेट सरकार के साथ, ऑटोमेटिक ये कर लेता अगर यार इसका कुछ भला कर दूं तो अच्छा नहीं होगा, तो बड़ा अच्छा है। सेना जैसी मैं कहूंगा सर, एक मैसेज देना चाहूंगा, जो है जो सेना की नौकरी है, चाहे वो पैरामिलिट्री की नौकरी हो, चाहे किसी भी लेवल में नौकरी करते हैं, चाहे बेल्ट फोर्स में, यहाँ तक भी फायर डिपार्टमेंट में भी बहुत अच्छा डिसिप्लिन है, और सेना जैसा तो जो है ना हमें लगता है हमने जो सेना में नौकरी की जो समय दिया, जो अपना आप लोगों के बीच में आप लोगों से शुरू दिन से, हम तो छोटे से बच्चे की तरह कच्चे घड़े की तरह अपने घर से निकल के गए थे, वहाँ पर अधिकारी माँ होती है, वही बाप होता है, वही सारी चीजें, वही खाना देखता है, वही वेलफेयर, सब चीजें देखी हैं, हमने कभी महसूस नहीं किया कि हम कहीं नौकरी करने आए हुए हैं, अपने घर की तरह महसूस किया, डांट भी किसी ने लगाई तो ऐसे लगाई जैसे अपना घर के पिताजी लगा रहे हैं, तो ऐसी संस्था मैं कहूंगा अगले जन्म में भी जब भी कभी मुझे जन्म दे तो मुझे इस संस्था में भारतीय सेना में दोबारा से देश की सेवा करने का मौका मिले, और चाहे बिल्कुल आज भी कभी भी हमारी जरूरत हो कहीं भी आपके चैनल के माध्यम से, आपके माध्यम से, क्योंकि जब भी हम लोगों की आप लोगों की जरूरत पड़ेगी तो सबसे पहले तो आप लोगों को ही कॉल आएगा, भाई आप लोग तैयार हो जाओ और नीचे के लोगों को तैयार करो, तो हम लोग हमेशा चलने के लिए देश के लिए हमेशा खड़े हैं, और ऐसे हम सुरेन जी, ये जो सेना है, ये सेना बनती है आप जैसे बहादुर जवानों की वजह से, आप जैसे कर्तव्यनिष्ठ सोल्जर्स की वजह से। और एक्चुअली ऑफिसर्स तो जवानों से जाना जाता है, जवानों के डिसिप्लिन, जवानों की मेहनत, जवानों का जो कि एक वर्ड ऑफ कमांड पे वो अपनी जान देने को तैयार रहते हैं। तो ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जहाँ हमारे ऐसे डिसिप्लिन जवान हो, जहाँ ऐसे सेक्रीफाइस करने वाले जवान हो, तो उस ऑर्गेनाइजेशन में तो सर्व करने का मतलब गर्व ही अलग होता है। और ये सबको मिलके एक ऑर्गेनाइजेशन बनता है। जो आपने जो ये बात कही, मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा कि एक ये सैनिक ही कह सकता है, एक सच्चा सैनिक ही इस बात को कह सकता है कि आज भी जरूरत पड़े, वो इतनी डिसेबिलिटी के साथ भी वो तैयार हैं अपने बॉर्डर पर जाने के लिए। ये एक आर्मी के सैनिक का जज्बा है, और मैं चाहूंगा कि ऐसा जज्बा हमारे सब में, सब देशवासियों में हो, तो ये देश कहां से कहां पहुंच सकता है। हाँ सुरेंद्र जी, आप और कुछ कहना हाँ चाहेंगे? मैं कहना चाह रहा था सर, 13 महीने तक, 13 महीने से भी ज्यादा का टाइम हो गया था सर, 13 महीने तक मैंने ये नहीं बताया किसी को मेरे को पेंशन नहीं आ रही है, मेरा इलाज नहीं हो रहा है। जब भी मैं गांव में या शहर में या कहीं किसी फंक्शन में जब भी जाता था तो अपना पूरा एकदम गर्दन ऊपर करके पूरे अपने मुराल, हाई मुराल के साथ, अगर मैं ये सोचता था कि मैं कहूंगा देश की बदनामी होगी, मेरे सेना की बदनामी होगी, भाई अगर कोई सैनिक ऐसा हो जाता है तो उसको ये अपने हाल पे छोड़ देती है, देश संभालता नहीं है। पर आखिर जब मैं कसाब को फांसी लटका दिया तो उस दिन मैं मजबूर हो गया सर, मुझे ये लगा अब तो इसको भी फांसी लटका दिया, अब तो कोई सुनने वाला होगा नहीं, ये तो आज मुद्दा खत्म हो गया है, और मैं उस दिन नहीं निकलता तो मुझे कोई संभालता भी नहीं सर, मीडिया भी नहीं पूछता। उस दिन बहुत बड़े बड़े मुद्दे थे सर, FDI का मुद्दा था, दिल्ली में एक बहुत बड़े बिजनेसमैन पोंटी चड्ढा का मर्डर हुआ था यहाँ पे, पर मैं मीडिया को भी सलूट करता हूँ, सलाम करता हूँ, इतना स्पेस दिया मुझे, बहुत स्पेस दिया मीडिया ने, पूरा स्पेस जो है कसाब को फांसी लटका के दे, भूल गए उस पर तो एक शब्द कांग्रेस का आया हो तो आप गौर कर देखना, आप कभी भी सर्च करके, ये चुप ही खेच गए, और जो जो लोग उल्ट बयान दे के गए थे ना इनके नेता, वो तो अपना बचाव में ही लग गए, जो पार्टियां लगी सारे अन्ना हजारे टीम लगी का इस्तीफा दो और इनको लाओ, जवानों का पैसा खा गए हैं,
तब निकल के आया, तो ये बाकी महकमों में नहीं है सर, बाकी महकमों में तो जो है आज आया ना कल तैयार हो जाता अगला, इधर से लठ लेके वो आ जाता है कोर्ट में, इधर से तुम आ जाओ भाई। और आज जो सेना के अंदर जो शालीनता जो सिखाया जाता है, जो हम लोगों को काफी चीजें सिखाई, उसका हमने पूरा पालन करा। हालांकि जो है आज मैं अगर वो सिचुएशन आज हो, अब मैं 2 बार MLA भी रह लिया हूँ, नेता नगरी भी देखी है, आज जिस प्रकार के बयान मैं दे सकता हूँ, अगर मैं उस टाइम सैनिक नहीं होता और उस समय आज जैसी सोच से अगर मैं बयान देता, तो हो सकता था कि देश के अंदर सेना के अंदर विद्रोह खड़ा कर देते सैनिक, क्योंकि जिस तरीके से प्रेशराइज कर रहे थे, जिस तरीके से इन्होंने सिस्टम बनाया हुआ था। और आज उसी इसी चीज को लेके तो जो ना कांग्रेस लग रही है अपने चिंतन शिविर में कर रही है, चिंता शिविर में कर रही है, ये तो अपने लोगों को भी ऐसे सरेआम राजनीति में कत्ल कर रहे हैं। 50-50 साल जिन्होंने इनके साथ काम कर दिया, कैप्टन साहब जो अपने पंजाब के मुख्यमंत्री थे, हैं हमारे लिए इतनी कितनी गौरव की बात है, उसके राजनीतिक जीवन में उसके ऊपर कोई लांछन नहीं, कोई बेईमानी नहीं, कोई और नहीं, उसको इन्होंने कत्ल करने में कसर छोड़ी नहीं। कल वो सुनील जाखड़ साहब कह रहे थे उसको बख्श नहीं रहे, तो इनका तो यही इतिहास रहा। तो यही है सर, मैं जो है बड़ा सौभाग्य है कि आपके साथ मेरी नहीं नहीं बात हुई, जो है जब भी। नहीं मैं बहुत बहुत अच्छी बातें बहुत सारे लोगों ने सुनी होंगी, और जो आपने जो भी आपने चाहे कारगिल में चाहे पराक्रम में चाहे उसके बाद में आपने ये 26/11 में और उसके बाद जो आपने बोला कि 13 महीने तक आपने कुछ नहीं बोला, वो आपकी सहनशीलता थी। लेकिन जब आप इस स्थिति में पहुंच गए कि जहां आपको इलाज करने के लिए पैसे नहीं है, जहां आपके लिए खाने के लाले पड़े हुए हैं, जहां आप सुसाइड करने की सोचने लगे, तो बनता है, एज ए सोल्जर कभी सुसाइड नहीं करता है, सोल्जर लड़ाई लड़ता है। और वो आपने नहीं लड़ाई लड़ी, चाहे वो मीडिया के थ्रू लड़ी, चाहे वो आपने कैसे भी किया, अपने लिए और अपने परिवार के लिए सब करते हैं। और इतना करने के बाद यदि 13 महीने तक आप सहन करते रहे, वो आपकी सहनशीलता दिखाता है, वो आपकी आर्मी ट्रेनिंग को दिखाता है, वो आपके करेक्टर को दिखाता है। और आज भी जो आपने ये शब्द कहे कि आज भी आप तैयार हैं, बिल्कुल आप अभी भी सोल्जर लगते हैं, मुझे तो आप सेफ वन लगते हैं, ठीक है। आप अभी भी जो है ऐसे 4-6 मिलिट्रेंस को लेके जाएंगे साथ में, नहीं बिल्कुल जा रहे सो हैं ये मेरा भी प्रिविलेज है कि आपसे 1-to-1 बात करने का मौका मिला है, एंड बहुत अच्छा लगा सुरेश जी। लास्ट में यदि आप 2 शब्द कुछ कहें। मैं जो पीछे चाइना, ये कई बार हालात ऐसे बनते हैं, मैं पीछे मिला था जब मैं देश के रक्षा मंत्री को कह रहा था, पारिकर साहब के साथ मेरे अच्छे संबंध थे, बहुत बढ़िया, क्योंकि ओके मैंने ये धोलाकुआ का जो अपना RR हॉस्पिटल के सामने से रोड है, ये पहले कम था तो यहाँ जाम लगा रहा था घंटों घंटों, तो जो बिल्कुल हमारे बिल्कुल सैनिक श्रीनगर से गोली लग के लग गई, एयरपोर्ट पर आगे पर हॉस्पिटल तक नहीं पहुंच पाते थे, बेस हॉस्पिटल से रेफर कर दिया, तो हमारी माताएं जिनको बच्चा है वो गाड़ी में यहाँ डिलीवरी हुई है, तो मेरे अपना दर्द था, बाकी को तो नहीं है ना हमारे। तब मैंने इसको नायडू साहब से निवेदन करके और पारिकर साहब से मिल मिला के इसको बहुत चौड़ा कराया। आपको आने का कभी धोलाकुआ मौका लगता होगा या देखते नहीं, होगे। मैं अरे साहब ये जो मैंने 13 साल जो है 2008 के बाद में पूरा अच्छा आर्मी हेडक्वार्टर में ही अच्छा मैं मेरा काम तो रहता था, क्योंकि मैं डिफेंस के प्रोजेक्ट देखता था। हाँ और ये उससे पहले मैं 1999 से लेकर 2003 तक पोस्टेड था यहाँ, और उसके बाद फिर 4 साल मानेकशॉ मार्ग में मेरी फैमिली रही उसमें SF क्वार्टर में, क्योंकि मैं लद्दाख में निमू में चला गया था, तो मुझे पता है। और ये जो क्या हालत होती थी इसकी, जो चौराहे की जो तुम्हारा है बहुत धौलाकुआ की, और उसके बाद ये हाँ SP मार्ग आपने चौड़ा हुआ है, हाँ वो जी सब बिल्कुल मुझे बिल्कुल। सब पता है। ये टुकड़ा छोटा सा दिल्ली सरकार के पास था, ये टुकड़ा दिल्ली सरकार देना नहीं चाह रही थी, रिक्वेस्ट करके ट्रांसफर करके एक वो SP मार के वहां से भी एक अंडरपास बनने लग रहा, 450 करोड़ का काम चल रहा, और ये यहाँ पे 800 से ज्यादा करोड़ रुपए भारत सरकार ने खर्च किया। नायडू साहब ने बड़ा सम्मान करा, उठ के सलूट मारा, मैं देश के राष्ट्रपति हूँ उनका बड़ा सम्मान करता हूँ, बोले फौजी साहब आपका काम पहले करेंगे, मुख्यमंत्री भी साथ बैठा था, मैंने सारी चीजें बताई, एक बार पहले मिलकर आया हुआ था मैं, तब ये सारा काम करा। दूसरी साइड से जाते तो वहां से भी बहुत चौड़ा डेवलप किया रोड को, तो मैं पारिकर साहब थे तो मैं उनको एक बार कह रहा था, मैं बोला जी कभी भी जैसे जरूरत हो, उन्होंने बोले कहने लगा भाई तुम तो कैटेगरी तो अधिकारी साथ रहते ना जी, चर्चा होगी जिनको ऐसे ऐसे चोट लगी, तो बोले आप क्या करोगे, मैं बोला जी ऐसा है
दो चार पांच गोली से देश के दुश्मनों की खराब कर लूंगा, ठीक है, एक दो गोली से मैं मरने वाला हूं नहीं, ठीक है, और दूसरा साहब और कहीं नहीं करूंगा तो अपने साथियों के लिए पीछे से अन्वेषण चढ़ा दूंगा, ठीक है, खाना पहुंचा दूंगा, तेल पहुंचा दूंगा, गाड़ी में बैठ के जो सिविल लोगों का काम करते हैं वो काम करेंगे। सर मैं अकेला नहीं आऊंगा, मेरे साथ एक अखिल भारतीय पूर्व सैनिक संगठन बड़ा ग्रुप है बहुत सारे एक्स सर्विसमैन का, वो मुझे उन्होंने भेजा है, मुझे ये मत मानो कि मैं अकेला आ रहा हूँ, ठीक है, तो हमारा हमारा लिख लो मुखा, हम तैयार है। फिर हंसने लगे, बोले नहीं भाई ये तो जो है ना आप लोगों की जो देशभक्ति है, मगा बोले ये हमेशा जो है ना फौजी आदमी, मगा जी हम जो है ना आखिरी दम तक फौज हमारा लुक आफ्टर करती है, हमारा दवाई गोली पेंशन और दूसरा अगली पीढ़ी में भी जो है ना, और तो हमारा तो कुनबा हमारा लगाव टूटता नहीं जी, मगा एक आप मेरे साथ चलो, मगा मैं एक रैंडम मीटिंग बुलाता हूँ, ठीक है, एक मैं सिविल जनता की बुलाता हूँ और 20 कुर्सी रख देता हूँ, ठीक है, और सिविल जनता जो भी अफसर पफसर कोई कोई किसी को कुर्सी नहीं देगा, जिसको ठगी वही उस पर ही रहेगा, और एक मैं फिर फौजियों की बुलाता हूँ, ठीक है, जैसे जैसे रैंक की हायरी आएगी वो कुर्सी अपने आप एडजस्ट होती चली जाएंगी हमारी रिटायर होने के बाद भी। उन्होंने बड़ा आश्चर्य माना, फिर अपने सीनियर अफसर भी रहते हैं ना वो भी बोले जी वैसा ही हमारा, मगर हमारे में बड़ा वो है जी मान सम्मान हमेशा ही रहेगा चाहे कितना ही भी है, ठीक है, तो जब भी यही है देश के युवाओं को एक संदेश आपका ये है, अब जो भी युवा हमारी इस चैनल के माध्यम से, पहले तो इसको चैनल को आप लोग सब लोग जुड़े, ठीक है, क्योंकि ये देशभक्तों का चैनल और सभी देशभक्ति के बातें और हर आदमी को जो है ना आप एक सूत्रधार में जो पिरोने का काम कर रहे हैं, तो आपके चैनल के माध्यम से एक देखने का हम सबको मौका मिलेगा, तो इसलिए सब साथी इस चैनल के साथ जुड़ के रहें। इस देश में अनेकों योद्धा, हर सैनिक जो भी फौज के अंदर जाता है वो हर एक कमांडो सुरेंद्र सिंह है, हर एक जो है कर्नल साहब है, हर आदमी बहादुर है इस देश का, और वो लोग भी बहादुर हैं जिनको मौका नहीं मिलता, कई सारे साथी ऐसे हैं, तो जहाँ भी हैं जिस भी फील्ड में रहते हैं आप फौज की तरीके से काम करें, जिस तरीके से फौज के अंदर निस्वार्थ बगैर किसी स्वार्थ के बगैर किसी रिश्वत के बगैर लेन देन के जैसे फौज में काम होता है, आप किसी भी सीट पर जाके बैठोगे जो वही करेगा वही सबसे बड़ा देशभक्त होगा। बिल्कुल सही बात है, बहुत बड़ी बात आपने बोली कि जो जहां जिस सीट पे है यदि वो ईमानदारी से मेहनत से लगन से काम करे वो एक बड़ा सोल्जर है और वो अपनी देशभक्ति है। सुरेंद्र बिल्कुल सर, जी आपने इतना सारा ज्ञान दिया सबके लिए, इतनी सारी बातें बताई, रियली मतलब आई एम रियली टस्ट एंड आई एम रियली थैंकफुल कि आपने इतना सारा वक्त निकाला, और आई एम थैंकफुल टू द ऑडियंस ऑल्सो कि आप लोगों ने हमारे ये जो बहादुर सिपाही हैं और नेता भी हैं, पब्लिक फिगर हैं नाउ, तो उनको आपने सुना। सो सुरेंद्र जी थैंक यू सो मच आपका टाइम देने के लिए, और आपसे तो मतलब अभी वक्त मिलेगा तो बहुत लंबी बातें आओ होनी सर है। कभी आओ।